हेलो, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप आई एम ऑडिबल। यस ओके, लेट मी शेयर माय स्क्रीन फर्स्ट। ओके, इज द प्रेजेंटेशन विजिबल टू एवरीवन? ओके, होप एवरीवन कैन सी द प्रेजेंटेशन यस नाउ। इट इज ओके, आई आइडियली आई वुड लाइक दिस सेशन टू बी अ लिटिल इंटरएक्टिव, सो I'm not sure if the participants can obviously hear me, but if they can respond, it would be great. Can I hear the participants? Hello. पार्टिसिपेंट जवाब दीजिए, बताइए इनको, आपको इनकी आवाज आ रही है? Yeah, I hope सबको आवाज आ रही है, and you know you are able to hear me out. Everybody understands Urdu here. मेरे ख्याल में बेहतर रहेगा अगर आप उर्दू में बात करें तो लोगों की समझ में भी आपकी बात, अपना मुद्दा बयान कर सकेंगे और वो आपसे सवाल भी कर सकेंगे और इंटरैक्टिव होने का भी आप फायदा उठा सकेंगे। थैंक यू। ओके, थैंक्स, ग्रेट। सो ओके, सो वी मूव ऑन। आई होप एवरीवन इज फ्रेश टुडे, एवरीवन हैज हैड ब्रेकफास्ट, सो वी वुड बी डूइंग सम एक्सरसाइजेस आल्सो। I would be asking a few questions. Those of you who are online can respond to me in the Q&A or the chat chat box, and the rest of you, you can, you know, hear me out and try to respond by using the mic. Achha, we are going to cover today, you know, mainly content on audit documentation. And we will try to summarize the requirements of the ISAs, International Standards on Auditing, the specific audit documentation requirements under the ISAs, the requirements in relevant requirements in the Code of Ethics, which is issued by ICAP, as well as you know, certain issues which the QAB has brought up when, you know, while they do. When the QCR department conducts quality control review of the files, audit working papers of the firms, they also note down certain issues and they try to publish them in the form of a report. So we'll try to catch up on that, given obviously the availability of time. So I'll try to move on quickly. Kisi ko lag raha hai ki thoda hum tez ja rahe hain, so we can always slow down the speed. Please let me know through the chat box or you know, by through the mic. So we are going to cover the definitions and extent, form of audit documentation, the specific audit documentation requirements under the ISAs, and then, you know, we'll look at some of the areas which are common to all audits, and we look at what could be the contents of the audit working papers on those areas. Okay, so moving on, ideal audit approach kya hoti hai? You know, what is an audit approach? Obviously, when you are doing an audit, you start with the scoping. That's the first thing, whether it's a statutory audit, it's a full scope audit, it's a half yearly review, whatever it is, you need to do the scoping. What is your client like? Is it a listed company? It's a unlisted company. It's a trust. It is a charitable institution. You need to do the scoping right, because agar scoping thi to aage audit approach jo hai wo that will not sink in. So you need to do the scoping in the right manner. Then you start with the scoping. Then you do the risk assessment. You design an audit response. You gather the audit evidence, you form an audit opinion, and you issue the report. Okay, that's the audit approach that we generally take for all general purpose financial statements and for normally the statutory audits. Now, can anyone tell me what do you mean by audit documentation? Audit documentation mein kya involved hai? What is involved in audit documentation? Okay, somebody has responded, all you can record during the audit. Then what type of documentation might be made regarding obtaining understanding of the entity's risk assessment process? Ye hum baat karenge aage. Okay, any other person wants to answer? Class mein kitne log hain is waqt? Okay, audit documentation mein ek baat pehle ye clear kar lein, audit documentation does not
just mean the audit report and you know the covering letter to the financial statements which is issued by the auditor. ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन का मतलब है कि पूरी आपकी ऑडिट वर्किंग पेपर फाइल स्टार्टिंग फ्रॉम राइट एट द स्टार्ट ऑफ द ऑडिट फ्रॉम द क्लाइंट एक्सेप्टेंस और द क्लाइंट कंटिन्यूएंस फॉर्म अंटिल द वेरी एंड विच इज द इशू ऑफ द ऑडिट रिपोर्ट एंड द आर्काइविंग ऑफ द ऑडिट वर्किंग पेपर फाइल्स. ओके, सो ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन की जब बात होती है तो ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन एनकम्पासेस द एंटायर ऑडिट प्रोसेस. ओके, सो it includes everything which you gather during the course of the audit procedures that are performed, the conclusions that are reached, the audit report that you issue, the opinion that you form, and so on and so forth. So it includes everything taken together as part of the entire audit process. So we move on and look at the definition now for the audit documentation that is given in the ISA. So ISA 230 jo hai wo define karta hai aapko audit ko, audit documentation ko. Aur aap first box mein dekhenge audit documentation ki definition hai jisme there are three things which are very very important here. The record of audit procedures performed. So we discussed just now ki audit procedures kya aapne perform kiye to reach the conclusions, the relevant audit evidence obtained, what is the evidence that you have obtained to while performing those procedures, and the conclusions reached, the conclusion the auditors have reached. The terms such as working papers and work papers are also sometimes used. Audit documentation ko aam zaban mein working papers or audit work papers bhi kaha jata hai. और आई थिंक आप सब लोग फेमिलियर होंगे इस टर्म से. और हम वर्किंग पेपर फाइल्स कहते हैं, वर्किंग पेपर्स कहते हैं, दैट इज द वन एंड द सेम थिंग. बट ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन में जैसे मैंने कहा कि इट इज नॉट, आई मीन इट्स नॉट जस्ट द ऑडिट रिपोर्ट एंड इट्स नॉट जस्ट द ऑडिट कवरिंग लेटर दैट इज इशूड बाय द फर्म, बट इट इंक्लूड्स ऑल द प्रोसीजर्स परफॉर्म ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ द ऑडिट एविडेंस दैट इज गैदर्ड एंड द कंक्लूजंस रीच्ड ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ द ऑडिट. ओके, ये Q&A में मेरे पास कुछ चीजें आ रही हैं तो आई ट्राई टू रिस्पॉन्ड टू देम एज आई गो अलोंग और परहैप्स इन द एंड. ओके, आई थिंक द आंसर्स आर राइट. पीपल आर सेइंग के प्लानिंग, रिस्क असेसमेंट, कंप्लीशन, ये सारी चीजें जो है वो ऑडिट वर्किंग पेपर्स में आती हैं. ओके, फेमस कोट इज वेरी गुड फ्रॉम अब्दुल बासित, नॉट डॉक्यूमेंटेड नॉट डन. Okay, so this is what mainly, you know, the regulators or anybody who's reviewing your working papers is going to take the view. Okay, if something is not documented, it's not done. Okay, so you may turn around and tell people ke bhai humne to ye kaam kiya tha, humne inquiry ki thi, humne management se pucha tha, humne meeting ki thi, humne top executives ke saath मिले थे, हमने CFO के साथ डिस्कशन किया था और हमने ये चीजें, उन्होंने हमें ये बताई थी. ओके, सो अगर ये वाली सिचुएशन होती है और ऑडिट में आई थिंक एक स्टेप होता भी है इंक्वायरी का, तो देर इज अ प्रोसीजर फॉर इंक्वायरीज विच इज यू नो सपोज टू बी कैरिड आउट फ्रॉम द मैनेजमेंट. सो आइडियली हाउ वुड यू डॉक्यूमेंट दिस इंक्वायरी. अगर कोई इंक्वायरी आपने की है मैनेजमेंट से और CFO हो या फाइनेंस का कोई बंदा हो जिसने आपको ब्रीफ किया है ऑन सर्टेन थिंग्स, सो हाउ डू यू डॉक्यूमेंट दैट? कैसे डॉक्यूमेंट करेंगे आप उसको? रिकॉर्ड कर लेंगे, कैसे करेंगे उसको? फाइल्स में कैसे आएगा वो आपके? एनीवन वुड लाइक टू आंसर दैट? Yes, minutes of the meeting. You will document उसको, them. उसको मिनट करना चाहिए और उसकी जो यानी डिस्कशन हुआ है उसकी डेट और कौन कौन उसके अंदर अटेंडीज थे, यानी जब आप डिस्कस कर रहे हैं तो उसको डॉक्यूमेंट करके फिर जो है फॉर्मली कि जी ये आपकी क्वेरीज जो हैं उन पे ये आपको क्लाइंट से जवाब मिला है, ताकि जो है फ्यूचर में आप उसको रेफरेंस के तौर पर बता सकें.
यस थैंक यू. सो मिनट्स इज समथिंग विच इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. हम जनरली इसको इग्नोर कर देते हैं, थोड़े लिखने में हम लोग शाई होते हैं. बट एट ऑडिट ट्रेनीज एंड ऑडिट स्टूडेंट्स यू मस्ट मेक श्योर दैट एनीथिंग दैट इज यू नो एनीथिंग दैट इज इन्फॉर्म्ड टू यू बाय द क्लाइंट, इट इज वर्बली डिस्कस्ड, इट बिकम्स ऑडिट एविडेंस, इट बिकम्स अ रिप्रेजेंटेशन फ्रॉम द क्लाइंट. And you know, you should ideally document it in the form of minutes of the meeting and also getting the client, because then agar usme do, okay, you can take notes of the meeting, you can discuss with them, you can email after the meeting and confirm ke this is the understanding, this is how it was discussed. Okay, all of that is going to become part of your audit documentation, and it is वेरी मच द एविडेंस ऑब्टेन्ड ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ ऑडिट. ये हम नॉर्मली मिस कर जाते हैं और हम ये सोचते हैं कि ऑडिट प्रोसीजर जो हमने परफॉर्म किए हैं वही डॉक्यूमेंट होगा, और वर्बल जो भी चीजें क्लाइंट ने हमें बताई हैं वो नहीं डॉक्यूमेंट होंगी. बट वो दे आर इम्पॉर्टेंट एंड टू कवर योर ऑडिट रिस्क एंड टू मेक श्योर दैट यू आर डूइंग अ क्वालिटी ऑडिट, यू मस्ट कवर देम वाया मिनट्स, नोट्स, ईमेल्स, व्हाटएवर. ओके अच्छा, एक और इम्पॉर्टेंट चीज इस स्लाइड पे है जो ऑडिट फाइल्स के बारे में. ऑडिट फाइल्स हम किस तरह बनाते हैं? नॉर्मली हार्ड कॉपी वर्किंग पेपर फाइल्स होती हैं, यस, बट देर आर ऑल्सो इन दिस डे एंड एज वी ऑल नो दैट देर आर इलेक्ट्रॉनिक वर्किंग पेपर्स ऑल्सो अवेलेबल. ओके, एंड इलेक्ट्रॉनिकली वर्किंग पेपर्स एंड ऑडिट फाइल्स आर कंपाइल्ड एंड मेंटेन्ड बाय द ऑडिट फर्म्स. ठीक है, ये जरूरी नहीं है कि आपके पास कोई सॉफ्टवेयर ही हो और यू आर ट्राइंग टू डू द ऑडिट थ्रू अ सॉफ्टवेयर, सो ओनली इन दैट केस यू कैन मेंटेन इलेक्ट्रॉनिक वर्किंग पेपर्स. नो, यू कैन ऑल्सो यू नो व्हाटएवर वर्किंग पेपर्स यू आर प्रिपेयरिंग, इफ यू आर प्रिपेयरिंग इट ऑन एक्सेल फॉर एग्जाम्पल एंड यू आर मेकिंग इट पार्ट ऑफ योर वर्किंग पेपर्स, देन दैट वर्किंग पेपर इन एक्सेल इज ऑल्सो इक्वली गुड वर्किंग पेपर. So long as you try to document it in the manner in which it is supposed to be documented. So agar audit working paper aapne Excel mein bhi banaya hai, wo equally good working paper hai, wo bhi electronic form mein hi hai. To aap ye na soche ke sirf software ke through hi audit karenge to hamare electronic working paper banenge, baki to hamara sab kuch physical hoga. Ye zaruri nahi hai ki aap puri audit working file jo hai wo print karke rakhein. आप ऑडिट वर्किंग पेपर्स अगर आपके इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में हैं, आप उसको भी सेव करके उसको आर्काइव कर सकते हैं एंड यू कैन शो देम टू आईकैप और एनीवन हु इज कैरिंग आउट अ रिव्यू ऑफ द वर्किंग पेपर्स. ओके, हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं. आई होप दिस इज क्लियर. इफ एनीवन हैज क्वेश्चंस प्लीज ट्राई टू राइट इन द Q&A बॉक्स और लेट मी नो थ्रू माइक. देखिए, ऑडिट वर्किंग पेपर्स किस लिए बनते हैं? आई थिंक हमने ये डिस्कस कर लिया कि दिस इज प्रिपेयर्ड टू मेक श्योर दैट यू हैव अ सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट रिकॉर्ड ऑफ द बेसिस फॉर द ऑडिट रिपोर्ट, बिकॉज आपका फाइनल डिलीवरेबल जो है, ये सारा काम जो हो रहा है ऑडिट का, उसका फाइनल डिलीवरेबल है ऑडिट रिपोर्ट. नाउ ऑडिट रिपोर्ट को सपोर्ट करने के लिए सारा काम चल रहा है, तो जो राइट फ्रॉम द स्टार्ट आप सारा काम कर रहे हैं वो आप डॉक्यूमेंट कर रहे हैं एंड यू आर मेकिंग श्योर दैट यू हैव इनफ एविडेंस on your file to support your audit opinion, because in the end opinion and you don't have working paper, nobody is going to trust you that you are and you have done a complete audit, because then you can't say bhai ha audit ki sari cheeze thi, client se bhi aapka discussion hua tha, preparing the audit working papers ko banane ki zarurat kya hai. You know, why don't we just issue the audit report and don't make any working papers at all? Okay, so audit working papers ka sirf ye kaam nahi hota, ek ye kaam hota hai definitely ki it supports your audit opinion, but then it is also needed to make sure that you do a quality audit. So how do you do that? You start from the planning of the audit, then you prepare your working papers to make sure that you are, as you are going along during the audit process, you are documenting all the evidence which you are collecting as part of your audit, and all your procedures performed, your audit programs which you have made and you have exercised, the reviews which have been done
by your supervisors, managers, partners. Everything is documented, including the conclusions reached. Okay. अच्छा मुझे ये बताएंगे कि ये रिव्यू जो है वो पार्टनर्स से या मैनेजर्स का वो क्यों उसके अंदर क्या जरूरत है रिव्यू को डॉक्यूमेंट करने के लिए भाई ना करें वो तो ऑडिट वर्किंग पेपर्स है ऑलरेडी रिव्यूड ही होंगे ऑडिट वर्किंग पेपर्स को जरूरत है हमें उसको डॉक्यूमेंट करने की कि भाई ये रिव्यू भी हुआ है ऑडिट वर्किंग पेपर बना लिया आप लोगों ने आप गए ऑडिट करने के लिए किसी जगह पर एंड यू नो से टेक फिक्स एसेट फॉर एग्जाम्पल फिक्स एसेट पे प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट पे काम कर रहे हैं आपने वर्किंग पेपर बना लिया उसमें आपने सब कुछ उसका कैलकुलेशन है वैल्यूएशन है कॉस्ट है एडिशंस डिलीशंस हैं डेप्रिसिएशन है ये सब आप चेक कर चुके हैं वर्किंग पेपर बन गया है वर्किंग पेपर इज रेडी नाउ खत्म वो फाइल में लग गया फाइल बाद में आर्काइव हो जाएगी उसके अंदर वो ये का रिव्यू का ये एविडेंस लगाना का क्यों जरूरी है सबके लिए मैं नासिम हूँ सर बात कर रहा हूँ आपसे तो सर ये इसलिए जरूरी है कि जो प्लानिंग की स्टेज पर जो एक चीज तय हुई थी किस तरह से करके ऑडिट करना है तो फिर नेक्स्ट स्टेज पर जो सबको असाइन कर दिया आपने ऑडिट प्रोग्राम बना दिए तो क्या सारी चीजें उसके मुताबिक हुई कि नहीं हुई और एक टाइम का एक इशू भी आता है कि जी टाइम पे सारी चीजें जो है वो हम क्लाइंट के साथ जो हमारी कमिटमेंट है उसको देना है तो सारी चीजें अगर देखेंगे और उसके अंदर फिर इश्यूज आएंगे जो फिर अल्टीमेट जो है यानी एक लेवल पर जो है जो सीनियर है या सुपरवाइजर है वो उन चीजों को देख रहा है तो वो उसने जो यानी एज पर लॉ या एज पर लीगल रिक्वायरमेंट की है कि नहीं की क्योंकि अगर फर्स्ट किया वो रिव्यू नहीं होता तो फिर जब हमने एक कमिटमेंट की हुई अपने क्लाइंट से कि जी वो सही हुई है कि नहीं हुई और दूसरा पर्पस ये है कि ताकि क्योंकि हम ये सपोज नहीं कर सकते कि हमारा जो स्टाफ है वो सारा बिल्कुल जैसे हम समझ रहे हैं तो वैसे ही उसने काम किया है कि नहीं किया क्योंकि उसकी ट्रेनिंग का भी एक एस्पेक्ट है क्योंकि जब तक जो उनसे किस्म को उसके काम को रिव्यू नहीं करेंगे तो वो जो उनसे यानी आगे भी वैसे ही करेगा जैसे अभी कर रहा है तो एटलीस्ट जो उनसे उसको एक सम सॉर्ट ऑफ जैसे ट्रेनिंग का एक एस्पेक्ट आता है और उसको इस हवाले से जो है ये चीजें जरूरी हैं क्योंकि अगर ये नहीं होंगी तो आयन वक्त पे जब कमिटमेंट का टाइम आएगा तो हम वो चीज रिपोर्ट को प्रॉपरली डिलीवर नहीं कर सकेंगे या वो इश्यूज हमारे सामने नहीं आ सकेंगे जी बिल्कुल थैंक यू नासिर साहब बिल्कुल और मुझे जो ऑनलाइन भी रिस्पॉन्सेज मिल रहे हैं वो बिल्कुल ठीक है देखें हम ऑडिट वर्किंग पेपर्स को डॉक्यूमेंट करना दो तीन वजह से ज़रूरी है एक जैसे कि टीम मेंबर्स जो बेसिकली काम कर रहे हैं ऑडिट में उनकी ट्रेनिंग भी ज़रूरी है तो ये नहीं हो सकता कि जैसे नासिर साहब ने कहा कि भाई टीम जैसे काम कर रही है वैसे काम कर रही है एंड दोज वर्किंग पेपर्स आर क्लोज्ड एंड आर्काइव्ड एंड नोबडी लुक्स एट देम ओके सो ये जो सुपरवाइजर्स मैनेजर्स और पार्टनर्स रिव्यूज करते हैं जारी बात है पार्टनर ने अपना ओपिनियन उस पर देना है और उसकी रिलायंस है यानी जो भी स्टाफ काम कर रहा है और जो रिव्यू कर रहा है चाहे वो सुपरवाइजर हो मैनेजर हो तो वो जो रिलायंस आएगी वो उस रिव्यू की बेसिस पे आएगी कि भाई ये काम जो हुआ था ये सुपरवाइजर ने रिव्यू किया और उस पर उसने अपने कमेंट्स दिए या उसने उस पर फर्दर प्रोसीजर्स जो हैं वो अप्लाई करने को बोला फिर मैनेजर ने उस पर रिलाई किया और अपने रिव्यूज दिए कमेंट्स दिए और फिर पार्टनर के पास पहुंचा तो पार्टनर ने अपना ओपिनियन देना है उसने रिलाई करना है इस काम की के ऊपर तो जाहिर बात है कि वो रिव्यू किए बगैर कैसे जो है वो अपना ओपिनियन जो है वो देगा राइट करेक्ट बिल्कुल क्योंकि ये इसमें जैसे दो तीन मैंने कहा कि की एस्पेक्ट्स हैं एक तो स्टाफ की ट्रेनिंग का एस्पेक्ट है जो शुरू में हमने डिस्कस किया एक ये भी एस्पेक्ट है डेफिनेटली कि भाई पार्टनर इज द पर्सन हु इज साइनिंग द ऑडिट रिपोर्ट इन द एंड हिज नेम इज अपियरिंग ऑन द ऑडिट रिपोर्ट द नेम ऑफ द फर्म इज अपियरिंग ऑन द रिपोर्ट सो पार्टनर एंड द फर्म इज टेकिंग द रिस्क एज फार एज देयर ऑडिट इज कंसर्न्ड नाउ अगर वो बिल्कुल ही स्टाफ के ऊपर रिलाई करके कोई वर्किंग पेपर रिव्यू ही ना करे तो वो तो फिर ऐसी बात है कि मैं सिर्फ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स रिव्यू करके जो है वो रिपोर्ट इशू कर दूं और वर्किंग पेपर्स देखूं ही ना तो उसके अंदर अगर कोई चीज़
खुदा ना खास्ता स्टाफ ने मिस कर दिए या किसी सेकंड लेवल रिव्यूअर ने भी मिस कर दिए, तो वो तो कभी हाईलाइट ही नहीं होगी और ऑडिट क्लोज हो जाएगा। और बाद में अगर कोई सेकंड रिव्यू शुरू हुआ या QCR होता है आईकैप का, या कोई और रेगुलेटरी रिव्यू होता है, या फर्म का इंटरनल रिव्यू होता है, तो उसके अंदर चीज हाईलाइट होती है, उस वक्त ये सारी चीजें सामने आती, बिकॉज दैट इज वाई ऑडिट वर्किंग पेपर्स को डॉक्यूमेंट करना जो है वो बहुत जरूरी है, प्रिपेयर करना जरूरी है और उनका रिव्यू भी जरूरी है। एक और भी एस्पेक्ट होता है विच इज यू नो द रिव्यू बाय एन इंडिपेंडेंट पार्टनर। आपको पता है कि इसमें रिक्वायरमेंट्स हैं, ISQM अब आ चुका है, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ऑन क्वालिटी मैनेजमेंट, जिसके अंदर ISQM 1, 2, 3 है, जिसमें ISQM 2 जो है वो तो स्पेसिफिकली है ही इस चीज पे कि एंगेजमेंट क्वालिटी कंट्रोल रिव्यूअर के ऊपर पूरा स्टैंडर्ड उन्होंने बनाया हुआ है। द आइडिया इज के जहां भी कोई ऑडिट आप कर रहे हैं, जिस ऑडिट में रिस्क है या उस ऑडिट में इट्स अ कॉम्प्लेक्स ऑडिट, इट्स अ रिस्की ऑडिट, इट्स अ पब्लिक एंटिटी विच इज बीइंग ऑडिटेड, अगर वो PII एंटिटी है, पब्लिक इंटरेस्ट एंटिटी है, अगर वो लिस्टेड कंपनी है, अगर आप उसका ऑडिट कर रहे हैं और आप उसके लिए जरूरी है उस स्टैंडर्ड के हिसाब से कि यू हैव अ पर्सन एज अ पार्टनर और एन EQR एंगेजमेंट क्वालिटी कंट्रोल रिव्यूअर हु इज नॉट अ पार्ट ऑफ द टीम बाय हु इज इंडिपेंडेंट एंड ही लुक्स एट द वर्किंग पेपर फाइल्स एंड गिव्स यू क्लियरेंस बिफोर द ऑडिट ओपिनियन इज इश्यूड। सो इट्स अ सॉर्ट ऑफ अ हॉट रिव्यू। ये ऐसा नहीं है कि आपने ऑडिट रिपोर्ट इशू कर दी उसके बाद आपने उनको फाइल्स दे दी एंगेजमेंट क्वालिटी रिव्यूअर को कि भाई आप फाइल्स देख लें, या ऑडिट हो गया है, या हमने साइन कर दिया है, फलाना डेट पे साइन हो गया, अब आप देख लें जो भी फाइल में है। तो उस वक्त तो कोई फायदा नहीं है उनके रिव्यू करने का। द आइडिया इज के बिफोर द ऑडिट ओपिनियन इज इशूड द पर्सन गेट्स इन्वॉल्व, ही इज इंडिपेंडेंट फ्रॉम द टीम, ही इज नॉट पार्ट ऑफ द ऑडिट टीम, ही हैज नॉट डन द ऑडिट वर्क, बट he is going to review the audit working papers to make sure that a quality job is done and all the risks are covered, and then he will give the clearance to the audit team to issue the report. To ye ISQC 1 mein bhi hota tha aur ab ISQM jo adopt hone ja raha hai uske andar bhi ye included hai, aur audit working papers isliye bhi zaruri hai ki independent aadmi jo hai wo partner jo hai wo kis tarah se dekhega aapki files ko agar aapne audit working papers hi document nahi kiye honge. Okay, so moving on, I think we have discussed this enough that audit working papers are important at all stages of the audit. So they are important at plan for planning the audit, to conduct the audit, in drawing conclusions on each area, property plant and equipment पे आपने काम किया है, उसके अंदर audit working papers में document हो गया सब कुछ, अब आपने उस पर conclusions जो reach किए हैं वो conclusions properly document होने चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपने उसको open छोड़ दें या कोई observations आई है उस observation को आपने address ही नहीं किया, और address किए बगैर ही आपने working papers को open छोड़ा हुआ है, और कल को जब review होगा तो उसमें ICAP है या कोई भी है वो उसको देखेगा, वो आपसे सवाल करेगा ना कि भाई ये अगर वर्किंग पेपर में कोई प्रॉब्लम था, अगर डेप्रिसिएशन एक्सपेंस प्रॉपरली कैलकुलेट नहीं हो रहा था, या आपकी कैलकुलेशन क्लाइंट की कैलकुलेशन से मैच नहीं कर रही थी, तो आपने क्या किया इसके बाद, व्हाट वाज द हाउ वाज द कंक्लूजन रीच्ड, बिकॉज देयर इज यू हैव डन नथिंग, यू नो यू हैव नॉट क्वालिफाइड द ऑडिट रिपोर्ट, यू हैव नॉट पुट इट इन द कवरिंग लेटर, इट इज नॉट इन द मैनेजमेंट लेटर, तो इंटरनल कंट्रोल मेमोरेंडम में भी नहीं डाला है, तो क्लाइंट को आपने क्या किया है फिर इस पॉइंट का, कैसे ये क्लोज हुआ। तो कंक्लूजंस आर इक्वली इंपॉर्टेंट, सिर्फ ये नहीं कि ऑडिट फाइंडिंग्स बस ऑडिट वर्किंग पेपर में आ जाए तो वर्किंग पेपर कंप्लीट है, जब फाइंडिंग आ जाए तो फाइंडिंग को कंक्लूड भी करना है, कंक्लूड किए बगैर अगर आप ओपन छोड़ देंगे तो दिस कैरीज लॉट ऑफ रिस्क फॉर द फर्म, बिकॉज देन यू नो द ऑडिट इज विल नॉट बी रिगार्डेड एज कंप्लीट। ओके, सो ऑडिट रिपोर्ट हम बात कर चुके हैं कि द एंड रिजल्ट इज द ऑडिट रिपोर्ट। ओके, नाउ टाइप्स ऑफ ऑडिट वर्किंग पेपर्स, जनरली हम ऑडिट वर्किंग पेपर्स को दो कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं, परमानेंट ऑडिट फाइल एंड करंट ऑडिट फाइल, एंड आई थिंक इट्स देयर इज नो रॉकेट साइंस हियर, एवरीवन नोज, एंड द नेम आल्सो सजेस्ट्स इट वेरी क्लियरली कि जो परमानेंट ऑडिट फाइल है उसमें डॉक्यूमेंट्स होते हैं इन द नेचर ऑफ यू नो परपेचुअल इम्पोर्टेंस, जो आपके फ्यूचर ऑडिट्स में काम आएगा आपको,
वो क्या चीजें हो सकती हैं, कंपनी के आर्टिकल्स हो गए, मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन हो गया, सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन हो गया, लोन लीज एग्रीमेंट्स हो गए, कुछ डॉक्यूमेंट, कुछ एंटिटीज की अकाउंटिंग पॉलिसीज और इस तरह की चीजें हो गई जो परमानेंट नेचर की हैं, जो एवरी ईयर जो है वो चेंज नहीं होंगी, एंड यू विल बी एबल टू लुक एट देम एवरी ईयर एंड एज पार्ट ऑफ योर ऑडिट. सो एक परमानेंट ऑडिट फाइल होती है और एक करंट फाइल होती है. करंट फाइल में क्या चीजें होती, करंट फाइल इज इंपॉर्टेंट फॉर द करंट ऑडिट फॉर द करंट ईयर एंड इट इंक्लूड्स थिंग्स लाइक यू नो ऑडिट प्रोग्राम्स, एनालिसिस, रजिस्टर ऑफ मेंबर्स, सम ऑफ दीज थिंग्स कैन यू नो यू कैन आर्ग्यू के शायद ये परमानेंट नेचर की हैं, बट रजिस्टर ऑफ मेंबर्स, रजिस्टर ऑफ मॉर्गेजेस वगैरह एवरी ईयर अपडेट भी होता है, तो परहैप्स आप अपडेटेड सेक्शन जो है वो करंट फाइल में ले जा सकते हैं, बाकी आप परमानेंट ऑडिट फाइल में रख सकते हैं. लिस्ट ऑफ डायरेक्टर्स, मिनट्स एक्सेट्रा, सो ऑन सो फोर्थ, एवरीथिंग विच इज रिलेटेड टू द करंट ईयर्स ऑडिट, इट इज इंक्लूडेड इन द करंट ऑडिट फाइल. अच्छा, एग्जाम्पल्स क्या हो सकती है ऑडिट वर्किंग पेपर की, हमने काफी डिस्कस कर लिया है इसके ऊपर, एग्जाम्पल्स हमने पहले भी डिस्कस की हैं, और जैसे मैंने कहा कि इट्स नॉट द ऑडिट रिपोर्ट ओनली विच इज द ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन, इट्स नॉट द ऑडिट प्रोग्राम विच इज द ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन, इट्स नॉट जस्ट द मिनट्स ऑफ द मीटिंग्स विच इज द ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन, बट एवरीथिंग टेकन टूगेदर बिकम्स योर ऑडिट वर्किंग पेपर्स एंड ऑडिट documentation. So it includes everything. You know, आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख रहे होंगे ऑडिट प्रोग्राम हो गया, चेकलिस्ट है, जो एनालिटिकल रिव्यूज आपने किए हैं, कोई और एनालिसिस आपने किया है. आजकल के जमाने में आपको पता है टूल्स आर बींग यूज टू डू वेरियस थिंग्स, यू नो जर्नल एंट्री टेस्टिंग भी टूल्स के थ्रू भी की जाती है. तो उसकी भी जो एनालिसिस आपने की है that can be documented by way of audit working papers. Issues memorandum hai, jahan pe aapne issues document kiye hue hain, letters of confirmation and representations hain, correspondence hai on significant matters. Audit mein, har audit mein significant matter hota hai, kuch na kuch audit ke significant matters hote hain, jin pe khas taur pe audit procedures perform kiye jate hain, document kiya jata hai, conclusions उसके ऊपर डॉक्यूमेंट किए जाते हैं, जो एविडेंस आप लेते हैं उसको अच्छी तरह डॉक्यूमेंट किया जाता है और रिटेन किया जाता है ऑडिट वर्किंग पेपर फाइल्स में. सो ऑल ऑफ दैट इंक्लूड्स, यू नो, ऑल इन ऑल इट ऑल इज इंक्लूडेड इन द ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन और वर्किंग पेपर्स. अच्छा, आइडियली एक वर्किंग पेपर अगर आप बनाएंगे तो उसमें क्या क्या चीजें होनी चाहिए, क्या लिखेंगे ऑडिट वर्किंग पेपर में? अगर आप प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट का वर्किंग पेपर बना रहे हैं और उसके अंदर आपने टेस्टिंग की है एडिशंस डिलीशंस की, तो आप उसकी वर्किंग पेपर को बनाते हुए क्या चीजें ख्याल रखेंगे? जनरली यू विल स्टार्ट द वर्किंग पेपर विद द नेम ऑफ द क्लाइंट, आप नेम लिखेंगे क्लाइंट का. पीरियड कवर्ड ऑफ द ऑडिट इज वेरी इंपॉर्टेंट, कि ऑडिट का पीरियड क्या है आपका, जो स्टैचुटरी ऑडिट है तो स्टैचुटरी ऑडिट का पीरियड लिखेंगे कि जैन टू डिसम्बर पीरियड है या जुलाई टू जून पीरियड है. सब्जेक्ट मैटर क्या है, किस बारे में है ये वर्किंग पेपर, प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट आप सब्जेक्ट मैटर में लिख सकते हैं. फाइल रेफरेंस, आपका अपना एक फाइल का रेफरेंस होता है, यू कैन ऑलवेज राइट द फाइल रेफरेंस टू मेक श्योर दैट दिस वर्किंग पेपर इज ऑर्गेनाइज्ड एंड फाइल्ड प्रॉपरली आफ्टर यू नो यू आर डन विद द वर्क. ऑडिट प्रोसीजर्स, क्या आपने परफॉर्म किए, वो डॉक्यूमेंट होंगे. वर्क डन, आपने क्या काम किया है इसके ऊपर, क्या प्रोसीजर्स परफॉर्म किए, क्या काम किया, वो डॉक्यूमेंट होगा. कंक्लूजन्स रीच्ड विल बी डॉक्यूमेंटेड इन दैट वर्किंग पेपर. एंड क्वेरीज, इंफॉर्मेशन को अगर अवेटेड है मैनेजमेंट से, या कोई क्वेरी आपने रेस की है, जो कोई इश्यू लग रहा है आपको, जो मैनेजमेंट ने जवाब नहीं दिया या दे भी दिया है, तो उसका कैसे रेजोल्यूशन हुआ, वो आपको डॉक्यूमेंट करना चाहिए वर्किंग पेपर के अंदर. स्टाफ इनिशियल्स एंड द डेट ऑन विच इट वॉज प्रिपेयर्ड, यस, कब किसने प्रिपेयर किया वर्किंग पेपर, किस डेट पे प्रिपेयर हुआ, और सिग्नेचर इनिशियल ऑफ रिव्यूअर. ठीक है, क्या ये नहीं हो सकता कि एक सवाल है मेरा इधर, के एक स्टाफ है, वो वर्किंग पेपर उसने रिव्यू की प्रिपेयर किया है, यू नो जूनियर स्टाफ है, उसको कहा गया कि भाई आप एडिशन की वाउचिंग कर लें, तो उन्होंने ये किया कि भाई फिक्स एसेट का सेक्शन उनको असाइन हुआ था,
उन्होंने जाके एडिशंस को जो है वो वाउचर्स वगैरह देखे और एडिशंस की जो भी सपोर्ट्स थी इनवॉइसेस देखी सप्लायर की और उसको डॉक्यूमेंट कर लिया वर्किंग पेपर में। तो जब ये डॉक्यूमेंट हो गया वर्किंग पेपर को, तो स्टाफ ने अपना इनिशियल कर दिया और डेट डाल दी कि भाई किस डेट पे हमने वर्किंग पेपर जो है वो बनाया है। तो इज इट ओके वो अगर उन्होंने डॉक्यूमेंट कर दिया है और डेट लिख दी है, तो अगर रिव्यूअर जो है वो उसमें कोई भी हो सकता है, हो सकता है वो दूसरा स्टाफ जो उसी के लेवल पे है और उसने भी किसी दूसरे सेक्शन पे काम किया है वो उसको दिखा दे वर्किंग पेपर। एक दफा उसने काम कर लिया अपना और एडिशंस पे काम कर लिया, तो जो लेट से देयर इज अनदर स्टाफ मेंबर हु इज वर्किंग ऑन इन्वेंटरीज, सो व्हेन ही कंप्लीट्स हिज वर्क, तो वो इन्वेंटरी वाले जो साहब हैं वो फिक्स एसेट वाले का काम देख लें और जो फिक्स एसेट वाले ने जो काम किया है वो इन्वेंटरी वाले का काम देख लें और वो दोनों आपस में रिव्यू करके वो साइन कर दें कि भाई हो गया रिव्यू, तो इज दिस ओके, इसमें क्या मसला है ये रिव्यू करने में। भाई रिव्यूअर तो इनिशियल और साइन तो आ जाएगा ना, डेट भी आ जाएगी कि भाई किसने रिव्यू किया है, इसमें कोई इश्यू लगता है आपको? मेजन में ये बात आती है क्योंकि जो पार्टनर एक लेवल पर अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को मैनेजर को ट्रांसफर कर देता है, मैनेजर आगे जो है अपना सुपरवाइजर या सीनियर को देता है, सीनियर आगे जो है जूनियर को देता है, तो वो असल में अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को दे तो रहा है लेकिन उसकी कैपेसिटी इतनी है कि वो दूसरा जो है उसके रिव्यू या उसका कर सकता है कि नहीं कर सकता। तो मेरे ख्याल में ऐसा नहीं हो सकता कि जूनियर जूनियर का काम चेक करे, क्योंकि जूनियर का जो एक लेवल है वो तो जो सही किस्म का उसको एक एक छोटा सा सेक्शन दिया गया है कि वो काम करने के लिए, ताकि उसका वो लेवल है वो रिव्यू के लेवल पर नहीं आ सकता, तो वो जाहिर है जो सही किस्म का उसका रिव्यू रिव्यू नहीं कहलाएगा, बल्कि वो तो जैसे एक फॉर्मेलिटी पूरी करने के हद तक तो समझ में आता है, वैसे वो रिव्यू नहीं है क्योंकि उसका उसकी कैपेसिटी नहीं है, क्योंकि जाहिर है एक लेवल पर वो चीज ट्रांसफर हो रही है या उसको वो चीज असाइन हो रही है, तो उस चीज पर जो उनसे किस्म का जस्टिफाइड नहीं है और वो होना नहीं चाहिए, मतलब फर्म के लेवल पर। जी बिल्कुल ठीक है जवाब। देखें बात ये है कि मैं रिव्यू जो है वो इट इज जनरली अंडरस्टूड दैट रिव्यू इज परफॉर्म्ड बाय समबडी हु इज सुपीरियर टू द पर्सन हु इज कंडक्टिंग द वर्क। तो जिसने काम किया है अगर वो जूनियर लेवल का रिसोर्स है, उसकी फर्स्ट ऑडिट है, वो ऑडिट पे गया है, काम कर रहा है एक सेक्शन पे, तो ये नहीं हो सकता कि उसके बिल्कुल सेम लेवल का रिसोर्स जो है वो उसका काम रिव्यू कर ले, क्योंकि वो तो फिर रिव्यू का पर्पज ही सर्व नहीं होगा। यू नो, वो क्या चीजें इंडिकेट करेगा, क्या हाईलाइट करेगा, क्या उसमें मिस्टेक्स निकालेगा या क्या फर्दर रिस्क आइडेंटिफाई करेगा, वो आप उससे एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। तो इसको जो वर्किंग पेपर बनाने का मकसद है या उसको प्रिपेयरर और रिव्यूअर को साइन करने की रिक्वायरमेंट है, वो इसलिए नहीं है कि भाई आप उसको सिर्फ वहां पे एक साइन कर दें, डेट डाल दें कि भाई किसी दूसरे बंदे ने साइन किया है, चले भाई जो प्रिपेयरर है वो रिव्यूअर नहीं है, चले ये तो एक कॉमन चीज है जो हम व्हाट कुड गो रॉन्ग्स और रिस्क आइडेंटिफिकेशन में हमेशा क्लाइंट से पूछते ही हैं कि भाई जिसने वाउचर बनाया है क्या उसने अप्रूव तो नहीं किया, जिसने प्रिपेयर किया उसने साइन रिव्यू तो नहीं किया, तो ये तो एक सबको पता है कि भाई जो प्रिपेयरर है वो रिव्यूअर नहीं हो सकता। लेकिन ये भी नहीं हो सकता कि वो सेम लेवल का स्टाफ जो है वो उसको रिव्यू कर रहा हो, बिकॉज वो फिर पर्पज सर्व नहीं होता रिव्यू का। रिव्यू का पर्पज ये है कि उसको काम को रिव्यू किया जाए, उसमें रिस्क आइडेंटिफाई किए जाए, अगर क्लाइंट से कोई इंफॉर्मेशन पेंडिंग है वो ली जाए और क्लाइंट को और वर्किंग पेपर को कंप्लीट किया जाए। तो वो हो नहीं सकता जब तक कि ये पूरा रिव्यू का प्रोसेस कंप्लीट ना हो, जिसके अंदर ये हो सकता है कि एक जॉब के ऊपर पूरी टीम है जिसमें एक जूनियर है, एक सेमी सीनियर है, एक सीनियर है, जॉब इंचार्ज है, तो जॉब इंचार्ज जो है वो वर्किंग पेपर्स रिव्यू करेगा स्टाफ का, तो वो जूनियर स्टाफ ने अगर काम किया है फिक्स एसेट पे तो जो जॉब इंचार्ज है जो सीनियर है जॉब का वो रिव्यू करेगा, वो साइन कर सकता है कि मैंने उसका वर्किंग पेपर को रिव्यू किया है। लेकिन अगेन दिस विल नॉट प्रिक्लूड द रिव्यू ऑफ बाय अ पार्टनर और मैनेजर। तो ये नहीं हो सकता कि आप उसको कहें कि भाई एक जूनियर स्टाफ ने काम कर लिया और क्योंकि जॉब इंचार्ज ने उसको साइन कर दिया है
और रिव्यू हो गया तो ये अब पार्टनर और मैनेजर के रिव्यू की कोई जरूरत नहीं है इसके ऊपर। मैनेजर का तो रिव्यू एटलीस्ट होना चाहिए ऑन ऑल यू नो वर्किंग पेपर्स। हाँ, पार्टनर का आप कह सकते हैं कि भाई अगर क्रिटिकल इंफॉर्मेशन है उस वर्किंग पेपर पे तो पार्टनर का भी रिव्यू का एविडेंस होना चाहिए। अगर पार्टनर ने, ठीक है, आप ये एक प्ली ले सकते हैं आईकैप के साथ या अपने किसी और एक्सटर्नल रिव्यूअर के साथ के पार्टनर जो है वो ईच वर्किंग पेपर साइन नहीं करेगा, और ये रिक्वायरमेंट है भी नहीं। आपको जरूरी नहीं है कि पार्टनर जो है हर वर्किंग पेपर साइन करे, लेकिन अगेन की एरियाज, सिग्निफिकेंट वर्किंग पेपर्स, ऐसी चीजें जिसके अंदर इश्यूज हैं या जो क्लाइंट कल को जाके उसके अंदर से क्वालिफिकेशन हो रही है ऑडिट रिपोर्ट में, या वो मैटर्स रिपोर्ट हो रहे हैं कवरिंग लेटर में, ऐसे मैटर्स, ऐसे वर्किंग पेपर्स और इनसे रिलेटेड एविडेंस जो है वो साइन होना चाहिए, नॉट बाय जस्ट द सीनियर एंड द मैनेजर बट ऑल्सो बाय द पार्टनर। ओके, हम आगे चलते हैं। ऑडिट वर्किंग पेपर्स में हमेशा ये बात की जाती है कि नेचर, टाइमिंग एंड एक्सटेंट ऑफ ऑडिट प्रोसीजर्स परफॉर्म आप डॉक्यूमेंट करें। आप सबको मेरा ख्याल अच्छी तरह पता है स्टैंडर्ड्स में ये टर्म बहुत यूज होती है, नेचर, टाइमिंग एंड एक्सटेंट। ऑडिट वर्किंग, ऑडिट प्रोसीजर का नेचर क्या है, फॉर एग्जाम्पल कन्फर्मेशन है, टाइमिंग क्या है, किस वक्त आपने वो कन्फर्मेशन सेंड की है, और एक्सटेंट क्या है, किस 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 को आपने कंफर्मेशन भेजी है, क्या सिलेक्शन थी, किस बेसिस पे आपने सिलेक्ट किया था वो सैंपल जिसको फिर आपने कंफर्मेशंस भेजी और कंफर्मेशंस मंगवाई। रिजल्ट्स ऑफ ऑडिट प्रोसीजर परफॉर्म, जब कंफर्मेशन भेजी गई तो उनका रिजल्ट क्या आया, कितनी कंफर्मेशंस रिसीव हुई, कितने परसेंटेज रिसीव हुआ, कितना नहीं रिसीव हुआ, और उसका फिर आपने क्या किया। अच्छा, इसमें एक सवाल है मेरा कि, और सिग्निफिकेंट मैटर्स भी ऑब्वियसली हम डॉक्यूमेंट करते हैं। लेट्स से हमने एक सैंपल सिलेक्ट किया और देयर इज अ पॉपुलेशन, लेट्स से इट्स ट्रेड डेटर्स फॉर एग्जांपल, और ट्रेड डेटर्स के अंदर एज्यूम करें कि टोटल उसमें 100 बैलेंसेज हैं, 100 डेटर्स हैं जो आउटस्टैंडिंग है ईयर एंड पे, और फाइनेंशियल स्टेटमेंट में इसका बैलेंस इंक्लूडेड है ट्रेड डेटर्स के अंदर। तो ये 100 डेटर्स हैं और इनका टोटल बैलेंस जितना भी बन रहा है उसके अंदर से आपने अब सैम्पलिंग करनी है। आपने कोई भी मेथड यूज किया, MUS किया, हैपहैज़र्ड सैम्पलिंग की या रैंडम सैम्पलिंग की, आपने एक सिलेक्शन कर लिया सैम्पल का और आपने डिटरमिन कर लिया कि मुझे ये लेट से 20 कन्फर्मेशन जो हैं, 20 डेटर्स को भेजनी है, ये मटीरियल बैलेंसेज भी हैं, ये की बैलेंसेज भी हैं, और ये मेरे एक्सटेंड को भी कवर कर लेंगे बेस्ड ऑन द रिस्क असेसमेंट, और मैं इस पे सेटिस्फाइड हूं कि ये ट्रेड डेटर्स वेरीफाई हो जाएगा। तो आपने 20 कंफर्मेशन, 20 बैलेंसेस सिलेक्ट किए और 20 का आपने कंफर्मेशन समरी बनाई और आपने कंफर्मेशन भेज दी, ये 20 डेटर्स को कंफर्मेशन चली गई आपकी। ओके, नाउ व्हेन यू सेंड द कंफर्मेशन देन ऑब्वियसली वी ऑल नो कि भाई कंफर्मेशन जो है वो आप भेजते हैं, उसके बाद उसको फॉलो अप करते हैं, कन्फर्मेशन रिसीव होती हैं, इस पे भी हम बात करेंगे, QAB की और QCR की बहुत सारी ऑब्जर्वेशंस होती हैं कन्फर्मेशन में, स्पेशली बैंक बैलेंसेस की कन्फर्मेशन पे और बाकी कन्फर्मेशन पे भी हम बात करेंगे इस पे डिटेल में, इसीलिए मैंने जरा कन्फर्मेशन वाला एग्जाम्पल लिया है। तो मुझे ये बताएं कि इसमें अगर ये 20 डेटर्स को आपने कन्फर्मेशन भेजी और फर्ज करें इसमें से 10 बैलेंसेस जो हैं वो कन्फर्म हुए, तो अब आप क्या करेंगे। अब हम भाई 10 बैलेंसेस कंफर्म हो गए, हमने 20 भेजी थी, अब हम क्या कर सकते हैं, हम बाकी 10 को हमने चले फॉलो अप कर लिया, परस्यू कर लिया, कॉल कर लिया, उनको सब कुछ करके देख लिया, भाई वो कंफर्मेशन आ नहीं रही है, तो अब हम क्या कर सकते हैं उसके ज्यादा। हम मूव ऑन करें फिर, हम दूसरा हम अपना ऑडिट क्लोज कर सकते हैं, कोई इसमें इश्यू नजर आ रहा है आपको। कन्फर्मेशन, बैंक कन्फर्मेशन तो सारी की सारी लेनी पड़ेंगी आपको, वो तो फिर अभी मैं आप। डेटर डेटर की बात कर रहा हूँ। अच्छा, डेटर्स की। हाँ, डेटर्स के लिए फिर ये कि आप सब्सिक्वेंटली जो है ना वो उसकी कलेक्शन जो है उसको देखेंगे कि भाई अगर यानी आपने उसको यानी अगर आपको डेटर्स की कन्फर्मेशन नहीं आती है तो आप क्या और यानी अपने रिस्क को मिटिगेट करने के लिए आप कर सकते हैं, वो ये है कि कलेक्शंस आप देख लें, और यानी कोई अगर पेमेंट्स
आई हैं उस डेटर से, तो उसको कंसिडर कर सकते हैं। ठीक है, तो अब हमने जो 20 कंफर्मेशन भेजी है उसमें से 10 आई हैं, जो बाकी 10 नहीं आई हैं, तो हम उन 10 को फिर रहने दें और हम कुछ सब्सिक्वेंट क्लियरेंसेस देख लें। जो 80 डेटर्स हैं उनमें से फिर सब्सिक्वेंट क्लियरेंस देख लें, किसी कुछ कुछ की जिनकी हुई है सब्सिक्वेंट क्लियरेंस, उसमें ये देख लें कि भाई आपका मटेरियलिटी जो है वो कवर हो रही है, कि मेजर अगर आपको कलेक्शंस रिसीव हो गई हैं तो क्या आपका रिस्क जो है वो कम से कम हो जाए। जी जी, देखिए ये बात, एक चीज मैं जो यहाँ पे पॉइंट सबको ड्राइव करना चाह रहा हूँ वो ये है कि हमने एक सैंपल सिलेक्ट किया, ठीक है, हमने वो सैंपल सिलेक्ट किया ऑन बेसिस, वो सैंपल वैसे ही नहीं था, वो सैंपल उस पे बेस्ड था जो हमने रिस्क असेसमेंट किया था या हमने जो की बैलेंसेस डेटर्स के हमने देखे थे और उसकी बेसिस पे हमने सिलेक्ट किया था कि 20 डेटर्स आर इम्पोर्टेंट एंड दे नीड टू बी कन्फर्म्ड। हमने 20 डेटर्स को कन्फर्मेशन भेज दी, उसके बाद अगर उसमें से 10 कन्फर्मेशन आई है तो हमारा सैंपल जो हमने सिलेक्ट किया था वो उसकी टेस्टिंग कंप्लीट नहीं हुई है। सैंपल की टेस्टिंग इंपॉर्टेंट है बिकॉज अगर आपने सैंपल को, सैंपल किस तरह डिफेंड हो रहा है, सैंपल ऐसे डिफेंड हो रहा है कि जो आपने रिस्क असेसमेंट की उसकी बेसिस पे आपने डिटरमिन किया था कि ये 20 डेटर कंफर्म हो जाएंगे तो मेरा सैंपल एडिक्वेट है और मैं ऑडिट ओपिनियन को सपोर्ट कर सकता हूं कि मैंने एडिक्वेट काम कर लिया है। ये 20 पे आपका कोई क्वेश्चन अराइज नहीं होता बिकॉज आपने ये रिस्क असेसमेंट की बेसिस पे सैंपल निकाला है। लेकिन अगर ये 20 का सैंपल ही आपने कंप्लीट नहीं किया और आपने कहा कि इसमें से 10 जो है वो कंफर्म हो गई, 10 नहीं हुई, अब मैं ये बाकी 10 को छोड़ दूं और मैं कहीं और से कोई और सब्सिक्वेंट क्लियरेंस देख लूं या कोई और डेटर्स की चीजें देख लूं, दैट कैन बी क्वेश्चन्ड। आपको करना ये है कि जो आपने सैंपल डिटरमिन किया था 20 का, वो 20 का सैंपल की टेस्टिंग का एविडेंस आपके वर्किंग पेपर्स में होना चाहिए। मीनिंग के अगर 10 की कन्फर्मेशन आई है तो बाकी जो 10 हैं उसकी आपने टेस्टिंग करनी है। अब वो किस तरह से करनी है, अगर वो कंफर्मेशन नहीं आया है तो हम सबको पता है कि डेटर है उसको हम सब्सिक्वेंट रिसीट्स देख सकते हैं, सब्सिक्वेंट क्लियरेंस देख सकते हैं। अगर सब्सिक्वेंट क्लियरेंस नहीं हुई है तो हम थर्ड प्रोसीजर पे जा सकते हैं, वो है वेरिफिकेशन या वाउचिंग थ्रू द इनवॉइसेस, कि हमने उसको क्या इनवॉइसेस बिल की, क्या गुड्स डिलीवर हो चुके थे, उनको इनवॉइसेस प्रॉपर रेज हुई थी, उनको जो टर्म था उसके अंदर उनको पेमेंट करनी थी वो सब कुछ प्रॉपर था। तो लॉन्ग एंड शॉर्ट ऑफ इट, वी हैव टू मेक श्योर दैट द सैंपल दैट वाज सिलेक्टेड इज टेस्टेड एंड डॉक्यूमेंटेड अकॉर्डिंगली इन द वर्क पेपर्स। ये नहीं हो सकता कि आप कहें कि यार मैंने 20 का सैंपल सिलेक्ट किया लेकिन अब क्योंकि ये इसमें से 10 कंफर्मेशन आई है तो ये 10 तो मैं अब कुछ नहीं कर सकता, अब मैं बाकी जो 80 डेटर्स रह गए इसमें से मैं कुछ टेस्टिंग कर लेता हूं ताकि मेरी कुछ सब्सिक्वेंट क्लियरेंस कवर हो जाए और कुछ मैं वाउचिंग कर लूं, और ये जो 10 कंफर्म नहीं हुए उनको मैं छोड़ देता हूं, उनको मैं क्या कर सकता हूं। आपको ये मेक श्योर करना है कि आपका सैंपल जो है वो पूरा टेस्टेड हो। ओके, और ये QCR में भी ऑब्जर्वेशंस बहुत आ चुकी हैं पास्ट में। अच्छा, कंफर्मेशन पे बात हो रही है तो एक और बात बताएं कि ये कंफर्मेशंस जो है वो नॉर्मली बैंक कंफर्मेशन की भी बात कर लेते हैं कि बैंक कंफर्मेशन लेट से आपने भेजी है और बैंक से कंफर्मेशन आ गई। अब क्लाइंट ने नॉर्मली ये होता है कि क्लाइंट आपका जो है वो कंफर्मेशन भेज देता है तो आप कहते हैं, आपसे कहते हैं कि भाई वो साइन करवा लें आप फॉर्म में पार्टनर से और कंफर्मेशन का फॉर्मेट हमें दे दें एंड वी विल सेंड द कंफर्मेशन टू द बैंक। सो दे सेंड द कंफर्मेशन टू द बैंक एंड द बैंक ऑल्सो रिस्पॉन्ड्स टू देम सो डायरेक्टली, सो इट गोज टू द क्लाइंट एंड देन द क्लाइंट प्रोवाइड्स यू कि भाई ये बैंक से आ गया, आप रख लें कंफर्मेशन, ये स्टैम्प्ड है, साइंड है बैंक से। तो इसके अंदर आपको कुछ लगता है कोई प्रॉब्लम है इसके अंदर या इट्स ओके? ये कंफर्मेशन आपको भाई क्लाइंट ने रिसीव किया बैंक से और आपको दे दिया कंफर्मेशन? इसमें होना तो यही चाहिए कि आप क्लाइंट से सिग्नेचर्स करवाएं, स्टैम्प करवाएं और आप खुद भेजें और अपने यानी ऑफिस का जो एड्रेस है फर्म का वहां पे डिलीवर करवाएं जो कंफर्मेशन है, बैंक से रिक्वेस्ट करें। मैं अगर क्लाइंट कहता है कि ये ज्यादा स्पीडी काम है ना, वो मैं तो बैंक को जानता हूँ, बैंक मुझे जानता है, तो मैं जो हूँ वो क्लाइंट डायरेक्टली मैं मंगवा लेता हूँ बैंक से, मेरा बंदा जाएगा उसी वक्त देगा, उसी वक्त बैंक उस पे ऊपर साइन स्टैम्प करेगा और ले आएगा।
तो वो तो जल्दी हो गया काम। अब आप अपने फर्म का एड्रेस देंगे तो बड़ा टाइम लगेगा ये सब होने में। तो इसमें कोई क्वेश्चन यानी अराइज हो सकता है आपके काम पे, या ये दिस इज ओके? इसमें रिस्क लगता है कि जो बैंक ब्रांच मैनेजर है जिससे यानी कंफर्मेशन ले रहे हैं, हो सकता है कि वो उसको देखे बगैर कि यार ये क्लाइंट का बंदा आया हुआ है और इसको फौरन चाहिए, तो कोई उसके इश्यूज हो, उसमें कोई डिफरेंसेस हो, तो वो फिर यानी हाईलाइट नहीं हो सकेंगे। बल्कि बैंक इन्फॉर्मेशन पे तो आप अमाउंट भी नहीं लिखते, आप तो खाली जो क्लाइंट होता है उसका नाम लिखते हैं और उससे रिलेटेड जितने यानी उसके बैंक बैलेंसेज हो गए, कोई लोन्स हैं, कोई ओडीज हैं, जो चीज़ें भी हैं वो फिर हम उससे मांगते हैं। तो ये रिस्क हो सकता है। देखिए, कन्फर्मेशंस जो हैं वो एज पर द स्टैंडर्ड्स, ऑडिटिंग स्टैंडर्ड्स, कन्फर्मेशंस आर सॉट एंड आइडियली डायरेक्टली बाय द ऑडिटर्स। कि पहला तो काम आप ये उसूल बना लें कि कन्फर्मेशन होना ये चाहिए, कि कन्फर्मेशन क्लाइंट के हाथ में होनी नहीं चाहिए, कन्फर्मेशन जानी चाहिए फर्म से। यानी क्लाइंट जो है वो सिर्फ ऑथोराइज सिग्नेचर क्लाइंट का होगा कि भाई ऑब्वियसली दे हैव एग्रीड विथ अस एंड दे ऑथोराइज द बैंक टू प्रोवाइड अस द इंफॉर्मेशन, बिकॉज एक ऑडिट हो रहा है उसकी इंफॉर्मेशन उन्होंने ऑथोराइज कर दिया बैंक को ताकि बैंक इंफॉर्मेशन हमें दे दे। आइडियल केस में कन्फर्मेशन जानी चाहिए फर्म से, फर्म से कन्फर्मेशन जाएगी डायरेक्टली टू द बैंक और विद अ रिक्वेस्ट के वो रिस्पॉन्ड करें डायरेक्टली टू द फर्म। दे कैन कॉपी द बैंक, दे कैन प्रोवाइड अ कॉपी, दे कैन मेक अ कॉपी, सेंड इट टू द क्लाइंट, दे कैन ईमेल इट टू द क्लाइंट, कुछ भी हो सकता है, लेकिन डायरेक्ट कन्फर्मेशन का रिसीव होना बहुत जरूरी है। क्योंकि कन्फर्मेशन अगर क्लाइंट के पास आ रही है, क्लाइंट बैंक के बैंक को कन्फर्मेशन भेज रहा है और क्लाइंट कन्फर्मेशन ले रहा है बैंक से और आपको दे रहा है, तो आपको नहीं पता है कि क्या प्रोसीजर पीछे फॉलो हुआ है, क्या वो जो बैंक का स्टैम्प था वो क्लाइंट के दराज में रखा हुआ था और क्लाइंट ने खुद ही स्टैम्प करके दे दिया, या वो स्टैम्प ही नहीं था वैसे आपने उसको एक्सेप्ट कर लिया, क्या वो बंदा बैंक पे गया भी था या नहीं गया था, या बैंक के स्टाफ से उनकी दोस्ती थी, उन्होंने बैंक के स्टाफ को बोला भाई आप आ जाओ स्टैंप लेके, यार बहुत सारी कन्फर्मेशन है ऑडिटर की और मेरे ऑफिस में बैठ के सब स्टैंप कर देना, कल मैं ऑडिटर को दे दूंगा कि भाई ये सारा बैंक ने भिजवा दिया है। तो आपको नहीं पता कि उसने किस तरह से ये कन्फर्मेशन अरेंज की है। ठीक है, उसमें डायरेक्ट कन्फर्मेशन का जो पर्पज है वो डिफीट हो जाता है, बिकॉज आप जो है वो रिलाई कर रहे हैं टू अ ग्रेट एक्सटेंट ऑन द क्लाइंट, और ये किसी ने ठीक लिखा है Q&A बॉक्स में कि ये जो सत्यम का केस हुआ था पास में, इसमें बैंक कन्फर्मेशन का एक बहुत बड़ा हाथ था, इन्वॉल्व था ऑडिटर को ब्लैकलिस्ट करने में, और उसके अंदर ये एक बहुत बड़ा इस ये फैक्टर प्ले किया था इसके अंदर, जिसमें ऑडिटर ने डायरेक्ट कन्फर्मेशन जो है वो ऑप्टेन नहीं की थी फ्रॉम द बैंक्स, एंड दे रिलाइड ऑन यू नो द क्लाइंट्स टू प्रोवाइड देम द कन्फर्मेशन। तो एक बात तो ये हो गई कि डायरेक्ट कन्फर्मेशन होनी चाहिए। अब अगर फर्ज करें फॉर वट एवर रीजन यू नो द क्लाइंट हैज फैसिलिटेटेड यू इन प्रोवाइडिंग द कन्फर्मेशन, इन गेटिंग द रिस्पॉन्सेज फ्रॉम द बैंक्स, और जल्दी वाली जो बात होती है कि हमें बड़ी जल्दी होती है, हम ऑडिट का बिल्कुल क्लोज कर रहे होते हैं, दो दिन रह गए इनिशियल में, अभी हमें याद आया कि कुछ कन्फर्मेशन तो है गई नहीं या गई थी वो फॉलो अप नहीं हुआ, तो हम बैंक को जल्दी से हम कह रहे हैं, क्लाइंट कह रहे हैं कि आप मुझे दे दें, मैं बैंक से अभी टाइम करवा के मंगवा लेता हूँ। तो ये प्रोसीजर भी ऐसा नहीं है कि ये प्रोसीजर अलाउड नहीं है, ये हो सकता है, लेकिन इसके ऊपर एक और प्रोसीजर होता है फिर जो ऑडिटर को करना है। तो कोई मुझे बताएगा उस प्रोसीजर को क्या कहते हैं, कौन सा प्रोसीजर होता है अगर क्लाइंट आपको जो है वो कन्फर्मेशन अरेंज करके दे दे, तो आप कौन सा प्रोसीजर करेंगे उसके ऊपर? Are you supposed to do any procedure or is it okay? You can just accept. ये मुस्तफा साहब ने सही जवाब दिए चैट बॉक्स में, कॉल एंड कंफर्म, इसको हम नॉर्मली अपनी लैंग्वेज में CBC कहते हैं, कॉल बैक प्रोसीजर कहते हैं, और होता यह है कि कॉल बैक किया जाता है जब क्लाइंट के थ्रू कंफर्मेशन आ रही हो या आपको कोई भी डाउट हो कंफर्मेशन पे,
और आपको लगे कि भाई कंफर्मेशन जो है वो प्रॉपरली आपको डायरेक्टली रिसीव नहीं हुई आपके ऑफिस में, एंड यू स्टिल हैव टू रिलाई ऑन द कंफर्मेशन बिकॉज ऑफ लैक ऑफ टाइम या वट एवर रीजन, यू शुड कॉल द बैंक डायरेक्टली एंड कंफर्म कि ये बैलेंसेज उन्होंने कंफर्म किए हैं, ये ठीक है, ये कंफर्मेशन उनके पास आई थी, ये बैलेंसेज उनकी बुक्स के हिसाब से उन्होंने कंफर्म कर दिए हैं. इफ इट इज एन ओके फ्रॉम देयर साइड, यू कैन डॉक्यूमेंट इन द वर्क पेपर्स. अगेन, ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, विच इज द कोर सब्जेक्ट ऑफ टूडेज प्रेजेंटेशन, के इस चीज को डॉक्यूमेंट होना चाहिए वर्किंग पेपर में कि आपने कॉल बैक प्रोसीजर किया है. अगर क्लाइंट से कंफर्मेशन आई है, डायरेक्ट कंफर्मेशन क्लाइंट ने आपको लेके दे दी है, आपने वर्किंग पेपर्स में लगा दी है, इसका कोई एविडेंस नहीं है कि आपको ये कंफर्मेशन डायरेक्टली आई है, बल्कि एविडेंस टू द कॉन्ट्रेरी लगा हुआ है बिकॉज वो क्लाइंट के एड्रेस पे उन्होंने भेज दी थी, तो क्लाइंट का एनवेलप के ऊपर एड्रेस आ रहा है और क्लाइंट को रिसीव हो गई है, वो उसमें रिसीव का भी क्लाइंट का स्टैंप आ रहा है. इसका मतलब है वो बैंक ने डायरेक्टली क्लाइंट को भेज दिया और क्लाइंट ने आपको दे दी कंफर्मेशन, और फिर मेरी फाइल में कोई एविडेंस नहीं है कि ये कंफर्मेशन को मैंने कोई कॉल बैक प्रोसीजर किया और कंफर्म किया बैंक से, देन यू आर कैरिंग अ ह्यूज रिस्क. ओके, ये आई मीन इट मे नॉट बी ऑलवेज अ सत्यम केस के भाई जहां पे कोई फ्रॉड ही हो रहा हो, कोई जरूरी नहीं है कि क्लाइंट हर दफा फ्रॉड कर रहा हो, ये तो एक नॉर्मल प्रोसीजर, एज अ नॉर्मल प्रोसीजर भी क्लाइंट कर सकता है, लेकिन आप अपने ऑडिट में बहुत बड़ा रिस्क कैरी कर रहे हैं बिकॉज एनीबडी हु इज रिव्यूइंग योर फाइल इंडिपेंडेंटली, मेड बी आईकैप, एओबी, एसबीपी, एससीसीपी, एनी रेगुलेटर और विद इन द फर्म ऑल्सो, दिस फाइल विल नॉट होल्ड वाटर. आप किसी को भी डिफेंड नहीं कर सकते कि वर्क ये कंफर्मेशन एक थर्ड पार्टी कंफर्मेशन है जिसपे आपने रिलाई किया, क्योंकि आपसे ये सवाल हो जाएगा कि थर्ड पार्टी कंफर्मेशन तो डायरेक्टली आपने ली ही नहीं है, जब आपने डायरेक्टली कंफर्मेशन ली नहीं है तो आपने उस पर कैसे रिलाई कर लिया, और क्लाइंट ने आपको दे दिया तो आपने उस पर रिलाई कर लिया, आपने तो कॉल बैक प्रोसीजर ही नहीं किया. तो आपकी वर्किंग पेपर फाइल में ये बहुत जरूरी है कि कॉल बैक प्रोसीजर डॉक्यूमेंटेड हो, आप उसमें लिखें कि ये कंफर्मेशन आपको जो है वो क्लाइंट के थ्रू मिली थी और इसके ऊपर आपने कॉल बैक प्रोसीजर्स परफॉर्म किए, एंड द रिजल्ट्स ऑफ द कॉल बैक प्रोसीजर्स वर सेटिस्फैक्ट्री, एंड यू नो दिस शुड बी डॉक्यूमेंटेड बाय वे ऑफ अ वर्किंग पेपर. ओके, चलिए हम मूव ऑन करते हैं आगे. फॉर्म एंड कंटेंट एंड एक्सटेंट ऑफ द वर्किंग पेपर, ऑब्वियसली इट विल डिपेंड ऑन द साइज ऑफ द एंटिटी एज वी डिस्कस्ड इनिशियली. लिस्टेड कंपनी है, कौन सी कंपनी है जो जिसका आप ऑडिट हो रहा है, ऑडिट वर्किंग पेपर्स का नेचर क्या है, रिस्क ऑफ मटीरियल मिसस्टेटमेंट क्या है, ये सारी चीजें डिटरमिन करती हैं कि आपकी ऑडिट की एक्सटेंट क्या होगी ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन की. जैसे हमने अभी एक एग्जाम्पल डिस्कस की कि अगर कंफर्मेशन क्लाइंट के थ्रू आपके आपको मिल रही है तो आपको एडिशनली एक काम करना है, वो क्या काम करना है, उसको कैसे डॉक्यूमेंट करना है, वो अभी हमने डिस्कस किया. ओके ओके, अगेन द सेम थिंग के नेचर, टाइमिंग एंड एक्सटेंट डॉक्यूमेंट करते हुए ऑडिटर को क्या क्या रिकॉर्ड करना है, जो भी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं ऑफ द आइटम्स टेस्टेड, हु परफॉर्म्ड द ऑडिट वर्क, डेट व्हेन द वर्क वॉज कंप्लीटेड, हु रिव्यूड द ऑडिट वर्क, एंड सो ऑन सो फोर्थ. आई थिंक वी हैव डिस्कस्ड ऑल ऑफ दैट ऑलरेडी. ओके, स्मॉल एंटिटी होगी तो ऑब्वियसली एक्सटेंट ऑफ वर्किंग पेपर्स जो है वो जनरली लेस होगा एज कंपेयर टू लार्ज एंटिटी. ओके, बट इट शुड बी इन अ फॉर्म विच कैन बी इजीली अंडरस्टूड. जैसे मैंने कहा कि ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन ऐसी होनी चाहिए कि कहते हैं कि ऑडिट वर्किंग पेपर्स किस तरह बनने चाहिए. ऑडिट वर्किंग पेपर्स ऐसे होने चाहिए, इस फॉर्म में होने चाहिए कि ये जरूरी नहीं है कि कोई जिस बंदे ने ऑडिट किया है, जिस स्टाफ मेंबर ने ऑडिट किया है, जिस सीनियर ने ऑडिट किया है, जिस मैनेजर ने ऑडिट किया है, इवन जिस पार्टनर ने ऑडिट किया है, ये जरूरी नहीं है कि वो वहां पे मौजूद हो वर्किंग पेपर्स को रिव्यू करवाने के लिए. ऑडिट वर्किंग पेपर्स इस तरह बनने चाहिए कि अगर इनमें से कोई भी अवेलेबल नहीं है, पूरी ऑडिट टीम अवेलेबल नहीं है, लेकिन एक ऑडिट वर्किंग पेपर की फाइल मौजूद है, तो रेगुलेटर हो, फर्म का इंटरनल रिव्यूअर हो, या कोई भी हो, अगर उसने ऑडिट वर्किंग पेपर्स की फाइल उठाई है, उनके सामने इनफ एविडेंस हो कि वो उसको रिव्यू कर सके खुद से, किसी की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए. यानी ऑडिट वर्किंग पेपर्स
रिव्यू करवाने के लिए ऑडिट ऑडिट स्टाफ का, मैनेजर का, पार्टनर का होना जरूरी नहीं है। इस ये आप समझ लें, दिस इज अ बेंचमार्क फॉर द क्वालिटी ऑफ वर्किंग पेपर्स। ओके, आप बाकी सारी बातें भूल जाएं, किताब में तो बहुत सारी बातें लिखी होती हैं कि ये करना है वो करना है, लेकिन आप सिंपली एक सिंपल सा एक लॉजिक याद रखें। वर्किंग पेपर ऐसे होने चाहिए कि जिसको आप ऑडिट स्टाफ की गैर मौजूदगी में रिव्यू कर सकें। अगर इफ द फाइल इज इन सच अ शेप वेयर यू डोंट नीड एनीवन टू रिव्यू द वर्किंग पेपर्स, देन दिस इज एन आइडियल फॉर्म ऑफ ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन। ओके, हम ये चीजें भी डॉक्यूमेंट करते हैं, डिस्कशंस जो हमारे मैनेजमेंट के साथ होते हैं हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, दोस चार्ज विद गवर्नेंस उनके साथ अगर कोई डिस्कशंस हो रहे हैं, एक्सटर्नल पार्टीज के साथ हो रहे हैं, यस ऑल ऑफ दोज आर डॉक्यूमेंटेड। ऑडिट टिक्स हम बहुत सारे यूज करते हैं वर्किंग पेपर्स में, कन्फर्मेशंस के लिए सी करके हम टिक लगा देते हैं कि ये कन्फर्म्ड बैलेंस है, कोई हम कास्टेड होता है एक रो में बैलेंसेज आ रहे हैं उसकी कास्टिंग हो रही है तो हम एक कास्टिंग का टिक लगा देते हैं टू मेक श्योर के द बैलेंसेज आर कास्टेड, सो ऑन सो फोर्थ। तो वर्किंग पेपर्स में सिंबल्स अगर आपने कोई यूज किया तो बड़ा इंपॉर्टेंट है कि सिंबल्स को डिफाइन करें कि वो सिंबल्स क्या रिप्रेजेंट करते हैं। डोंट जस्ट एज्यूम कि भाई सी लगाया है तो सी का मतलब है कि कन्फर्म। भाई हो सकता है किसी ने सी इसलिए लगाता हो कि वो सब्सिक्वेंट क्लियरेंस को रिप्रेजेंट करता हो, तो आप एज्यूम ना करें कि जो वर्किंग पेपर रिव्यू कर रहा है वो उसको पता है। अगेन वही बात है कि वर्किंग पेपर रिव्यू कराने के लिए किसी का होना जरूरी नहीं है, कोई भी सामने मौजूद ना हो स्टाफ, फिर भी ऑडिट वर्किंग पेपर इस शक्ल में होने चाहिए कि एनीबडी कैन रिव्यू, एंड दिस इज हाउ यू एंश्योर ऑल दीज थिंग्स। सिंबल्स प्रॉपरली आइडेंटिफाइड हों, सिंबल्स डिफाइंड हों, कौन से सिंबल्स आपने यूज किए हैं, किस तरह से उसको वर्किंग पेपर्स में प्लॉट किया गया है, एंड सो ऑन सो फोर्थ। और ऑडिट वर्किंग पेपर्स की जो फाइल है उसको आपने 60 डेज के अंदर क्लोज कर देना है, यानी आफ्टर द ऑडिट रिपोर्ट 60 डेज के अंदर आपकी फाइल जो है वो क्लोज हो जानी चाहिए। अब तो ये टाइम और कम हो गया है या होने वाला है, 45 डेज होने वाला है ये टाइम, तो 45 डेज ही आप जहन में रखें कि 45 डेज आफ्टर द साइनिंग ऑफ द ऑडिट रिपोर्ट आपने ऑडिट वर्किंग पेपर फाइल को क्लोज कर देना है। क्लोज कर देने का मतलब ये है कि यू आर सपोज टू आर्काइव दैट फाइल, यू आर सपोज टू कंप्लीट फिनिश दैट फाइल एंड डोंट टच इट आफ्टरवर्ड्स। ऐसा नहीं है कि मैं उसको फाइल में पूरे साल जो है ऑडिट कर लिया उसके बाद मैं उसको वर्किंग पेपर्स को एक्सेस कर रहा हूँ, देख रहा हूँ उसमें से कंफर्मेशन आ रही है, मैं कंफर्मेशन जाके लगा रहा हूँ। ये कंफर्मेशन तो अगर वो जो हमने 20 डेटर वाली एग्जांपल ली थी, अगर उसमें से वो 10 डेटर उस वक्त कंफर्म हुए थे और बाकी 10 उस वक्त नहीं हुए थे तो बाकी 10 पे हमने काम कर लिया था और काम करके ही हमने ऑडिट क्लोज किया था। तो अब जो बाद में जो 10 कंफर्मेशन अगर आई भी है तो उसको आपको फाइल में नहीं लगाना, बिकॉज उसका काम आप ऑलरेडी कर चुके हैं फाइल के अंदर, उसको आपने सब्सिक्वेंट क्लियरेंस की बेसिस पे या वाउचिंग की बेसिस पे या कोई और बेसिस पे आपने क्लोज कर दिया वो काम को। ओके, या ऑडिट किसी ने पूछा है कि भाई ऑडिट वर्किंग पेपर को क्लोज करने का रिक्वायरमेंट कहाँ है, ये कोई बताएगा कि ऑडिट वर्किंग पेपर्स को आर्काइव करने का या क्लोज करने का रिक्वायरमेंट किधर है? जी, ये जवाब भी आपको मिल गया है ISA 230 के अंदर, इट्स वेरी क्लियरली रिटन दैट द ऑडिट वर्किंग पेपर फाइल हैज टू बी क्लोज्ड आर्काइव्ड एंड यू आर नॉट सपोज टू टच इट आफ्टर दिस गिवन नंबर ऑफ डेज व्हिच वाज प्रीवियसली 60, नाउ इट इज लेस देन 60। ओके, सो मूविंग ऑन। अच्छा, ये कुछ इसके अंदर खतरनाक सी कुछ लीगल बातें हैं कि ओनरशिप किसकी होती है वर्किंग पेपर्स की। वर्किंग पेपर्स किसकी प्रॉपर्टी होती है? ऑडिटर की प्रॉपर्टी होती है, बिकॉज ऑडिटर ने बनाया है वर्किंग पेपर, वही तो ऑडिटर की प्रॉपर्टी है। नाउ क्लाइंट के पास क्या राइट है इसके ऊपर? क्लाइंट के पास कोई राइट नहीं है वर्किंग पेपर का, अंटिल अनलेस के वो कहीं पे कोर्ट में कोई केस चला जाए और कोर्ट में एज अ लीगल एविडेंस आपको प्रोड्यूस करना पड़े तो फिर क्लाइंट भी देख सकता है वो वर्किंग पेपर और रेगुलेटर भी देख सकता है, सभी देख सकते हैं।
लेकिन अंटिल दैट टाइम यू नो वो क्लाइंट की प्रॉपर्टी नहीं है, ये वर्किंग पेपर जो है वो ऑडिटर्स की प्रॉपर्टी है. ओके अच्छा, अब आईकैप जो है वो क्यूसीआर करता है. जब आईकैप क्वालिटी कंट्रोल रिव्यू करता है तो आईकैप वर्किंग पेपर मांगता है आपको, आपसे ऑडिट के, वरना कैसे करेगा ऑडिट? वर्किंग पेपर फाइल्स मांगेगा तो आईकैप को आप कैसे देंगे फिर फाइल्स, जब आप तो दे ही नहीं सकते किसी को. प्रॉपर्टी आपकी है, कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन है क्लाइंट की, वहां तो क्लाइंट के पास राइट नहीं है कि वो ले सके, वो तो लीगल राइट उसका कोर्ट में एस्टेब्लिश होगा, तो आप कैसे देंगे फिर आईकैप को वर्किंग पेपर, कैसे प्रोवाइड करेंगे? आईकैप मांगता है तो दे देना चाहिए वर्किंग पेपर, क्योंकि आईकैप तो फिर हमारा रेगुलेटर है, तो फॉर्म्स को तो रेगुलेट कर रहा है आईकैप, तो दे दें आईकैप. एंगेजमेंट लेटर के अंदर हम जब साइन करते हैं अपना, क्लाइंट से भी करवाते हैं, तो उसके अंदर ये एक स्पेसिफिक एक पैराग्राफ ऐड करते हैं कि आपको कोई एतराज नहीं होगा कि अगर क्यूसीआर वगैरह के अंदर जो अगर हमारे ये आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो अगर रिव्यू करेंगे तो आपको कोई एतराज नहीं होगा. तो हम सम सॉर्ट ऑफ परमिशन उनसे वो ले लेते हैं, तो वो जाहिर है फिर उसके अंदर फिर वो लीगल इश्यूज के हवाले से बात रहती नहीं है. जी ठीक है. ये नॉर्मली होता है कि हम जब एंगेजमेंट लेटर साइन करते हैं क्लाइंट के साथ, तो नॉर्मली वी पुट डाउन अ क्लॉज व्हिच सेज दैट द वर्किंग पेपर्स और द ऑडिट फाइल्स कैन बी प्रोवाइडेड टू आईकैप फॉर क्वालिटी रिव्यू पर्पजेस. ओके, फॉर क्वालिटी कंट्रोल रिव्यू पर्पजेस. दिस इज अ क्लॉज व्हिच इज जनरली इंक्लूडेड इन द एंगेजमेंट लेटर. नाउ अगर कोई फर्म एंगेजमेंट लेटर में इंक्लूड ना करे ये क्लॉज, तो फिर चले नॉर्मली तो कर लेते हैं, बट अगर ना करें फिर अब आईकैप ने फाइल मांग ली है, क्लॉज ही नहीं है आपके पास. तो उस सूरत के अंदर सर हम ये कर सकते हैं कि क्लाइंट से एक रिक्वेस्ट करके ये कह सकते हैं कि जी हमें चूंकि अपना क्यूसीआर करवाना है और ये चूंकि लीगल रिक्वायरमेंट है, मतलब उसके हवाले ऑडिट के हवाले से, तो इसलिए जो है ना आप इसको हमें एक राइटिंग के अंदर ऑथराइज कर दें कि जी हमारी वर्किंग पेपर को आप अलाउ करें कि जी हम उसको आईकैप के लेवल पर जो उसको रिव्यू करवा सकते हैं, ये एक पॉसिबल. ये देखें क्लाइंट, एक तो बात ये क्लियर होनी चाहिए कि क्लाइंट का जो परमिशन है ना, जो उनका परमिशन है टू शेयर वर्किंग पेपर्स विद आईकैप. अभी आईकैप को सिर्फ एग्जाम, हम आईकैप की बात करें, आईकैप को वर्किंग पेपर शेयर करने का परमिशन जो है वो क्लाइंट से आपके पास इन राइटिंग होना चाहिए, ये मस्ट है. इसके बगैर आप शेयर नहीं कर सकते, बिकॉज ये कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन है क्लाइंट की. इसके अंदर आप जो है वो कॉन्फिडेंशियलिटी फिर ब्रीच कर रहे होंगे अगर क्लाइंट की इंफॉर्मेशन आप देंगे तो. अब तरीकाकार क्या है कि आइडियली एंगेजमेंट लेटर हो, तो एंगेजमेंट लेटर के वक्त आप उसको क्लॉज डाल दें, क्लाइंट से उस वक्त बात कर लें कि भैया जरूरी होता है, आई कैप कैन आस्क फॉर एनी ऑडिट फाइल, आई इफ दे आस्क फॉर इट आई हैव टू प्रोवाइड द वर्किंग पेपर्स टू आई कैप एंड इट विल बी ट्रीटेड एज कॉन्फिडेंशियल बाय आई कैप ऑल्सो. हेलो, सो इट विल बी ट्रीटेड एज. हेलो जी, time constraints, if we can wrap up now, we have another speaker in line waiting for you. Okay, sure, I'll try to wrap it up quickly now. Okay, so audit working papers, ICAP ke QCR ki ye baat ho rahi thi ki express permission bahut important hai client se lena, agar nahi hai to aap additionally likh ke unse le lein. और अगर आप नहीं लेते, यानी अब तो यहाँ तक कह दिया गया है कि आईकैप का एक डायरेक्टिव है जो स्लाइड पे आ रहा है 4.15, क्या प्रैक्टिसिंग चार्टर्ड अकाउंटेंट इज डायरेक्टेड टू ओनली एक्सेप्ट ऑडिट एंगेजमेंट्स इफ द क्लाइंट हैज गिवन कंसेंट टू आईकैप्स क्यूसीआर. यानी अगर क्लाइंट ने आपको कंसेंट ही नहीं दिया कि आप मेरे वर्किंग पेपर शेयर करें आईकैप के साथ फॉर क्वालिटी रिव्यू, तो फिर आप क्लाइंट ही एक्सेप्ट ना करें. तो ये तो तब होगा ना जब क्लाइंट एंगेजमेंट लेटर के वक्त होगा. अगर एंगेजमेंट लेटर आपने साइन कर दिया और आगे बढ़ गए और क्यूसीआर के वक्त आपने क्लाइंट से पूछा और उस वक्त क्लाइंट ने मना कर दिया, तो फिर क्या होगा? तो उस वक्त तो फिर मिसकंडक्ट हो जाएगा आईकैप का. इसलिए ये बहुत जरूरी है कि ये अपफ्रंट ये काम हो जाए. अच्छा, मुझे कहा गया कि टाइम बहुत शॉर्ट है, इसलिए हमने जल्दी करना है. आई ट्राई टू रैप इट अप विद इन द नेक्स्ट 5 मिनट्स इंशाल्लाह.
ये देख लें, एक रिटेंशन होता है, वर्किंग पेपर्स का एक टर्म होता है ड्यूरिंग विच इट द वर्किंग पेपर्स आर सपोज टू बी रिटेन्ड। सो आपने ऑडिट रिपोर्ट साइन कर दी, उसकी डेट से कितने साल तक आपको रिटेन करना है, ये कोई बताएगा? कितने साल तक ऑडिट वर्किंग पेपर रिटेन करने हैं हमको? 10 साल, 20 साल? 6 साल तक की रिक्वायरमेंट है कंपनीज ऑर्डिनेंस के अंदर। अगर इनकॉर्पोरेटेड कंपनी है तो 10 साल की लिए उनके उनको अपने रिकॉर्ड्स मेंटेन करने होते हैं। अगर ऑडिट कर रहा है, जो ऑडिटर की रिक्वायरमेंट है वो तकरीबन 6 साल की है, तो 6 साल के कंप्लीट वर्किंग पेपर्स जो है उसके पास होने चाहिए अगर उसने 6 साल तक ऑडिट किया है तो। ISA के हिसाब से कितनी रिक्वायरमेंट है, 5 साल 6 साल? किसी ने चैट बॉक्स पे सही जवाब दिया है, दोनों सही जवाब है। ISA के हिसाब से जो है वो 5 ईयर्स है और ICAP के हिसाब से जो है वो 6 ईयर्स है। ओके, सो यू नो आइडियली यू शुड बी मेंटेनिंग इट फॉर 6 ईयर्स, ओके, नॉट 5। अच्छा, ये हमें छोड़ना पड़ेगा, अनफॉर्चुनेटली हमारे पास टाइम नहीं है। ये वो चीजें हैं जो स्पेसिफिक ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन के रिक्वायरमेंट्स हैं अंडर द ISA, बट I am sure since you all must have gone through it, you should be aware of these requirements. Just to give you a, we can run down this quickly. के देखें ISA 210 में जहाँ agreeing the terms of audit engagement होता है, क्या चीज होती है? Documentation requirement होती है, engagement letter, and so on so forth. So for each ISA, you will have a document to support what is required to be documented in the ISA. तो ये तमाम ISA एक तरफ दिए हुए हैं, उनके पैराग्राफ रेफरेंस दिए हुए हैं और डॉक्यूमेंटेशन की रिक्वायरमेंट्स यहाँ पे लिस्टेड हैं। ये प्रेजेंटेशन मेरा ख्याल है आपसे शेयर हो जाएगी एंड यू कैन हैव अ लुक एट इट। अच्छा, ये कुछ एरिया वाइज हमने इसमें डिटेल में जाना था, लेकिन अब हमारे पास कुछ टाइम शॉर्ट है तो हम नहीं कर पाएंगे इतना डिटेल में। कुछ मुझे ये बताएं, जो हमने एक ऑडिट वर्किंग पेपर प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट को बहुत डिस्कस किया था, आइडियली ऑडिट वर्किंग पेपर जो है प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट का, उसके अंदर क्या क्या चीजें होनी चाहिए। दिस स्क्रीन प्रोवाइड्स यू ऑल ऑफ दैट, के एडिशंस लीड शेड्यूल होना चाहिए, मूवमेंट शेड्यूल होना चाहिए, डेप्रिसिएशन की कैलकुलेशन होनी चाहिए, एडिशन डिलीशन होना चाहिए, रिकैलकुलेशन ऑफ डेप्रिसिएशन चार्ज होना चाहिए, फिक्स एसेट रजिस्टर एग्जिस्ट करता है नहीं करता उसके ऊपर क्या हुआ है, इम्पेयरमेंट टेस्टिंग अगर है रिक्वायर्ड है तो इम्पेयरमेंट टेस्टिंग के अंदर क्या हुआ है उसकी चेकलिस्ट होनी चाहिए, उसकी चीजें होनी चाहिए। एक्सपर्ट की कोई इन्वॉल्वमेंट है अगर रीवैल्यूड अमाउंट्स पे प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट आपने कैरी किए हुए हैं तो आपको वो भी देखना चाहिए कि रीवैल्यूड अमाउंट में एक्सपर्ट की रिपोर्ट अवेलेबल है नहीं है, एंड सो सो ऑन सो फोर्थ। ओके, अच्छा, ICAP ने जहाँ QCR अब हम वो डिस्कस नहीं कर सकेंगे डिटेल में, बट ऑडिट वर्किंग पेपर में मुझे ये बताएंगे, आखिरी सवाल है ये कि कंटिंजेंसीज और कमिटमेंट्स का एक होता है हर बैलेंस शीट में, आपको पता है बैलेंस शीट के फेस पे ही आ रहा होता है कंटिंजेंसीज एंड कमिटमेंट्स, और उसके आगे कोई फिगर नहीं होती, बट वो अमाउंट हम सिर्फ वो नोट देते हैं उसका नॉर्मली। उस पे क्या काम करते हैं हम, कोई वर्किंग पेपर वगैरह बनाने की जरूरत है उसके लिए या काफी है वो बस लिख देना वहां पे बैलेंस शीट पे? क्या वर्किंग पेपर बनाए हम उसके ऊपर, क्या काम करें कंटिंजेंसीज कमिटमेंट्स पे, क्या काम किया जाए? सर लीगल ओपिनियन यह है कि लीगल केसेस वगैरह के आमतौर पे कंटिंजेंसीज वगैरह के इश्यूज आते हैं, या और भी जैसे फर्स्ट किया जो अभी जो उसका गैस के हवाले से जो एक्सेस का इशू उठा था, उसके अंदर बाज ने जो है वो लायबिलिटीज पे की, बाज ने जो है कोर्ट के अंदर चले गए उसकी वजह से, तो अल्टीमेट जो है चूंकि ये डिस्क्लोजर की एक रिक्वायरमेंट है तो ये भी आप, क्योंकि आप जाहिर है जब आप फाइनेंशियल को जो है जब वो उसके ऊपर रिपोर्ट दे रहे होते हैं तो उसके अंदर कंटिजेंसीज और कमिटमेंट भी शामिल है, तो आप उसको भी जो है एड्रेस कर रहे होते हैं, तो अल्टीमेट जो है किस्म का जो जो चीज भी जैसे कमिटमेंट है तो आपके जैसे फर्स्ट के लीज रेंटल्स वगैरह के हवाले से, ये जो ऑपरेटिंग लीज के हवाले से,
वो रेंटल्स हैं, तो बेसिकली आपको उसको भी जो है फोकस कर रहे होते हैं, तो अल्टीमेट जो है उसकी वर्किंग पेपर के अंदर वो चीज उसकी जस्टिफिकेशन क्या है, या आप उससे एग्री कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, जो भी चीज है, तो वो अल्टीमेट उसका वर्किंग पेपर लाजमी है जो उस चीज को जस्टिफाई करे जो डिस्क्लोज किया गया है फाइनेंशियल के अंदर। राइट, बट आप अगर आपको कोई कहा जाए कि आप एक ऑडिट प्रोग्राम बनाएं, आप कंटिंजेंसी कमिटमेंट में बताएं आप क्या काम करेंगे एज ऑडिटर, तो आपने क्या काम किया होगा, आपकी फाइल में क्या मिलेगा? मुझे आईकैप को बड़ा एतराज है इस पे, और आईकैप ने जितने क्यूसीआर किए हैं इसमें बड़ा एक कॉमन पॉइंट है कि कंटिंजेंसीज और कमिटमेंट पे कोई वर्किंग पेपर ही नहीं होता। वो जितनी फाइलें देखते हैं एसएमपीस की, उसके अंदर उनको कोई फाइल में पेपर ही नहीं मिलता ऑडिट वर्किंग पेपर का, वो कुछ होता ही नहीं है लगा हुआ। बस वो क्लाइंट ने एक कोई केस हो गया अगर लीगल, तो वो केस किसी लॉयर ने कुछ उसमें लिख दिया होगा, बल्कि लॉयर की कंफर्मेशन भी नहीं होगी, क्लाइंट ने बता दिया होगा कि भाई ये केस कोई मसला नहीं है, ये हमारे फेवर में डिसाइड हो जाएगा, और वो उसका एक नोट आ रहा होगा, या कोई टैक्स की कंटिजेंसी होगी तो बस एक छोटा सा नोट आ रहा होगा और दैट्स इट। वो कहेंगे कि वो तो टैक्स सेक्शन से कवर हो गया, अब हमने कोई काम एडिशनली किया नहीं है। कोई ऑडिट प्रोग्राम वगैरह नॉर्मली लगाते हैं हम इसके अंदर? शबीर साहब, दिस इज फहीम फ्रॉम पीकेएफ, थैंक यू वेरी मच, आप काफी अच्छा पॉइंट आपने रेज किया हुआ है। बेसिकली फॉर द पर्पस ऑफ ऑडियंस और आपके साथ थोड़ा सा इंटरेक्शन भी हो जाएगा इस बात के ऊपर कि कंटिजेंसीज एंड कमिटमेंट के ऊपर जो है तकरीबन सारे ही हेड्स से चीज़ें निकल के आ सकती हैं। अगर आप शुरू करें फिक्स एसेट से लेके आखिर फाइनेंशियल चार्जेस तक जाएं, तो हर हेड में से आपको कुछ ना कुछ कंटिजेंसीज एंड कमिटमेंट से रिलेटेड चीज़ निकल सकती है, सब्जेक्ट टू कि आपकी जो एक्यूमेंट है वो उस चीज़ को पिक कर रही है कि नहीं कर रही। सेकेंडली आपके जो बैंक कन्फर्मेशन भी आपके लिए कंटिजेंसीज एंड कमिटमेंट के सोर्स बन सकता है वर्किंग पेपर्स के लिए, वहाँ से भी आप चीज़ें लिंक कर सकते हैं। जो लीगल कन्फर्मेशन आपके पास आई हुई होती हैं वो आपके वर्किंग पेपर्स के अंदर और ऑडिट प्रोग्राम के अंदर लिंक बन सकती हैं। इसके अलावा जो आपने मॉर्गेजेस की हुई होती हैं, कमिटमेंट्स की हुई होती हैं, एलसीज खोली हुई होती हैं आपने, उस चीज़ को भी आप कंटिजेंसीज एंड कमिटमेंट्स के ऑडिट वर्किंग पेपर्स के साथ लिंक कर सकते हैं कि हमने उसको भी इंश्योर कर दिया। एंड थैंक यू वेरी मच, आपने काफ़ी चीज़ें यहाँ पे ऑलरेडी मैंशन कर ही रही है। और सेकेंडली ये जो रिसेंटली मुल्क के अंदर जो चीज़ें चल रही होती हैं, खासतौर पे आजकल जैसे डिफॉल्ट का इशू चल रहा है, या बैंक एलसीज का इशू चल रहा है, या आपकी गारंटीज नहीं मैच्योर हो पा रही, या डॉलर की पैरिटी बहुत डाउन हो रही है, या आपका जो फॉरेन करेंसी लोन्स के ऊपर अगर आपने हेजिंग की हुई है या लोन्स ली हुई है उसके ऊपर भी अगर आपने कोई अच्छी चीज़ हाईलाइट नहीं कर दी, तो वो भी कंटिजेंसी कमिटमेंट के हेड के अंदर उसको कवर किया जा सकता है। तो इट इज़ बेसिकली एन ऑडिटर्स जजमेंट, इसके अलावा एक प्रैक्टिकल अप्रोच की बात है। इसमें कोई सही बात है, कोई स्पेसिफिक ऑडिट प्रोग्राम अवेलेबल नहीं है, लेकिन कुछ फर्म्स ने वक्त के साथ इसको डेवलप कर लिया है, और आईकैप का जो भी जो ऑडिट प्रोग्राम ऑडिट प्रैक्टिस मैनुअल है जो थोड़ा सा आउटडेटेड जरूर हो गया है, उसके अंदर भी कंटिजेंसी कमिटमेंट का ऑडिट प्रोग्राम लगाया हुआ है। जी जी, थैंक यू सो मच जी, बिल्कुल आपने सही कहा। ये मैंने कुछ ऑडिट प्रोसीजर्स भी सामने स्क्रीन पे सबको नजर आ रहे होंगे कि कंटिजेंट लायबिलिटीज को करते हुए आपको एटलीस्ट ये प्रोसीजर्स तो कर लेना चाहिए इन एडिशन टू एनी अदर प्रोसीजर्स। मिनट्स आप पढ़ेंगे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के या कमिटीज के बोर्ड के, जो भी की इश्यूज होंगे, की मैटर्स होंगे वहाँ पे डिस्कस हो रहे होंगे, कोई लॉ सूट्स होंगे, कोई ऐसी चीज होगी जिसमें कंपनी इज टेकिंग अ लीगल पोजिशन, दैट विल बी डिस्क्लोज डिस्कस्ड इन द बोर्ड मिनट्स। तो आपको वहां से क्लू मिल जाएगा कि कोई कंटिजेंसी होनी चाहिए या डिस्क्लोज होना चाहिए अकाउंट्स के अंदर कुछ। कभी कभी कॉन्ट्रैक्ट्स आप पढ़ रहे होते हैं, कॉन्ट्रैक्ट्स के अंदर भी कोई चीज ऐसी होती है जिसमें लीगल कोई लकूना हो सकता है या लीगल कोई लायबिलिटी आ सकती है कंपनी पे, और कोई कंटिजेंट लायबिलिटी की जरूरत पड़ सकती है। इनकम टैक्स के हम पेपर्स देखते हैं, रिटर्न्स और इनकम टैक्स पोजिशन वगैरह क्लाइंट से लेते हैं, और इन चीजों में भी हमें कंटिजेंसीज की चीजें आती हैं। और जैसे आपने कहा बिल्कुल ठीक के आईकैप का जो ऑडिट प्रैक्टिस मैनुअल है उसके अंदर भी ऑडिट प्रोग्राम पूरा दिया हुआ है कंटिजेंट लाइबिलिटीज का। अभी मैंने वो भी रखा हुआ था, लेकिन मेरे ख्याल है इस वक्त अब हमारे पास टाइम नहीं है, आई हैव ऑलरेडी कंप्लीटेड माय टाइम एंड देयर इज अनदर प्रेजेंटर हु इज वेटिंग आउटसाइड, सो आई थिंक दैट्स दिस इज इट। आई विल जस्ट क्लोज द प्रेजेंटेशन हियर, and if anybody has any questions, I think अभी तो सबने during the course of the session भी कर लिए हैं और अच्छे जवाब सबने दिए हैं, और generally जो है वो सारे कुछ मैं go through कर सका, कुछ नहीं कर सका, और respond कुछ लोगों को हमने कर दिया during the presentation, but after the
event also, if anyone wants to approach ICAP, or ICAP can approach me, or they can approach me directly and ask questions, and I can always try to respond. Okay, thank you so much. Hello, sir. एक चीज मैं suggest करूँगा, एक मिनट की बात, suggest करूँगा कि जो जैसे first के audit के अंदर एक qualification आती है, उसका पीछे जो सा है आपके working paper के साथ ताल्लुक है, फिर उसका planning के साथ ताल्लुक है, तो मैं कह रहा हूँ कि अगर first के इसके अंदर मेरी suggestion है कि उसको सारे चीजों को planning से लेकर execution से लेकर audit report तक वो चीज जो सा है उसको उसका ट्रेस या उसके डॉक्यूमेंट को जो है साथ साथ दिखा के बता के जो सा किया जाए, तो ये मतलब सबके लिए जरा ज्यादा बेहतर एक होगा, किसी भी हवाले से कोई बैलेंस शीट का आइटम ले लें या और कोई चीज ले लें, ताकि वो इसकी सारी डिमॉन्स्ट्रेशन जो है पूरी की पूरी सामने आ जाए कि जी प्लानिंग की स्टेज पर जो है इसको ये इसको अकाउंट बैलेंस हमने आइडेंटिफाई किया था, फिर उसके बाद एग्जीक्यूशन के अंदर हुआ, फिर उसकी वर्किंग पेपर अगर नजर आएगा कि ये इस एक्स ने जिनसे इसको यानी उसको असाइन किया गया, फिर वाई ने रिव्यू किया, और फिर उसके बाद जिनसे आगे प्लानिंग की जो एक मिनट्स बने जिसके अंदर पार्टनर ने रिव्यू किया, फिर क्लाइंट के साथ डिस्कशन हुआ, तो एक और फिर उसके बाद एक एग्रीमेंट हुआ, और अल्टीमेट जिनसे उसकी क्वालिफिकेशन जिनसे ऑडिट रिपोर्ट के अंदर डल गई, तो इससे थोड़ी सी ज्यादा बेहतर जिनसे किस्म का एक नॉलेज आप शेयर कर सकते हैं। जी, आई थिंक जी, इफ यू कैन शेयर योर ईमेल एड्रेस फॉर द रेस्ट ऑफ द क्वेरीज, वी हैव एन एड्रेस चैट बॉक्स में शेयर कर दूं? या श्योर, चैट बॉक्स में कर देता हूं। I hope this is all visible to everyone. Okay, सबको visible है। अच्छा, अभी एक चीज में ये बात इन्होंने ठीक की है, but this is a matter of having a case study. देखें, इसके लिए I think if ICAP can plan a session, I'm happy to conduct it, or anyone else who's an experienced member can easily conduct the session. इसके अंदर हम पूरे केस स्टडी को लेके कर सकते हैं कि एक दो हम इश्यूज ले लें और उसको हम लेके चलें डे वन से, कि भाई राइट फ्रॉम द क्लाइंट एक्सेप्टेंस अंटिल द वेरी एंड, कि उस वो इशू जो था वो किस तरह से कल्मिनेट हुआ, क्या हुआ, उस पर क्या काम किया ऑडिट टीम ने, और किस तरह हम इस स्टेज पे आए कि एंड में हमने ये कंक्लूजन रीच किया कि भाई अब ये देयर इज नथिंग दैट वी कैन डू एंड इट हैज टू गो टू द ऑडिट रिपोर्ट एंड देन अल्टीमेटली इट्स क्वालिफाइड। अब आजकल के जमाने में सबको पता है कि सिर्फ क्वालिफिकेशन एक चीज नहीं है, ऑडिट रिपोर्ट में जैसे लिस्टेड कंपनीज है उसमें कैम्स भी होते हैं, की ऑडिट मैटर्स भी होते हैं, जो की ऑडिट मैटर्स होते हैं और सिग्निफिकेंट ऑडिट मैटर्स होते हैं विच आर लुक्ड एट एंड रिव्यूड बाय द ऑडिटर ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ द ऑडिट, और उसके अंदर जरूरी नहीं है कि वो कोई इशू ही हो जो हाईलाइट हो जाए रिपोर्ट में, वो एक सिग्निफिकेंट एरिया होगा ऑडिट का जिसपे काम किया होगा ऑडिटर ने, उस पर क्या काम किया है ऑडिटर ने, किस तरह से उसको प्लान किया, किस तरह से एग्जीक्यूट किया और क्या कंक्लूजन उसने रीच किया, और किस क्या ऑडिट एविडेंसेस गैदर किए, वो सारी चीजें हम एक केस स्टडी के थ्रू क्वालिफिकेशन और कैम इन दोनों को देखा जा सकता है। तो इस पे अगर एक सेपरेट सेशन हो जाए तो हम उस पे आई थिंक एटलीस्ट एन आवर और सो का सेशन चाहिए जिसके अंदर हम ये पूरा डिस्कस कर सकते हैं। ओके, थैंक यू सो मच अबीर साहब, वेलकम। द नेक्स्ट वी हैव ISQC 1 एंड क्वेट सेशन बाय Mr. Asad Iqbal, who is a seasoned professional having more than 12 years of experience of audit inspection, compliance review, process and control reviews, forensic audits and external audits. He has been associated with Quality Assurance Department of ICAP for more than 8 years and currently leading the department. Please put your hands together as we call upon stage Mr. Asad Iqbal. Okay.
अल्हम्दुलिल्लाह हमने एक पूरा चार दिन का सेशन है, आज चौथा दिन है, आप लोग क्या कहेंगे माशाल्लाह। इसमें आपने जो है वो बहुत सारे एरियाज कवर किए विद रिगार्ड टू ऑडिट प्लानिंग से लेके सब्सटेंटिव प्रोसीजर्स, रिस्क असेसमेंट, देन अब ऑडिट रिपोर्टिंग आने वाले डॉक्यूमेंटेशन भी देखा आपने। बट इसमें अगर मैं ये कहूँ कि डोंट गेट मी रॉन्ग, इसमें अगर मैं ये कहूँ कि जो भी जब तक आपने सीखा आई डाउट कि आप इसको इम्प्लीमेंट कर सकेंगे। ओके, यू वुड से दैट इट इज इम्पॉसिबल, हम जो है वो चार दिन से सीख रहे हैं, टाइम पे भी आ रहे हैं 9 बजे वीकेंड्स पे, इतने बजे तो हम फर्म में नहीं पहुंचे मोस्ट ऑफ अस, तो ये किस तरीके से हो सकता है। चले आई अंडरस्टैंड आप लोग कर सकेंगे, बट वॉट इफ कि मैं कहूँ कि जो टीम, जो लोग आज यहाँ पे मौजूद हैं उनके अलावा जो उनकी फर्म के जो दूसरे लोग हैं वो नहीं कर सकेंगे, इसे को प्रोबेबल चलें वो भी कर सकेंगे, बट व्हाट इफ नेक्स्ट ईयर और उसके नेक्स्ट ईयर, या फिर मैं ये कहूँ कि जब आप फर्म छोड़ के चले जाएंगे आपकी फर्म तो रहेगी, आपने सीखा है तो आपकी फर्म को उससे क्या बेनिफिट होगा आफ्टर यू लीव द फर्म। तो उस केस का फिर जो जवाब आता है वो आता है एक मेरी प्रेजेंटेशन में, विच इज ISQC1। ISQC1 क्या है? ISQC1 gives you a system of quality control. ठीक है, वो क्या होता है सिस्टम ऑफ क्वालिटी कंट्रोल, हम इसको देख लेते हैं। पहले थोड़ा सा स्कोप देख लें कि हम अपना जो सेशन इसमें क्या कवर करेंगे। हम देखेंगे ISQC1 का स्कोप क्या है, फिर इसका ऑब्जेक्टिव, फिर इसके एलिमेंट्स क्या हैं, डॉक्यूमेंटेशन की क्या रिक्वायरमेंट है, और फिर थोड़ा सा एक ब्रीफ देंगे ISQM1 और ISQM2 के ऊपर, विच इज एप्लीकेबल फ्रॉम नेक्स्ट ईयर फॉर PICs एंड अदर देन PICs आफ्टर नेक्स्ट ईयर। ISQC1 है क्या? ISQC1 कहता है कि वी अंडरस्टैंड कि आपको पता है ऑडिट किस तरीके से करना है, ऑडिट प्रोसीजर की डॉक्यूमेंटेशन किस तरीके से करनी है। अगर आप लोगों को मेरी प्रेजेंटेशन चाहिए तो आई कैन गिव इट टू यू आफ्टर, तो प्लीज आप अभी सुन लें, बाद में पिक्चर्स अभी ना लें, जरूरत नहीं है, प्रेजेंटेशन आपको मिल जाएगी। ISQC1 कहता है कि आप जो है वो एक सिस्टम डेवलप करें, कैसा सिस्टम कि जिसके तहत आप जो है वो फर्म की क्वालिटी, जो ऑडिट है और जो रिव्यूज आप लोग करते हैं उसकी प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन हो सके, उसका वो इंश्योर हो सके कि आप वो स्टैंडर्ड्स के हिसाब से हो रहे हैं, नॉट फॉर वन ईयर, फॉर ईयर लॉन्ग। उसके अलावा अगला सवाल ये आता है कि ये क्या हर फर्म पे इक्वली एप्लीकेबल है, क्योंकि ये एक अजीब सा स्टैंडर्ड है जो आज तक शायद हमने ऑडिट के जब पढ़ रहे होते तब भी हम नहीं पढ़ते उसको उस तरीके से। तो ये एक सवाल रहता है कि क्या ये हर फर्म के ऊपर, जो एक बड़ी फर्म है और जो छोटी फर्म है, मीडियम साइज फर्म है, उस पर क्या इक्वली एप्लीकेबल है। तो उसका जवाब ISQC1 खुद देता है, वो बोलता है कि इट विल डिपेंड ऑन वेरियस फैक्टर्स सच एज द साइज एंड ऑपरेटिंग करैक्टरिस्टिक्स ऑफ द फर्म। ठीक है, फिर तीसरा सवाल ये कि क्या ये रिकमेंडेटरी है, मैं चाहूँ तो करूँ या ना करूँ, क्योंकि ये तो क्वालिटी कंट्रोल का सिस्टम है ना, तो मैं ऐसा हो सकता है कि मैं ना करूँ, नहीं, इसकी कुछ बेंचमार्क रिक्वायरमेंट्स हैं, और उसके लिए वो कहता है कि दीज द रिक्वायरमेंट्स ऑफ दिस ISQC आर एक्सप्रेस यूजिंग शेल, तो आपको ये लाजमी तौर पे करना है। अब इसमें हमें करना क्या है और इससे अचीव क्या होगा, ISQC1 अगर मैं इम्प्लीमेंट करता हूँ तो मुझे इससे अचीव होगा क्या। ये कहते हैं द ऑब्जेक्टिव ऑफ द फ्रेमवर्क डिफाइन करता है, इट इज टू एस्टैब्लिश एंड मेंटेन अ सिस्टम ऑफ क्वालिटी कंट्रोल टू प्रोवाइड इट विद रीजनेबल एश्योरेंस दैट द फर्म एंड इट्स पर्सनल comply with professional standards and applicable legal and regulatory requirements. आप एक सिस्टम डेवलप करें जो ये इंश्योर करे कि आपकी फर्म और उसमें काम करने वाले तमाम लोग, आई एम टॉकिंग विद रिस्पेक्ट टू ऑडिट, वो लीगल और रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट और स्टैंडर्ड को फॉलो करें। उसके अलावा कि जो रिपोर्ट्स आप इशू कर रहे हैं वो इन अकॉर्डेंस विद ISAs हो, प्रॉपर हो। तो ये ISQC1 अपना एक फ्रेमवर्क डिफाइन करता है कि इसमें हमें देखना क्या है और ये हमारी किस तरीके से हेल्प करेगा। जब ये इम्प्लीमेंट हो जाएगा सही तरीके से, तो आज जो आपने सीखा कि ऑडिट प्लानिंग किस तरीके से होनी है, फिर आपने सीखा कि ऑडिट प्रोसीजर क्या होंगे, सब्सटैंटिव एनालिटिकल पिछले चार दिनों आप सीखते आए हैं, फिर आप अभी ऑडिट रिपोर्टिंग सीखने वाले हैं, ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन शबीर साहब ने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया। तो जब आप इसको एक सिस्टम में इनकलकेट करके अपनी फर्म में इम्प्लीमेंट कर देंगे
तो फिर आपका फर्म एक विल इंश्योर कि आपकी फर्म जो है वो आज तो सही काम कर रही है, ओवर द ईयर सही काम करेगी। हमें जो ग्यूरिंग क्यूसीआर, मेरा नेक्स्ट एजेंडा भी है डिस्कशन का, नेक्स्ट प्रेजेंटेशन, जो ग्यूरिंग क्यूसीआर हमें जो चीजें देखने को मिलती हैं उसकी अगर मैं रूट कॉज एनालिसिस करूँ ना, तो वो वहीं जाके रुकती हैं कि कुछ ना कुछ सिस्टम में ISQC 1 के सिस्टम में ना फ्लॉ था, या तो फर्म ने वो वाला क्लाइंट एक्सेप्ट कर लिया जो उसकी कैपेबिलिटी नहीं थी करने की, कैपेसिटी नहीं थी करने की, या फिर फर्म ने जो है वो अपने HR को उस तरीके से ट्रेन नहीं किया हुआ था कि वो उन एरियाज को आइडेंटिफाई कर सकें। कहीं ना कहीं उसकी रूट कॉज जो है वो वही ISQC 1 पे जाके रख सकती है। तो हमें ये देखना चाहिए कि इंस्टेड ऑफ एड्रेसिंग द ब्रांच इशूज विच आर कि डॉक्यूमेंटेशन में जो इशूज आए, सब प्रोसीजर्स में जो डॉक्यूमेंटेशन आए, हम अपने ISQC को एड्रेस करें, उसको इम्प्लीमेंट करें सही से। इसमें है क्या, ISQC 1 करेंटली जो है वो 6 एलिमेंट्स में टूटा हुआ है, विच आर वो ये कहता है कि आप जो है अपने सिस्टम को ISQC 1 ने डिफाइन किया है कि इन 6 एरियाज के ऊपर आप अपना एक सिस्टम ऑफ क्वालिटी कंट्रोल इस्टेब्लिश कर लें। फर्स्ट वन इज लीडरशिप रिक्वायरमेंट, लीडरशिप रिस्पॉन्सिबिलिटीज विद इन द फर्म, लीडरशिप क्या, उसके बाद रेलेवेंट एथिकल रिक्वायरमेंट, इसमें हम डिटेल में आगे जाने वाले, एक्सेप्टेंस, ह्यूमन रिसोर्स, एंगेजमेंट परफॉर्मेंस और मॉनिटरिंग। इसके ऊपर स्टैंडर्ड ने पैराग्राफ 16 ऑफ ISQC 1 ने हमें रिक्वायर किया कि हमें इन इन एरियाज के ऊपर अपनी पॉलिसीज को डेवलप करना है। ये है क्या, इसको इंडिविजुअली एक एक दफा करके देख लेते हैं। लीडरशिप रिस्पॉन्सिबिलिटीज फॉर क्वालिटी विद इन द फर्म, ये क्या चीज़ है, देखिए और ये क्यों ज़रूरी है, हर आपको सबको पता है कि हर किसी की अपनी डेफिनेशन ऑफ एथिक्स होती है, हर किसी की अपनी डेफिनेशन ऑफ क्वालिटी होती है। जो चीज़ मेरे लिए एथिकल है हो सकता है वो आपके लिए अनएथिकल हो, जो चीज़ मेरे लिए अनएथिकल है हो सकता है मेरी क्वालिटी की डेफिनेशन कुछ और हो सकती है। तो इट इज़ वेरी रिलेटिव, क्वालिटी एंड एथिक्स आर वेरी रिलेटिव टू पर्सन हु इज डीलिंग विद देम। तो एक फर्म की एक डेफिनेशन होनी चाहिए कि व्हाट इज एथिक्स, एथिकल फॉर फर्म, एंड व्हाट इज अनएथिकल, एंड व्हाट इज क्वालिटी, एंड व्हाट इज नॉट। तो हमें एक सेंट्रलाइज्ड सिस्टम चाहिए कि जिसके तहत एक फर्म की एक डेफिनेशन हो कि भाई दिस इज द क्वालिटी, ये स्टैंडर्ड मीट होगा तो हम कहेंगे क्वालिटी है, और अगर ये स्टैंडर्ड मीट नहीं होगा तो क्वालिटी नहीं है। तो फिर आती है रिस्पॉन्सिबिलिटी लीडरशिप की, तो कोई, और उसका दूसरा एस्पेक्ट है अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी टू इंश्योर ऑडिट क्वालिटी। ये रिस्पॉन्सिबिलिटी देनी किसको है, उसको देनी है जिसकी फर्म में लोग सुनते हो। आप जो है वो एक मैनेजर को नहीं दे सकते, एक सुपरवाइजर को नहीं दे सकते कि आप जो है वो क्वालिटी की लीडर बन जाए फर्म के अंदर, सही है, क्योंकि अगर एक फर्म एक मैनेजर को, सुपरवाइजर को आपने काम दे दिया और फिर उसके पार्टनर ने उसको एक और ओवरराइड करने की बात करी, तो ही इज सबऑर्डिनेटेड टू हिम ना, तो वो तो इजीली इन्फ्लुएंस बाय हिम है, तो वो हो जाएगा। तो आपको जो देनी है, अब हम देखें कि पहले रिस्क हो कि सेंट्रलाइज पॉलिसीज हो, तो इंश्योर पॉलिसी, फर्म विल एस्टैब्लिश पॉलिसीज एंड प्रोसीजर डिजाइन टू प्रमोट एन इंटरनल कल्चर रिकॉग्नाइजिंग दैट क्वालिटी इज एसेंशियल इन परफॉर्मिंग ऑडिट्स। आप पॉलिसीज बनाएं जिसमें आप ये डिफाइन करें, अच्छा इसको इम्प्लीमेंट किस तरह करना है, विदाउट गोइंग इनटू स्टैंडर्ड्स, तो सब नहीं पढ़ा हुआ है, इसको इम्प्लीमेंट किस तरीके से करना है। फर्म में एक कल्चर होना चाहिए विद रिगार्ड टू क्वालिटी, वो डिमॉन्स्ट्रेट भी होना चाहिए पार्टनर्स। अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ आप लोगों ने भी शायद अपनी फर्म्स में देखा होगा कि हम जो है वो ऑडिट करते हैं, डेफिशिएंसीज निकलती हैं, ऑब्जर्वेशंस निकलती हैं, वो हम वर्किंग पेपर में, जो मैं ऑडिट टीम की बात कर रहा हूँ, वो ऑडिट टीम जो है वो वर्क पेपर लेके आती है पार्टनर के पास, ऑडिट समरी मेमोरेंडम लेके आती है कि भाई ये देखें ये इशूज़ हैं। पार्टनर जाता है टीम से, क्लाइंट से डिस्कस करता है और क्लाइंट उसको सेटिस्फैक्टरीली रिस्पॉन्ड करती है। जो क्लाइंट का भी यहाँ पे इशूज़ है ना पाकिस्तान में, कि वो ऑडिट जूनियर को वो रिस्पेक्ट नहीं देती जो वो पार्टनर को देती है, तो वो उसको सही नहीं बताती, पार्टनर को आगे बताती है, पार्टनर बोलता है हाँ ये मैटर रिजॉल्व हो गया, पार्टनर अपने लेवल पे आके उस मैटर को क्लोज करता है और चला जाता है और वो ऑडिट रिपोर्ट क्लीन कर देता है। आप लोगों को नहीं पता कि आपके पीछे तो बच्चे क्या वादे कर रहे होते हैं, वो बोलते हैं कि मैंने तो इतनी मेहनत से निकाला था, ये छोड़ के आ गए। तो आपको फर्म में ये डॉक्यूमेंटेशन करनी है कि आपने जो चीज़ करी, आपने जो डॉक्यूमेंटेशन देखी, अच्छा आपके साथ पार्टनर के साथ भी ये है कि उसके पास चूंकि लिमिटेड टाइम होता है तो उसकी प्रॉपर उस तरीके से डॉक्यूमेंटेशन नहीं कर पाता और वो देखता है कि भाई मैंने मैटर देख लिया, रिजॉल्व हो गया एंड दैट इज कंक्लूडेड। तो आप अपनी टीम को कॉन्फिडेंस में लें, अच्छा इससे रिस्क नुकसान क्या होगा, इससे नुकसान ये होगा कि अभी आपने डिस्कस करके छोड़ा, आपने डॉक्यूमेंटेशन देख के छोड़ा,
कल को वो बच्चा जो है ना वो जाएगा, उसको देखेगा, अपने लेवल पे छोड़ के आ जाएगा। तो यहाँ पे रिस्क आता है कि आप एक क्वालिटी कल्चर अपनी फर्म के अंदर एस्टैब्लिश करें। आप बताएं कि भाई ये लेवल ऑफ डॉक्यूमेंटेशन है, इस मैकर अगर कोई भी मैकर होगा तो वो मैकर इस तरीके से क्लोज होगा, उसकी प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन होगी। जो मैकर क्लोज हुआ है उसका प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन होगी, जिस तरीके से क्लोज हुआ है उसकी प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन होगी। आप अपनी फर्म के अंदर कोड ऑफ, आपका फर्म का कोड ऑफ एथिक्स होना चाहिए, जो एक लिमिटेड जो क्वालिटी स्टैंडर्ड है वो डिफाइन करे कि ये हमारा कल्चर है, हम हमारे लिए क्वालिटी की डेफिनेशन ये है। आपकी फर्म के अंदर वो प्रॉपरली ट्रेनिंग होनी चाहिए, एक एक फर्म का एनवायरनमेंट में लगना चाहिए कि जो है हम वी आर क्वालिटी कॉन्शियस। आप हम जो है इस तरह कर सकते हैं कि जब हमारा नया ट्रेनी आता है तो हम उसको जो पहली ट्रेनिंग दें वो कोड ऑफ एथिक्स पर दें कि ये हमारा जो है वो एथिक्स का बेंचमार्क है, अगर आपने इसको मीट नहीं किया तो आप भले कुछ भी कर लें, इट्स यूजलेस फॉर अस। अगर आप जो है वो डॉक्यूमेंटेशन इस तरह की बना रहे हैं कि वी कैन नॉट ट्रस्ट यू, आप कल जाएंगे क्लाइंट से डिस्कस करेंगे, वो आप जो है वो आप आज मुझे धोखा दे रहे हैं, तो जब कल आप ऑडिट पे टीम बन के जाएंगे तो आपने मुझे तब भी धोखा ही देना है। तो आप फर्म के अंदर कल्चर डेवलप करें कि किस तरीके से होना है। और ये इसकी एक और जो इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट है, कमर्शियल कंसिडरेशन वर्सेस क्वालिटी। कमर्शियल कंसिडरेशन, हमें पता है पाकिस्तान में फीस लेवल ऑडिट के, ठीक है, तो जब आप ये हम एथिकल रिक्वायरमेंट्स पर डिस्कस करेंगे, बस थोड़ा सा ब्रीफ दे दूं कि जब आप क्लाइंट अग्री करें तो आप ये अग्री देख के करें कि इसमें आपको कितनी मेहनत करनी है। तो जब आपने वो अग्री कर लिया कि इस फीस पे करनी है तो फिर आपको क्वालिटी को मेंटेन करना है। अब भले वो आपका जो है वो कॉस्ट ओवररन हो रही हो, कुछ भी हो रहा हो, आपको वो जो है अपनी क्वालिटी को मेंटेन रखना है ताकि आपकी टीम को वही मैसेज ना जाए कि वी कैन कॉम्प्रोमाइज अगेंस्ट कंसिडरेशन। एक और चीज, परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन, आप इसको अपनी परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन के अंदर भी इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं। वो लोग जो क्वालिटी ऑडिट करें, आप उसके जब आप उनका परफॉर्मेंस अप्रेजल करते हैं, उनको इंक्रीमेंट देते हैं, इवन पार्टनर्स को और मैनेजर्स को, जिसको भी आप उसके अंदर क्वालिटी कंसिडरेशन को इनकॉर्पोरेट करें। आप ये देखें कि जो बंदा क्वालिटी ऑडिट कर रहा है उसके बहुत सारे मैकेनिज्म हैं, आईकैप आगे आपका क्यूसीआर करता है, वहाँ से एक एफिशिएंसी पता चल सकती हैं कि इसकी इंगेजमेंट में ये मसले निकले, इसकी इंगेजमेंट बिल्कुल क्लीन गई, तो उसका भी एक रैंक होना चाहिए कि भाई इसकी फाइल में कोई मसला नहीं मिला तो इसका इंक्रीमेंट शुड बी मोर देन द वन जिसकी जिसकी फाइल में मसले निकले। तो आपको परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन को भी इसमें करना चाहिए। तो जब आप लीडरशिप लेवल पे चीज़ों को इनकॉर्पोरेट कर देंगे तो फिर आगे हम आएंगे नेक्स्ट अपनी रिक्वायरमेंट एलिमेंट के ऊपर, विच इज एथिकल रिक्वायरमेंट्स। एथिकल रिक्वायरमेंट जो है वो कोड ऑफ आईकैप जो सॉरी आईएसक्यूसी 1 है, इट इज अपने स्कोप में उसने कवर किया हुआ है कि इट इज क्यूबिक गैल के हैंग इन हैंग विद कोड ऑफ एथिक्स, क्योंकि एथिक्स हमारे जो सीएस के जो डिफाइन करता है वो कोड ऑफ एथिक्स है। विदाउट गोइंग इनटू मच डिटेल ऑफ कोड ऑफ एथिक्स, कोड ऑफ एथिक्स 2019 में अभी हमारा एप्लीकेबल जो है वो 2019 वाला कोड ऑफ एथिक्स है। तो आईएसक्यूसी 1 कहता है कि आपको अपनी फर्म में जब आईएसक्यूसी इंप्लीमेंट करेंगे तो आप रेलेवेंट एथिकल रिक्वायरमेंट को भी इंश्योर करेंगे कि जब आप ऑडिट कर रहे हैं तो वो एक इज एथिकली कंप्लाइंट। एथिकली कंप्लाइंस पे क्या मतलब है कि जो कोड ऑफ एथिक्स का पैराग्राफ 2019 का पैराग्राफ 3, 4A, 4B जो है वो पूरा कोड ऑफ एथिक्स को डिफाइन करता है विद रिगार्ड टू सीए इन प्रैक्टिस विच वी आर। तो वो एक पहले तो बेंचमार्क देता है, एक फंडामेंटल प्रिंसिपल देता है, उसके अलावा जो है वो इंडिविजुअल एरियाज के ऊपर विद रिगार्ड टू सेल्फ इंटरेस्ट, फेमिलियरिटी थ्रेट, हर थ्रेट को वो एड्रेस करता है कोड ऑफ एथिक्स। उसमें फीस भी शामिल है, इंडिपेंडेंस भी शामिल है, गिफ्ट एंड हॉस्पिटैलिटी भी शामिल है, उसके अंदर जो है वो आपका अदर एश्योरेंस सर्विसेज भी शामिल है। तो आपको अपनी पॉलिसीज जो बनानी है वो इस चीज़ को मद्देनजर रखते हुए बनानी है कि आपकी जो कोड ऑफ एथिक्स है वो कंप्लाइंट रहे, ठीक है। उसमें जो है तमाम एरियाज कवर हों, सेल्फ इंटरेस्ट के, सेल्फ रिव्यू के, एडवोकेसी के, फीस इवेल्यूएशन, इसमें मैं दो एरियाज को स्पेसिफिकली एड्रेस करना चाहूँगा विद रिगार्ड टू लॉन्ग एसोसिएशन विच इज फैमिलियरिटी ट्रैक एंड सेल्फ इंटरेस्ट ट्रैक विच इज फीस। फीस जो है वो अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ जो है ना वो एक ए की आर आई कैप का एक ए की आर आया था जिसने
फीस को रेगुलेट करने की किसी हद तक कोशिश की थी कि जो है वो फीस रेगुलेट हो जाए और हमारी जो प्रैक्टिसेस हैं वो एक बेंचमार्क फीस अग्री कर लें। तो अनफॉर्चुनेटली वो कॉम्पिटिशन कमीशन में चैलेंज हुआ था, फिर आईकैप को उसको विदहोल्ड करना पड़ा, फिर उसके बाद उसने जो है नया एक गाइडलाइंस निकाली थी विद रिगार्ड टू फीस। इसमें होता ही है कि हमारे यहाँ एक कॉम्पिटिशन है मीडियम साइज फर्म के अंदर, हमारा जो एक प्रैक्टिसिंग मेंबर का एक तबका है जो बहुत कम फीस कोट करके क्लाइंट कर लेता है, ठीक है। हमें उसको एड्रेस करना है, हमें क्लाइंट को एजुकेट करना है। अब हम उस अगर हम उस तबके को एड्रेस करेंगे कि जो बहुत कम फीस कोट करके, फॉर एग्जांपल आप हैं, आपने भाई एक क्लाइंट एक्सेप्ट करना है, आपने पूरी अपनी असेसमेंट करी कि मेरे हिसाब से इस क्लाइंट की फीस बनती है 1.5 लाख रुपए। वो बंदा गया, क्लाइंट जो है उसने बोला यार एक और बंदा है वो तो 15,000 रुपए में कर रहा है, 20,000 रुपए में कर रहा है, ठीक है। हमें इस को एड्रेस करना है। इसको एड्रेस करने के लिए आईकैप ने अभी एक APRSP प्रोग्राम किया कि वो जो बंदा जो 15,000 में कर रहा है वो किस तरीके से अपना वर्क को मैनेज करके जो इतनी फीस कोट करके वो कर रहा है, वो एक है आईकैप के। उसके अलावा हम अपने क्लाइंट को एजुकेट कर सकते हैं कि व्हाट आर वी डूइंग, और फिर एट द एंड ऑफ द डे अगर हम उसको उससे इन्फ्लुएंस होके कि वो 15,000 में कोट कर रहा है, मैं 1.5 लाख का क्लाइंट जो है वो उसको बोलता हूँ कि 50,000 में कर लूँ, और 50,000 में करके फिर मैं फिर क्वालिटी को कॉम्प्रोमाइज करूँ, सो दैट्स एन इशू। अभी अनफॉर्चुनेटली मेरे पास एक साहब आए, उनका रिव्यू हो रहा था, तो उनसे मैंने कहा कि यार आपके फाइल में ये मसले हैं, तो उन्होंने कहा देखिए असद भाई ये क्लाइंट है 50,000 रुपये का, अगर यही क्लाइंट 5 मिलियन का होता तो इसमें स्कोप ऑफ इसमें वर्क जो है वो दूसरे तरीके से हो रहा था। तो हम उसको उस तरीके से ना सोचें, या तो मैं एक्सेप्ट ही ना करूं अगर मुझे लगता है कि मेरे फीस में नहीं आ रहा, जो मैं काम करूंगा वो मैं उसमें उस हवाले नहीं कर सकता, तो फिर मैं एक्सेप्ट ना करूं, और अगर एक्सेप्ट कर लिया तो फिर ढंग से करूं। दूसरी चीज़ है रोटेशन, फैमिलियरी की ट्रैक। फैमिलियरी की ट्रैक एक बहुत बड़ा मसला है, इस पर आईकैप की जो है वो QCR में ऑब्जर्वेशन भी आप लोगों को मिली रोटेशन के ऊपर। उसके अलावा आईकैप ने अभी रिसेंटली जो है वो एक रोटेशन की गाइड भी निकाली। तो फैमिलियरी की ट्रैक एक एक अहम थ्रेट है, इस पर कोड ऑफ एथिक्स ने स्पेसिफिकली बात की है कि आप इसको जो है वो लॉन्ग एसोसिएशन को मैनेज करें। उसने लिस्टेड कंपनीज के केस में, PICs के केस में उसने बताया कि मिनिमम रोटेशन रिक्वायरमेंट क्या है, तो विच इज जो है लिस्टेड की 5 ईयर्स की है, अदर देन लिस्टेड PICs की 7 ईयर्स की है, तो वो उसने उसको बताया। वो क्यों जरूरी है कि यहाँ पे जो फर्म्स होती हैं जो हम लोग ऑडिट कर रहे होते हैं, नॉट नेसेसरीली कि हम उसको गलत तरीके से कर रहे हो, बट ये कि जब हम एक क्लाइंट को बहुत अरसे से करते आ रहे होते हैं ना, तो वी गेट टू मच फेमिलियर विद इट, हमें उसके ओवर द इयर्स के इश्यूज पता चल जाते हैं कि भाई इसमें ये वाले इश्यूज होते हैं, और फिर मैं इन इश्यूज को मैं फोकस करूंगा, तो हम उससे इतने फेमिलियर हो जाते हैं कि हम उसको ऑब्वियस में चले जाते हैं कि यार ये तो ऑब्वियस है, और उसके चक्कर में जो चीज़ देखनी होती है वो हमसे मिस हो जाती है। तो उसको मैनेज करने के लिए हमें रोटेशन को इंश्योर करना है, और हमें फिर ताकि हम जो है वो एथिकली भी कंप्लाइंट रहें, आईकैप के QCR में भी कंप्लाइंट रहें, और ऑडिट भी हम क्वालिटी कर सकें। उसके अलावा जो एक है वो इसमें ISQC में विद रिगार्ड टू एथिक्स के साथ उसने स्पेसिफिकली जो एक एथिकल इशू को डिस्कस किया है वो है इंडिपेंडेंस रिक्वायरमेंट। हम क्लाइंट से इंडिपेंडेंट होने चाहिए इन ऑल सेंस, हम होने भी चाहिए और हम दिखने भी चाहिए। हम जो है वो उसके इंडिपेंडेंस में फिर Part 4A जो है वो ऑफ कोड ऑफ एथिक्स वो पूरी डिटेल जो है वो सिचुएशन सर्कमस्टांसेस बताता है कि किन किन एरियाज में जो है वो इंडिपेंडेंस के इश्यूज हो सकते हैं। तो वो बताता है कि भाई फीस के इश्यूज हैं, गिफ्ट्स और हॉस्पिटैलिटी, एक्चुअल और थ्रेटिंग लिटिगेशन, क्लाइंट आपको बोल रहे कि अगर तुम नहीं किया तो मैं तुम पे केस कर दूंगा, फाइनेंशियल इंटरेस्ट, आप फाइनेंशियल इंटरेस्ट, क्लाइंट जो एक क्लाइंट है आपका वो सबसे बड़ा क्लाइंट है, उसके अलावा आपके पास कोई और क्लाइंट नहीं है या इतना बड़ा क्लाइंट नहीं है, और आपका ऑडिट से जितना रेवेन्यू जनरेट होता है आपकी अनफॉर्चुनेटली बाकी और सर्विसेज से वो रेवेन्यू जनरेट नहीं होता। सो देयर इज अ रिस्क कि आप जो है वो उसको मैनेज करने के लिए, अपनी फीस को मैनेज करने के लिए, अपनी ताकि आपकी जो है वो बिजनेस चलता रहे उसको मैनेज करने के लिए, देयर इज अ रिस्क कि सॉरी कि योर इंडिपेंडेंस में गेट इम्पेयर्ड। तो उसके बाद लॉन्ग एसोसिएशन वो हमने डिस्कस कर लिया, जो है वो नॉन अश्योरेंस सर्विसेज, बुक कीपिंग और एडवाइजरी, इन इश्यूज को भी इंडिपेंडेंस में डिस्कस करते हैं। उसके अलावा अगर मैं आगे चलूँ एथिकल रिक्वायरमेंट पे, इस इंडिपेंडेंस में जो आप इसको इम्प्लीमेंट किस तरह कर सकते हैं, सबसे पहला सवाल ना कि इसकी डॉक्यूमेंटेशन किस तरह से होगी, और
मैं जो है वो इसको इम्प्लीमेंट किस तरह करूँगा, उसको डिमॉन्स्ट्रेट किस तरह करूँगा। एक ISQM1 का पिछले दिनों कुछ एक सेमिनार हो रहा था, उसमें एक पैनल डिस्कशन में एक सवाल आया कि ICAP जब QCR करने आता है तो वो ये देखता है कि भाई एनुअल इंडिपेंडेंस कॉन्फर्मेशन लगी हुई है ना, बस सही ठीक हो गया। तो जब वो लगी हुई है तो हो गया ISQC, आप इसी तरह डिमॉन्स्ट्रेट करेंगे ना कि कॉन्फर्मेशन लगी हुई थी, अंडरस्टैंडिंग की डॉक्यूमेंटेशन, अंडरस्टैंडिंग जो ISQC की डॉक्यूमेंटेशन हुई हुई थी, मेरा एक QCR का मैनुअल बना हुआ है उसमें लिखा हुआ है कि मेरा ये फला फला जो पार्टनर है वो ही क्वालिटी पार्टनर है, तो हो गई डॉक्यूमेंटेशन। इसके अलावा ICAP क्वालिटी QCR उसमें ISQC में कुछ देखता नहीं है, तो क्या यही ISQC है? जस्ट फॉर्म फिलिंग एक्सरसाइज? तो मैं आपसे पहले ही कह चुका हूँ कि ISQC सिर्फ एक फॉर्म फिलिंग एक्सरसाइज नहीं है, ISQC आपको एक सिस्टम देता है, सही है। उस सिस्टम को इम्प्लीमेंट आप करेंगे तो आपने जो अभी तक जो कुछ आपने सीखा, जो कुछ आपका रिफ्रेश हुआ विद रिगार्ड टू प्लानिंग प्रोसीजर सब कुछ, तो ही आप इसको इम्प्लीमेंट कर सकेंगे। अगर आप ISQC आपका सही तरीके से इम्प्लीमेंट नहीं होगा तो ये जो अभी आपने जो भी सीख के जा रहे हैं ये सिर्फ अगली इंगेजमेंट तक है, उसके बाद आपका वही एक जो आप जिस तरीके से करते हैं जो हमारे कल्चर में बिल्ट इन है कि जिस तरीके से डॉक्यूमेंटेशन के इश्यूज और वो इश्यूज रहेंगे अपनी जगह पे। तो हमें ISQC को एक ड्यू इंपॉर्टेंस देनी है, अपना एक सिस्टम बनाना है। ये उसी तरीके से है जैसे अभी आप क्लाइंट पे जब आप रिस्क असेसमेंट आप अपने क्लाइंट को जब इवेल्युएट करते हैं तो आप देखते हैं कि भाई इस पे जो है वो जनरल कंट्रोल्स क्या है, इसका इन्वायरमेंट कैसा है, इसका कंट्रोल इन्वायरमेंट कैसा है। अगर आप बोलें कि भाई क्लाइंट के जो डायरेक्टर्स हैं वो जो है सही नहीं है, वो फर्म वो कंपनी को जो ना वो डायरेक्टर्स की मीटिंग नहीं होती, उसमें मैनेजमेंट से कोई बातचीत नहीं होती, तो अगर सब कुछ ये होता है तो आप कुछ भी कर लें तो वो एक रिस्क आपका कवर होगा नहीं। वो एक रिस्क रहेगा कि ओवरराइड ऑफ कंट्रोल हो रहा है, वो एक रिस्क रहेगा कि मैनेजमेंट नीचे से बैठ के अपने काम जो है वो हैंकी पैंकी फाइनेंशियल्स में किए जा रही है। आप क्योंकि आप 100% ऑडिट करते नहीं ना, आपका सैम्पलिंग बेस्ड ऑडिट होता है, तो जब आपका सैम्पलिंग बेस्ड ऑडिट होता है तो वो एक रिस्क रहेगा जिसको मैनेजमेंट ओवरराइड ऑफ कंट्रोल कहते हैं। तो इसी तरह आप जब यहाँ पे ऑडिट कर रहे हैं और आपके अंदर सिस्टम ऑफ क्वालिटी कंट्रोल इंप्लीमेंट नहीं होगा तो एक रिस्क रहेगा कि आप जो है वो आपका जो बच्चा है जिसको आपने सिखा पढ़ा के भेजा है वो एक एंगेजमेंट में तो करेगा, दूसरी एंगेजमेंट में नहीं करेगा। आपका अगर प्रॉपर मैकेनिज्म नहीं होगा इवैल्यूएशन का तो वो रिस्क अपनी जगह पे प्रिवेल करेगा। तो इसकी इंपॉर्टेंस को कंसिडर हमें करना चाहिए, इसको सिर्फ एक फॉर्म फिलिंग एक्सरसाइज कंसिडर नहीं करना चाहिए। एक्सेप्टेंस एंड कॉन्टिन्यूस, ये एक बहुत मेजर एरिया है, इसमें हम जो है वो बहुत पर्सनल हो जाते हैं, बहुत कंसिडर करने लगते हैं कि हाउ किस तरीके से बात की जा रही है। इसमें तीन एरियाज के ऊपर ISQC बोलता है कि हमें अपनी पॉलिसीज होनी चाहिए, हमें एक्सेप्ट हमें हमारी पॉलिसीज को इन तीन एरियाज को एड्रेस करना चाहिए। फर्स्ट एरिया कौन सा है, लाइक द फर्म इटसेल्फ इज कॉम्पिटेंट टू डू द ऑडिट, सही है। हमें हम क्वालिफाइड हैं माशाल्लाह, ACA हैं, FCA हैं बहुत सारे लोग यहाँ पे, हमें इस बात को ये इसका इदराक होना चाहिए कि हम जो है देर आर सरकमस्टेंसेस, देर आर क्लाइंट्स जिसको करने के लिए हम कॉम्पिटेंट नहीं है फॉर एनी रीजन। हमारे पास टीम छोटी है, हमारे पास जो है वो टीम की वो ट्रेनिंग नहीं है। फॉर एग्जांपल एक फर्म एक सोल प्रोप्राइटर फर्म है जिसके पास एक मैनेजर 6-7 ट्रेनीज, वो एक लिस्टेड क्लाइंट कर सकता है, एक नॉर्मल लिस्टेड क्लाइंट कर सकता है, बट वो एक बैंक का ऑडिट नहीं कर सकता, सही है। तो हमें इसको बिल्कुल भी इस तरह नहीं सोचना चाहिए कि भाई मैं तो फर्म हूँ, मैंने इतनी प्रिविलेज क्वालिफिकेशन ली है, उसके बाद जो है मैं पिछले एक अरसे से QCR करवाता रहा हूँ, मेरी डॉक्यूमेंटेशन आज तक तो बिल्कुल सही थी, अब आके मैंने बैंक का ऑडिट कर लिया और फिर आप आके मुझे कह रहे हैं कि यार आपने ये चीज़ देखी, आई एम वेरी मच एंग्री विद यू। तो इसको इस तरह से नहीं देखें, देर आर सर्कमस्टेंसेस जहाँ पे हम लोग मेरी भी कुछ लिमिटेशन से आपके भी कुछ लिमिटेशन से हम वो काम नहीं कर सकते, तो हमें इस चीज़ को क्लाइंट एक्सेप्ट करते हुए इसकी असेसमेंट कर लेनी चाहिए। दूसरा है वी कैन कंप्लाई विद द रेलेवेंट एथिकल रिक्वायरमेंट्स, वही बात जो अभी हमने पिछली शीट में डिस्कस करी कि हम देखें कि इसमें हमारे साथ इंडिपेंडेंस के इश्यूज तो नहीं है, ऐसा तो नहीं है कि हम इसका क्लाइंट का बहुत अरसे से ऑडिट करते हुए आ रहे हैं, फैमिलियारी की थ्रेट हो गया, लॉन्ग एसोसिएशन की वजह से। मैं एक पार्टनर से मिला जो है वो एक क्लाइंट का वो बहुत अरसे से ऑडिट किए जा रहे थे और वो फिर डायरेक्टर को उस तरह एड्रेस कर रहे थे जैसे वो उनका सगा भाई, तो वो फॉर एग्जाम्पल असद भाई, वो बोले थे ये असद भाई ने ये किया, असद भाई ने वो किया। तो आप जब एक क्लाइंट से इस हद तक इन्वॉल्व हो जाते हैं कि आप उसको भाई बोल रहे हो और उसके घर वालों को अपने भतीजे भांजी को बोल रहे हो, तो ये
इंडिकेशन है कि आपका इस क्लाइंट के साथ बहुत एसोसिएशन हो गया है, अब आपको इस क्लाइंट को छोड़ देना चाहिए ताकि आप जो है वो इंडिपेंडेंट अब इससे नहीं रहे, एक फैमिलियरिटी ट्रैक आ गया है, एक लॉन्ग एसोसिएशन ट्रैक आ गया है, आप इस चीज़ को मैनेज करते हुए चलें और इसमें कोई कबाहत नहीं है इसको सोचने में कि मुझे ये क्लाइंट छोड़ देना चाहिए या दूसरे क्लाइंट की तरफ चले। हैज कंसीडर्ड द इंटेग्रिटी ऑफ द क्लाइंट एंड डज नॉट हैव इंफॉर्मेशन दैट वुड लीड टू कंक्लूड दैट द क्लाइंट लैक्स इंटेग्रिटी। ये एक ना बहुत अभी रिसेंटली जब कुछ सर्कमस्टांसेस हुए विद रिगार्ड टू ऑल जो हमारे मुल्क में चल रही है चीज़ें, इंटेग्रिटी ऑफ क्लाइंट ये एक बहुत चीज़ देखने में नज़र आ रही है। कुछ क्लाइंट ऐसे हैं जो रिसेंटली जिनका इंडिकेट होना शुरू हो गया भाई इन्होंने माजी में फ्रॉड किया ये किया। उसके अलावा एक चीज़ जो मेरा पर्सनल ओपिनियन है बोर्ड कुछ लोग उससे डिसएग्री भी करते हैं वो ये कि एमनेस्टी स्कीम ये एक बहुत रनिंग इशू है। हमारे यहाँ एमनेस्टी स्कीम 3-4 दफ़ा आ चुकी है। एमनेस्टी स्कीम इंडिकेट क्या करती है? आज आपका क्लाइंट है उसने कहा कि भाई एमनेस्टी के अंदर मैं 200 मिलियन की इन्वेंट्री डिस्क्लोज करना सही है, ये क्या इंडिकेट करती है? ये इंडिकेट ये करती है कि भाई इसने पिछले सालों में इसने आपसे 200 मिलियन की इन्वेंट्री छुपाई है। जब इसने आपको रिप्रेजेंटेशन लिख के दी थी कि जो कुछ मैं फाइनेंशियल में है वो सब सच है, झूठ नहीं है, बिल्कुल सही है और मैं बिल्कुल फ्रॉड नहीं कर रहा, वो सारी बातें पीछे झूठ थी, वो छुपा रहा था आपसे और उसने आके आज डिस्क्लोज किया आपको। तो दिस आई एम नॉट सेइंग दैट डोंट एक्सेप्ट दिस ऑडिट या डोंट डू विद दिस ऑडिट, लेकिन आपकी इवैल्यूएशन में आपकी कंसिडरेशन में ये होना चाहिए कि ये बंदा मुझे पिछले 5 सालों से मुझसे झूठ बोलता आ रहा है, आज कोई खड़ा होकर कोई नया झूठ तो नहीं बोल रहा जो अगले एमनेस्टी में डिस्क्लोज करेगा। इसको देख लें, इंटेग्रिटी ऑफ मैनेजमेंट को देख लें। इंटेग्रिटी ऑफ मैनेजमेंट सिर्फ एक फॉर्म फिलिंग एक्सरसाइज नहीं है, डायरेक्टर का नाम लिख दिया दे हैव गुड रेपुटेशन पिछले जो है वो इसमें डायरेक्टर हैं ये वो। हमारे पास अभी रिसेंटली बैंक्स आए जिसके डायरेक्टर्स और सीईओस को चेयरमैन को नैब ने इंक्वायर किया, उनको स्पेसिफिकली जो है वो बोर्ड से हटाया गया, उनके खिलाफ केसेस हैं इंटेग्रिटी। वो क्लाइंट वो फर्म जो उस पर इंटेग्रिटी अब असेस कर रही है, हम उसको उस तरह देखें कि हमारे डायरेक्टर्स हम जो इसको किस तरीके से करा जा सकता है। जो फर्म्स हैं जनरली वो उस तरह करती हैं कि भाई एक डायरेक्टर लेती हैं और उसका एक वर्ल्ड चेक का एक एप्लीकेशन होती है उस पर चलाती हैं, वो पता चल जाता है कि डायरेक्टर जो है वो कौन कौन सी कंपनीज में इंटरनेशनली डायरेक्टर है, उसके और कौन कौन से बिजनेसेस हैं। तो वहाँ से एक चीज़ हमारे नज़र के सामने आ जाती है कि ये डायरेक्टर्स का क्या इंटेग्रिटी है, मैनेजमेंट की क्या इंटेग्रिटी है। तो हम इन तीनों चीज़ों को जब कंसिडर करने के बाद एक क्लाइंट एक्सेप्ट करते हैं और इसको प्रॉपरली डॉक्यूमेंट करते हैं कि हमने इन तमाम चीज़ों को देख लिया। कॉम्पिटेंस को मैं किस तरह से डॉक्यूमेंट करूँगा? मैं डॉक्यूमेंट करूँगा कि भाई इस क्लाइंट के को करने के लिए मेरे पास ये स्टाफ है, इसका इस तरह का एक्सपीरियंस है। रेलिवेंट एथिकल रिक्वायरमेंट्स के लिए मैं क्या डॉक्यूमेंट करूँगा कि मेरे पास कोई फैमिलियरिटी ट्रैक नहीं है, कोई इंडिपेंडेंस इश्यूज़ नहीं है। इंटेग्रिटी के लिए मैं क्या डॉक्यूमेंट करूँगा कि भाई डायरेक्टर्स की मैंने वर्ल्ड चेक चला लिया, इनकी इंक्वायरी ऑनलाइन जो भी मुझे मिल सकता था मैंने सारे प्रोसीजर परफॉर्म कर लिए, उसके बाद भी अगर कुछ निकल के आता है तो वो तो एक इनहेरेंट रिस्क ऑफ ऑडिट तो है ना, मैं तो सैम्पलिंग बेस्ड ऑडिट कर रहा हूँ। मैंने जब सब कुछ करने के बाद भी और प्रॉपर डॉक्यूमेंट करने के बाद भी अगर कुछ बाद में निकल के आता है तो आई कैन जस्टिफाई कि ये मैंने तो अपना पूरा प्रोसेस किया था, उसके बाद अगर कुछ निकल गया तो मेरा कसूर नहीं है। लेकिन अगर मैंने पूरा प्रोसेस नहीं किया तो फिर मेरे ऊपर सवाल उठेगा कि मैंने उसको किस तरीके से किया है। ह्यूमन रिसोर्स, हमारे पास जो है वो ह्यूमन रिसोर्स की जो एस्पेक्ट है वो रिक्रूटमेंट ट्रेनिंग परफॉर्मेंस अप्रेजल। अनफॉर्चुनेटली जो ये बहुत माजी की मीटिंग्स में भी अब सुनने को मिला और इस तरह के जो वेबिनार्स होते हैं उसमें एक चीज़ नज़र आती है कि जो बच्चा है वो हमारे पास नहीं आ रहा, वो तो एक दूसरी फर्म में चला जा रहा है, थोड़ी हमसे साइज में बड़ी है, उसके क्लाइंट्स अच्छे हैं, तो हम किस तरीके से करें? ये एक इशू है, इंडस्ट्री वाइज इशू है। इस पर आई कैप भी एजीएम में कुछ डिस्कस हो रहा है कि आई कैप भी इस पर कुछ एक्टिविटी कर रहा है, लेकिन ये इशू तो रहेगा। आप जो है वो क्लाइंट को आप किसी बच्चे को फोर्स नहीं कर सकते कि भाई तुम अपनी मर्जी की फर्म छोड़ के इस फर्म में आओ। आप उसको एजुकेट कर सकते हो कि इसमें भी है, लेकिन उस केस में भी आपको भी अपनी फर्म को डिमॉन्स्ट्रेट करना पड़ेगा कि आपका जो ट्रेनी है वो क्या देखता है, वो क्या देख के आना चाहता है। तो आपको उस तरीके के सिस्टम्स इम्प्लीमेंट करने पड़ेंगे। एक जो चीज़ मुझे देखने को मिलती है वो ये कि किसी से बात करी तो वो बोलता है कि इस फॉर्म में तो ऑडिट सॉफ्टवेयर भी नहीं है, तो ये तो वही मैनुअली काम कर रहे हैं।
ऑडिट सॉफ्टवेयर के ऊपर आई कैप भी बहुत काम कर रहे हैं. व्हेन आई वाज इन एसएमपी कमेटी जो मैं देखा करता था हम लोग, तो उसमें एक हमने एक सर्वे किया था जिसमें हमने कहा था कि ऑडिट सॉफ्टवेयर किस किस फर्म को चाहिए. तो उसमें कुछ फर्म्स ने तो कहा था हमको नहीं चाहिए. अच्छा, उसमें एक सवाल ये भी था कि आप इसमें कितनी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं. तो जिन फर्म ने कहा कि हमें चाहिए उन्होंने कॉलम में माशाल्लाह लिखा जीरो. सो आपका बिजनेस है, आपको चलाना है, आपको बच्चा चाहिए और आप कह रहे हैं कि मैं जीरो इन्वेस्टमेंट करूंगा. तो इसको इस तरह ना सोचें. आप अपने बिजनेस पे इन्वेस्ट करेंगे ये तो ही ये ग्रो करेगा. आप इसको इस तरह नहीं सोच सकते कि मेरा जो है वो सब कुछ हो और मतलब सब कुछ स्पून जो है वो मैं खुद से इन्वेस्ट कुछ ना करूं और जो है मेरे पास बच्चे आ जाएं. दूसरी चीज ट्रेनिंग ऑफ योर स्टाफ. आईकैप ने माशाल्लाह अभी ये असद फिरोज साहब की उसमें उन्होंने ये इस तरह का सेमिनार कंडक्ट करना है जिसमें ट्रेनीज को और मैनेजर्स को और पार्टनर्स को भी ये मौका मिला कि वो आके ऑडिट के ऊपर एक पूरा एक होलसम सेशन लें जिसमें उन्होंने प्लानिंग भी देखी, प्रोसीजर्स भी देखे, सब कुछ देखा, डॉक्यूमेंटेशन भी देखी. क्या आपने ये तो आज हुआ ना, आप तो फर्म बहुत अरसे से चला रहे हैं, इस तरह की ट्रेनिंग का आपने कभी अपनी फर्म में कंसिडर किया कि आप खुद से करें, आप खुद अपने आप से सवाल करें, आपने आप करते हैं ट्रेनिंग, आप अपने स्टाफ के लिए कुछ कर रहे हैं कि वो ट्रेंड हो, वो एक रिक्वायर्ड नॉलेज है वो रखता हो? आपको इस सवाल को अपने आप को एड्रेस करना है क्योंकि आज ये सेमिनार हो गया. अब आइंदा इंशाल्लाह ताला ये जो है वो कंटिन्यू रहे, ओवर द ईयर्स होता रहे, हम इसको करते रहे, बट आईकैप जो है वो अपना मैक्सिमम कर रहा है. आपको एज अ फर्म भी सोचना चाहिए कि ये मेरा काम है, मुझे इंश्योर करना है कल को ऑडिट में किसी कोई मसला होता है तो आई एम द साइनिंग अथॉरिटी, मैंने ये रिपोर्ट साइन की है, तो रेगुलेटरी अथॉरिटीज आके, आईकैप आके, एओबी आके, हु नोज नैब आके मुझसे बात करेगा. तो मेरा स्टाफ क्या इतना नॉलेजेबल है कि मैं उस पर रिलाई करूं? क्योंकि आप अब तो अपने स्टाफ को भेजते हैं ना, आप खुद तो जाके वर्क पेपर देखते नहीं है. आपका स्टाफ गया उसने जाके देख के आके बोला सब सही है, तो आप बोलोगे ओके. वर्क पेपर बने होते हैं, वर्क पेपर बनाना जो है वो हम सब उस फेज से गुजर के आए जिसमें जो है वो बच्चे जो है वो अगर मैं किसी को कहूं कि भाई आप जो है वो 100 ट्रांजेक्शन वेरीफाई करके आओ तो मेरी टोटल ट्रांजेक्शन है 1,00,000 और मैंने एज अ मैनेजर एक ट्रांजेक्शन सैंपल निकाला 100 के 100 ट्रांजेक्शन 1,00,000 में 100 ट्रांजेक्शन जो है वो सैंपल बेसिस पर. आपको पता है आपके बच्चे का भी एक सैंपलिंग लेवल होता है, वो 100 में से देखते हैं उसने 10 के नहीं, उसको कोई मसला नहीं मिला, उसने बोला बाकी 90 भी सही होंगे. सही है तो वो अच्छा वो आप तक आता भी नहीं है अनफॉर्चुनेटली, क्योंकि वो शीट बनी हुई होती है वो आप तक भी नहीं आता और वाई कैप तक भी नहीं आता. वो तब आता है जब उस क्लाइंट में जिसका आपने ऑडिट किया होता है उसको नैब उठाती है, उसमें वो मसला उठता है और फिर वो आपसे पूछते हैं कि भाई आप अपने पास डॉक्यूमेंटेशन दिखाओ, इसमें तो ये मसला है, आपने सही किया वैसे तो ये वाला मसला है और आपने वाली ट्रांजेक्शन वेरीफाई की थी, तब आता है वो. तो आपको अपनी ट्रेनीज को, अपने स्टाफ को इस तरह से ट्रेन करना है कि आप उन पर रिलाई कर सकें, आप उनके काम को रिव्यू करें, उनकी प्रॉपर परफॉर्मेंस अप्रेजल करें, आप जो अच्छा काम कर रहे हैं आप उसको रिवॉर्ड करें. इसी तरह बच्चा आपके पास आएगा भी और रुकेगा भी और आपके ऑडिट भी सही होंगे. आखिरी ये जो पॉइंट है इंगेजमेंट परफॉर्मेंस भी एक इशू है. इसमें क्या, इसको मैं अगर ब्रॉडली कवर करूं कि इंगेजमेंट किस तरीके से हो रही है. हर इंगेजमेंट एक फर्म की ऑडिट मेथोडोलॉजी होती है. आईकैप ने एक ऑडिट प्रैक्टिस मैनुअल बना के दिया था वो बैक इन 2012, वो अपडेट हो रहा है नहीं वो एक अलग टॉपिक है. उसके अलावा जो फर्म्स हैं उनकी अपनी एक ऑडिट मेथोडोलॉजी होती है बेस्ड ऑन आईजास कि हमें ये करना है. वो ऑडिट मेथोडोलॉजी शुड बी कंसिस्टेंटली अप्लाइड. हमें ये देखने को मिलता है कि फर्म के 3 ऑफिस हैं, ऑफिस ए की अलग मेथोडोलॉजी चल रही है, ऑफिस बी की अलग चल रही है, ऑफिस सी की तो कुछ है ही नहीं. तो एक कंसिस्टिंग मेथोडोलॉजी हो, जब आप सॉफ्टवेयर इंप्लीमेंट करेंगे, जब आप एक अगर सॉफ्टवेयर ना भी इंप्लीमेंट करें तो एक कंसिस्टिंग मेथोडोलॉजी बनाए ताकि वही बात कि जो आज आपने सीखा इट शुड बी पार्ट ऑफ योर मेथोडोलॉजी, नॉट यू, इट शुड नॉट बी इनसाइड यू कि ये आपके अंदर रहा और आपके साथ चला गया. आप इसको जाएं डॉक्यूमेंट करें, आप इसके बेस पे जो आपने सीखा आप ऑडिट प्रोग्राम्स को रिवाइज करें, आपको जो है वो नए जो आपने एस्टीमेट्स पे सीखा, बहुत सारी फर्म्स जो है वो उसको उस तरह से नहीं देखती, आप नए प्रोग्राम्स बनाएं जो आप आज तक आपने जो सीखा
आप उसको अपनी ऑडिट मेथोडोलॉजी का पार्ट बनाए और उसको कंसिस्टेंटली अप्लाई करवाएं ओवर द ईयर्स। जो मेरा पहला सवाल था कि क्या ये ओवर द ईयर्स अप्लाई रहेगा, तो वो तब रहेगा जब आप इसको अपनी मेथोडोलॉजी का पार्ट बनाएंगे, जब आपका ये कल्चर का पार्ट होगा, तो ही आप ये इंश्योर कर सकेंगे जब ऑडिट कर रहे हैं वो सही है। उसके अलावा सुपरविजन एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज, आप किस, आप एज अ पार्टनर और एज अ मैनेजर्स, आप ये देखें कि आपने एक बच्चे, एक मैनेजर को या एक पार्टनर पे कितने क्लाइंट्स हैं, कितना बर्डन है, वो क्या देख रहा है, कितना, कितनी इंगेजमेंट्स कर रहा है। सही है, अगर एक पार्टनर साल की जून ईयर एंड की 350 इंगेजमेंट कर रहा है, सो 350 इंगेजमेंट को जून पे खड़े होकर साइन करता है, सो हाउ डू यू एक्सपेक्ट कि उसने सब कुछ देखा होगा। और अगर उसने सब कुछ नहीं देखा, तो क्या उसके पास ऐसी टीम थी जिस पे वो रिलाय कर रहा है, उसके डायरेक्टर्स लेवल के इस तरह के लोग हैं जो पार्टनर इक्विवेलेंट है, जो जिसने, जिसको उसने ये काम एलोकेट किया हुआ है, उसके पास वो टीम है। आपको उसको उस तरह से देखें कि मैं अपनी फर्म का स्ट्रक्चर, जैसे मैंने ISQC 1 स्टार्ट में कहा था कि इट इज वेरी रिलेटेड टू फर्म साइज। जब आपके आपके आपकी फर्म है, आपको पता आपकी ये क्लाइंट्स हैं, आपके पास ये स्टाफ है, आप उसको उस निगाह से देखें। हो सकता है कि आपके क्लाइंट्स इतने कम हो और आपका स्टाफ इतना कम हो कि आप सारे इंगेजमेंट का पर्सनली खुद देखते हो, जूनियर के साथ आप डायरेक्टली देखते हो। मैंने ऐसे फर्म्स भी देखी हैं कि पार्टनर जो है वो डायरेक्टली जो उनका ट्रेनी है उनसे डिस्कस कर रहे हैं, और मैंने ऐसी फर्म्स भी देखी हैं जिसमें पार्टनर के ऊपर जॉब इंचार्ज, सॉरी टीम, पहले जॉब इंचार्ज होता है क्लाइंट के ऊपर, फिर सुपरवाइजर होता है, फिर असिस्टेंट मैनेजर होता है, फिर मैनेजर होता है, फिर डायरेक्टर होता है, ऐसे क्लाइंट्स भी होता है। तो आपको अपनी फर्म का साइज देख के, अपने क्लाइंट का साइज देख के, पहले तो फर्म का साइज देख के क्लाइंट एक्सेप्ट करना है, और फिर क्लाइंट का साइज देख के टीम बनानी है कि जिस पे आप प्रॉपरली रिव्यू कर सकें, काम कर सकें। उसके अलावा इस सेक्शन के अंदर जो एंगेजमेंट परफॉर्मेंस है, कुछ चीजें डिस्कस हुई हैं। वन इज कंसल्टेशन, कंसल्टेशन का एक है, कंसल्टेशन क्या करनी है, बहुत सारे डिफिकल्ट और कंटेंशियस मैटर होते हैं जिसमें हम कंसल्टेशन कर होते हैं। कंसल्टेशन कभी डॉक्यूमेंटेड होती है, कभी नहीं होती, और ये हमें तब पता चलता है जब हम पूछते हैं कि आपने इस मैटर को कंक्लूड किस तरह किया, तो वो पार्टनर बोलता है कि भाई मैंने मिस्टर एक्स से कंसल्ट किया, मिस्टर वाई से कंसल्ट किया। तो कंसल्टेशन इस तरह फ़ोन पे नहीं होती, कंसल्टेशन के एक प्रॉपर मेमोज बनते हैं। क्यों फ़ोन पे नहीं होनी चाहिए, फ़ोन पे इसलिए नहीं होनी चाहिए कि एक मेरी नॉलेज है, जब मैं किसी से आके वर्बली एक बात पूछता हूँ ना कि यार फाद भाई एक बात बताएं कि इसको किस तरह से होगा, ये मेरे पास एक ट्रांजेक्शन है, ये मुझे करनी किस तरीके से होगी, या इसका ऑडिट प्रोग्राम क्या होना चाहिए, इसकी अकाउंटिंग क्या होनी चाहिए, तो जो फहद भाई सामने बैठे हुए ना, वो एक अपना पॉइंट देते हैं। जब मैं उनके पास एक लिख के लेके जाता हूँ ना कि ये वाला मसला है, इसकी ये ट्रांजेक्शन है, इसने इस तरीके से किए, अब फादर और आप इसको मुझे साइन लिख के रिस्पॉन्स दे के साइन करके दें, अब फादर बोलते हैं रुको सोचने दो, अब मैं देखूंगा स्कैंडर्ड खोलूंगा, डिफरेंट एरियाज देखूंगा कि ऑडिट स्कैंडर्ड के ऊपर और क्या इंप्लीकेशन है। मैंने तो खाली एक IAS का सोच के बता दिया ना, हो सकता है कोई और IAS की इंप्लीकेशन हो सकता है ऑडिटिंग की किसी और स्टैंडर्ड की इंप्लीकेशन हो, तो फिर वहां पे वो एक प्रॉपर कंसल्टेशन कहलाती है। कंसल्टेशन क्यों जरूरी है, फिर वही बात कि हमारे पास बहुत सारे ऐसे मैटर्स होते हैं जिसमें हम खुद से कंक्लूड नहीं कर सकते, बहुत सारे डिफिकल्ट मैटर्स होते हैं जिसमें हम कंक्लूड नहीं कर सकते, नहीं करना चाहिए, हमें पूछने में कुछ कबात नहीं होना चाहिए, हम पूछ लें, बात कर लें, डिस्कस कर लें। और इसका तो स्टैंडर्ड भी गुंजाइश देता है कि विद रिगार्ड टू मेंटेनिंग द कॉन्फिडेंशियलिटी एस्पेक्ट आप कंसल्ट करें। EQCR, एक्सक्यूज मी, EQCR जो है वो क्या होता है, EQCR तो पहली बात तो स्कैंडर्ड जो रिक्वायर करता है वो सिर्फ लिस्टेड के केस में करता है, कि लिस्टेड एंगेजमेंट अगर आप कर रहे हो तो उसका EQCR होना चाहिए। उसके अलावा वो कहता है कि आप अपनी पॉलिसी बनाएं कि अदर देन लिस्टेड कोई ऐसा क्लाइंट है जिसका बेंचमार्क, जिसके ये करेक्टरिस्टिक मीट हो रहे होंगे तो उसका EQCR करेंगे, तो वो क्लाइंट वो फर्म बना सकती है, वो फर्म ये कह सकती है कि हमें PIC का अदर देन लिस्टेड अगर कोई PIC होगी तो मैं उसका EQCR करवाऊंगी। तो लेकिन हमारे पास जो नॉर्मली QCR में डॉक्यूमेंटेशन डेफिशिएंसी देखने को मिलती है वो यहीं पे मिलती है कि फर्म ने ये तो कहा होता है कि वो EQCR कर रही है, लेकिन फर्म ने ये डॉक्यूमेंट नहीं किया होता कि अदर देन EQCR, अदर देन लिस्टेड उसने किसी और एंगेजमेंट को कंसिडर किया कि उस पर EQCR होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। EQCR कर कौन सकता है, सोल प्रोप्राइटर के केस में एक ये बहुत सवाल उठता है कि सोल प्रोप्राइटर के केस में EQCR कौन करेगा सिंगल पार्टनर फर्म में।
तो विद प्रैक्टिस जो मैंने देखा और जो एक्सेप्टेबल प्रैक्टिस भी है यहाँ पे, वो ये कि अगर कोई सोल प्रोप्राइटर फर्म लिस्केट का ऑडिट कर रही है तो वो किसी और अपने पीयर पार्टनर के साथ एग्रीमेंट करती है। पहले तो एंगेजमेंट लेटर में उसने अग्री किया होता है कि मैं आपकी डॉक्यूमेंटेशन जो है ना वो एक और पार्टनर को दिखाऊंगा EQCR पर्पस के लिए, तो वो एक अग्रीमेंट पर्पस एस्पेक्ट वहाँ से कवर हो जाता है। उसको अग्रीमेंट अग्री करने के बाद वो फिर उस पार्टनर के साथ अरेंजमेंट होती है उसकी कि मैं आपको डॉक्यूमेंटेशन दिखाऊंगा और आप डॉक्यूमेंटेशन देखने के बाद उस पर जो EQCR के एस्पेक्ट हैं उन पर आप अपना मुझे पॉइंट ऑफ व्यू दे दीजिएगा जो एज पर स्टैंडर्ड, तो वो कर सकते हैं EQCR। डॉक्यूमेंटेशन ऑफ द EQCR रिव्यू, ये एक जो है फर्म का फर्म की पॉलिसी का मैटर कि उसको किस तरह से डॉक्यूमेंट करती है। जो मैंने देखा है अपनी प्रैक्टिस में एज व्हेन आई वाज ऑडिटर इन अ फर्म और जब मैं EQCR में कोई 8 साल से हूँ यहाँ पे, तो डिफरेंट फर्म की डिफरेंट प्रैक्टिसेस देखी है। ये एक चेकलिस्ट के फॉर्म में होती है कि हमने भाई प्लानिंग एस्पेक्ट में कुछ एरियाज तो स्पेसिफिकली स्कैंडर्ड रिक्वायर करता है कि आप इंडिपेंडेंस आपने फर्म की देख ली सही है, उसके अलावा वर्किंग पेपर्स में आप जो है वो कोई भी एक मेथड लगा सकते हैं। आप ये कहें कि आपने हर ऑडिट प्रोग्राम के ऊपर आपने EQCR का सेशन लगा दिया कि इसने देखा हो, वो रिक्वायर्ड नहीं है। आपने आपने ये कह सकते हैं कि जो है वो जजमेंटल सिग्निफिकेंट एरियाज पे EQCR का आपने पेपर बना दिया, तो वो फर्म की अपनी मेथोडोलॉजी है। वो ICAP के ऑडिट प्रैक्टिस मैनुअल के अंदर भी एक डॉक्यूमेंट बना हुआ है किस तरीके से करना है, तो वो एक एस्टैब्लिश प्रैक्टिस है बट उसको इंप्लीमेंट करना। EQCR में एक और एस्पेक्ट होता है डिफरेंस ऑफ ओपिनियन। आप अपनी ये भी पॉलिसी बनाएं कि डिफरेंसेस ऑफ ओपिनियन, अगर आपके EQCR पार्टनर आपको कोई बात कह रहा है और आपका उससे डिफरेंस है तो वो किस तरीके से रिजॉल्व होगा, ये आपकी फर्म की पॉलिसी होनी चाहिए कि इधर वी आर गोइंग टू थर्ड पार्टनर के किसी और से पता कर लें, इधर वी आर गोइंग टू ICAP कि भाई हमारा पास ये मसला है ये मसला है। लेकिन ICAP के पास आने के लिए आपको थोड़ा सा ये सोचना पड़ेगा कि ICAP की टेक्निकल कमिटी का एक टर्न अराउंड टाइम है विच इज अ बिट हाई, तो एक टर्न अराउंड टाइम है, तो फिर आपने उसको देखना होता है कि वो शायद टेक्निकल हेल्पलाइन जो है वो आपको फोन पे तो ऑन स्पॉट बता देते हैं कि, लेकिन वो स्टाफ का ओपिनियन होता है, बट टेक्निकल कमेटी का क्योंकि एक प्रोसेस है कि वो एक पूरा आपकी क्वेरी आती है फिर टेक्निकल डिपार्टमेंट का एक रिस्पांस होता है, वो कमेटी में प्रेजेंट होता है, कमेटी का रिस्पांस आता है, तो उसमें एक टाइम लग जाता है। मे बी आपके पास वो उतनी टाइम हो या ना हो, तो आपको उस तरीके को भी मैनेज करना है। और उसकी इंगेजमेंट डॉक्यूमेंटेशन, डॉक्यूमेंटेशन पे अभी शबीर साहब ने एक बहुत अच्छा डिटेल्ड प्रेजेंटेशन दी अपनी कि डॉक्यूमेंटेशन किस तरीके से करनी है, तो उसको भी एस्पेक्ट को फिर वही बात कि ये स्पेसिफिक एरियाज की आपके पास पॉलिसी होनी चाहिए, पॉलिसी प्रोसीजर्स कि ये डॉक्यूमेंटेशन स्कैंडर्ड है, मेरी हर इंगेजमेंट इस डॉक्यूमेंटेशन स्कैंडर्ड के हिसाब से होगी, अगर नहीं है तो वो डेफिशिएंसी है और वो आपके फर्म के सिस्टम ऑफ क्वालिटी कंट्रोल को हाईलाइट करना चाहिए। मॉनिटरिंग जो है मॉनिटरिंग में दो एस्पेक्ट हैं, एक तो साइक्लिकल रिव्यू, एक रिव्यू ऑफ एंगेजमेंट। मॉनिटरिंग क्या कहता है, मॉनिटरिंग ये कहता है कि आप इसको इंश्योर करें कि आपने जो सिस्टम अब इतनी मेहनत करके आपने पूरा सिस्टम बना लिया, आपने सिस्टम बना लिया कि भाई अब मैं एक्सेप्ट भी सही से करूँगा और एथिकल रिक्वायरमेंट को भी मैंने फॉलो करना है और सब कुछ करना है, HR की भी पॉलिसीज हैं और इंगेजमेंट डॉक्यूमेंटेशन जो रही है, अब सब कुछ करने के बाद ये मॉनिटरिंग मेरा बन गया। अब मॉनिटरिंग वाला ये करेगा कि ये जो मैंने सारी बातें लिखी हैं ये हो रही हैं, ये खाली मैंने लिख दी। मॉनिटरिंग का काम ये है, वन कि जो मैंने पूरा सिस्टम ऑफ क्वालिटी कंट्रोल क्रिएट किया है इसको इंश्योर करके एग्जिस्ट करता है। सेकेंड काम क्या है कि वो सैंपल उठाए इंगेजमेंट्स, स्पेसिफिक इंगेजमेंट ऐसे पार्टनर की जो उसका रहे, और वो उसका उठा के इंगेजमेंट को रिव्यू करें कि ये जो इसने इंगेजमेंट परफॉर्मेंस के स्टैंडर्ड बनाए हैं क्या ये इन अकॉर्डेंस विद, ये इंगेजमेंट्स हैं, क्योंकि हमारा अगर मैं आपको बैक टू द ऑब्जेक्टिव स्लाइड लेके चलूं तो ऑब्जेक्टिव में लिखा हुआ था कि दिस सिस्टम विल इंश्योर दैट द ऑडिट रिपोर्ट्स इशूड बाय यू आर इन अकॉर्डेंस विद स्टैंडर्ड्स एंड एप्लीकेबल लीगल एंड रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट। तो मॉनिटरिंग वाले का ये काम भी है कि वो इस एरिया को भी इंश्योर करे कि जो एंगेजमेंट्स आपने साइन किए हैं दैट वाज इन अकॉर्डेंस विद स्टैंडर्ड्स एंड रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट। उसका क्या मैकेनिज्म हो सकता है कि एक पार्टनर है, अभी आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट सोल फर्म, एक फर्म का एक पार्टनर है जो बिल्कुल भी एंगेजमेंट में इन्वॉल्व नहीं रहे थे, ना वो EQCR पार्टनर थे ना वो एंगेजमेंट पार्टनर थे, आपने अपनी फाइल उनको दी, आई एम टॉकिंग अबाउट कंप्लीट एंगेजमेंट जो हो चुकी है क्योंकि मुझे इंश्योर करना है कि सिस्टम मेरा चल रहा है।
आपने अपनी फाइल उनको दी, उन्होंने आपकी फाइल रिव्यू करी एज पर योर फर्म ऑडिट मेथोडोलॉजी के सारी चीजें हुई हुई हैं, और फिर उन्होंने आपको एक रिपोर्ट बना के दी कि उन्होंने आपकी पूरी ऑडिट फाइल को रिव्यू कर लिया और इट इज इन अकॉर्डिंग टू दिस स्टैंडर्ड, और नहीं है तो ये डेफिशिएंसीज है, उसको आप डॉक्यूमेंट करें जो डेफिशिएंसीज हैं, डिस्कस करें, डॉक्यूमेंट करें और नेक्स्ट टाइम इम्प्रूव करें। तो अगर ये सिस्टम ओवरऑल इस तरीके से चलता है तो मैं कहूँगा कि मेरा सिस्टम ऑफ क्वालिटी कंट्रोल इस्टेब्लिश हो गया। नेक्स्ट लाइक है डॉक्यूमेंटेशन की, कि इस सबको डॉक्यूमेंट किस तरह करना है। बहुत सारी डॉक्यूमेंटेशन तो ड्यूरिंग प्रेजेंटेशन मैं आपसे डिस्कस करता रहा कि किस तरीके से डॉक्यूमेंट करना है, लीडरशिप की हमने बात करी तो इसको किस तरीके से डिमॉन्स्ट्रेट करना है विद रिगार्ड टू कल्चर एंड ऑल एथिकल रिस्पॉन्सिबिलिटीज की मैंने बात करी कि इंडिपेंडेंस कॉन्फर्मेशन साइन होती है, उसके अलावा आप अपनी टीम को बताते हैं, ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन का पार्ट होता है, ह्यूमन रिसोर्स एक्सेप्टेंस की मैंने बात करी कि तीन तरह के आपने तीन एस्पेक्ट को कंसिडर करना है कॉम्पिटेंस। तो एरियाज में हम स्पेसिफिक डॉक्यूमेंटेशन डिस्कस कर चुके हैं, यहाँ पे आके मैं फर्दर ही कहूँगा कि आपको अपनी डॉक्यूमेंटेशन को उस तरह रखना है कि कोई एक्सटर्नल रिव्यूअर आपके पास आए, डॉक्यूमेंटेशन आपकी देखे और बोले कि हाँ योर स्टैंडर्ड योर सिस्टम इज ऑफ क्वालिटी कंट्रोल इज इम्प्लीमेंटेड एंड ऑपरेटिंग इफेक्टिवली इन अकॉर्डिंग विद ISQC 1 लाइक यू डू व्हेन यू विजिट द क्लाइंट। आप जाते हो, आप जब क्लाइंट का रिव्यू करने जाते हो, ऑडिट करने जाते हो, तो आप उसके कंट्रोल्स देखते हैं ना, आप उसके सारी डॉक्यूमेंटेशन देखने के बाद फिर आप कंक्लूड करते हैं कि इसका जो सिस्टम ऑफ क्वालिटी कंट्रोल इसका जो कंट्रोल्स हैं वो दे आर ऑपरेटिंग इफेक्टिवली। इसमें एक चीज थोड़ा सा मैं आपको बताना चाहूंगा, देख ISQC 1 इज हैज बीन रिपील्ड बाय ISQM 1 एंड ISQM 2। आइए ये December 2022 में इम्प्लीमेंट होना था, बट ICAP ने अभी रिसेंटली अक्टूबर में एक एक्सटेंशन दी थी जिसमें उन्होंने कहा कि हर वो फर्म जो पब्लिक इंटरेस्ट कंपनी का ऑडिट करती है उसके लिए नेक्स्ट ईयर का उसको टाइम मिल गया कि वो अपना सिस्टम ऑफ क्वालिटी मैनेजमेंट डिजाइन कर ले और इम्प्लीमेंट कर ले, और हर वो फर्म जो PIC का ऑडिट नहीं करती वो उसको फर्दर एक और साल की रिलैक्सेशन दे दी कि वो 24 तक इसको इम्प्लीमेंट कर ले। ISQM 1 और ISQM 2 है क्या, थोड़ा सा ब्रॉडली बता देता हूँ। ISQM 1 जो है वो क्वालिटी मैनेजमेंट सिस्टम की बात करता है जो हमने ISQC 1 में डिस्कस किया, प्लस हमने 6 सिस्टम इसके एरियाज देखे थे, इसमें दो और हैं, वो दो कौन से हैं, रिस्क असेसमेंट ऑफ अ फर्म एंड इंफॉर्मेशन सिस्टम। और इसने जो है हमने अभी ISQC 1 में देखा कि इसने 6 डिस्टिंक्ट एरियाज की स्पेसिफिकली अलग अलग बात की थी। वन वॉज एक्सेप्टेंस, और जो हमने अभी 6 एलिमेंट्स देखे उसने उनकी डिस्टिंक्ट बात की थी कि इन इन एरियाज के ऊपर आप अपनी अपनी पॉलिसीज बनाएं। ISQM 1 ने आके उन सबको कंसोलिडेट कर दिया जैसे आप एक्चुअल इन्वायरमेंट में होता है। आप यकीन ISQC 1 में भी आप उसको इम्प्लीमेंट करेंगे तो आप उसको कंसोलिडेट करके एक ओवरऑल पिक्चर लेके करेंगे, बट ISQM 1 इज मोर क्लियर इन द सेंस कि वो कहते हैं कि भाई आपको इसको कंसोलिडेट करके ही देखना है। आप यही देखेंगे कि आपकी जो आपने जो एक काम किया और आपकी आप जो है वो आपकी जो क्वालिटी है वो डे बाय डे इंप्रूव होती रहेगी। तब आप जिसको जिस तरह से आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी कि ये इन्फॉर्मेशन मुझे नहीं मिली, इस इन्फॉर्मेशन नई इन्फॉर्मेशन के बाद मेरा रिस्क असेसमेंट जो है मेरा रिवाइज हो गया और मेरे नए प्रोसेस आ गए। इसमें आपको जो स्टैंडर्ड जो आपको कहता था कि भाई ये वाले प्रोसीजर परफॉर्म कर लोगे तो आपका ISQC 1 इम्प्लीमेंट हो जाएगा, ISQM कहता है कि नहीं आपको अपनी रिस्क असेसमेंट करनी है, मिनिमम प्रोसेस उसने बता दिए कि ये वाले आपको प्रोसीजर लगाने हैं, लेकिन स्टिल आपको अपनी रिस्क असेसमेंट करनी है कि आपकी फर्म की क्या रिस्क कंसिडरिंग क्लाइंट पोर्टफोलियो क्या रिस्क है और आप उसको किस तरीके से रिस्पॉन्ड करते हैं, लाइक यू डू इन ISR 330 जब आप क्लाइंट रिस्क असेसमेंट कर रहे होते हो कि आपने ISR 315 में क्लाइंट की रिस्क असेसमेंट करी और ISR 330 के तहत आपने उस ऑडिट प्रोसीजर डिजाइन किए। सिमिलरली इसमें आपको यहाँ पे आके अपनी रिस्क असेसमेंट करनी है कि मैं क्या रिस्क कैरी कर रहा हूँ विद माय ऑडिट क्लाइंट और मेरे इस पे क्या प्रोसीजर्स होने चाहिए। ISQM 2 ये सामने पिक्चर में भी है, गवर्नेंस एंड लीडरशिप जो बीच में है वो लीडरशिप वाला है। उसके अलावा अगर आप देखें जो आउटर मोस्ट सर्कल है फर्म रिस्क असेसमेंट प्रोसेस, और ये एक नया एरिया है, और इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन ये भी एक नया एडिशन है। इसके अंदर रिसोर्सेज उसने कर दिया इंस्टेड ऑफ ह्यूमन रिसोर्सेज में जब आप रिसोर्सेज की बात कर रहे थे तो आप खाली अपने HR के हवाले से बात कर रहे थे, बट अब यहाँ पे आप बात करेंगे तो आप यहाँ पे तमाम की बात करेंगे, लाइक हाउ मच यू आर पुटिंग इनटू योर ऑडिट डिपार्टमेंट, आपका कितना फाइनेंशियली स्टेबल डिपार्टमेंट है, आपके HR किस तक है, आपके पास टेक्नोलॉजी किस तक है,
तो इसमें आपको तमाम कंसिडर करने पड़ेगा. आई एम नॉट गोइंग टू मच डिटेल ऑफ ISQM 1 एंड 2 राइट नाउ क्योंकि वो टॉपिक ऑफ डिस्कशन नहीं है. उसके अलावा ISQM 2 इज सिंपली ऑफ EQCR. वो आपको बताता है कि भाई EQCR रिव्यूअर कौन हो सकता है, EQCR किस तरह से होगा. तो IEEE कंसिडर EQCR एस्पेक्ट दैट इम्पॉर्टेंट कि उसने इस पर पूरे स्टैंडर्ड क्रिएट कर दिया विच वॉज पार्ट ऑफ ISQC 1 इनिशियली. तो उसने इसको EQCR एस्पेक्ट को अलग करके ISQM 2 का नाम दे दिया. सो दैट्स ऑल इन माई प्रेजेंटेशन. थैंक यू. अगर आपके कोई क्वेश्चन आंसर हो तो प्लीज. थैंक यू वेरी मच माशाल्लाह, काफी डिटेल प्रेजेंटेशन आपकी. थोड़ा सा उस पर ना जो ISA 315 जो आने वाला है अभी, उसका और इसका लिंक थोड़ा सा बता देंगे क्या होने वाला है. ISA 315 बेसिकली ISA 315 इज रिलेटेड टू रिस्क असेसमेंट ऑफ एन ऑडिट क्लाइंट. इनिशियली भी वही था कि मैं जो है वो रिस्क असेसमेंट क्लाइंट की किस तरीके से करूंगा और ऑडिट प्रोसेस मेरे क्या होने चाहिए. जो रिवाइज हो रहा है वो भी वहीं से उससे लिंक है. इससे अगर कोई ISQM 1 और ISQM 2 से अगर कोई ISA लिंक है तो वो ISA 220 है जो कहता है कि मेरा इंगेजमेंट पे क्वालिटी कंट्रोल के क्या एस्पेक्ट है. ISA 315 इज नॉट एक्चुअली डायरेक्टली लिंक टू इट. अगर उसको इस तरह कहेंगे तो ब्रॉडली हर ISA से लिंक है कि मुझे उसकी इम्प्लीमेंटेशन चेक करनी है. ISQC 1 एंड ISQM 1 आर विद रिगार्ड टू माई फर्म्स क्वालिटी कंट्रोल मेथोडोलॉजी एंड माई फर्म्स क्वालिटी कंट्रोल. ISA 315 is more linked to is actually linked related to engagement risk assessment. चीज जो फ्लैग करना चाह रहा था मैं अभी कि आप जो IQSM 2 तो हम अभी डिस्कशन में नहीं था लेकिन ये गेम चेंजर आ रहा है आगे चल के और हम यहाँ बैठे हुए SMP के अंदर तो थोड़ा सा इसको फ्लैग कर देंगे. उसके जो ये कह रहा है कि आपको बड़ा एक्सक्लूसिवली एक डेडिकेटेड रिसोर्स और टीम और एस्टैब्लिश करके रखनी पड़ेगी जो आपकी ऑडिट्स को मॉनिटर कर रही होगी, तो उसमें ICAP का क्या पॉइंट ऑफ व्यू आ रहा है कि वो उसने कोई क्राइटेरिया डेवलप करेगा या वो जनरली सारी एंगेजमेंट्स को कवर करेगा. देखिए विद रिगार्ड टू ICAP's रोल इन इट, ये तो अभी बेसिकली आई कैन नॉट कमिट राइट नाउ कि ICAP इसमें क्या करे, बट माय इंफॉर्मेशन इज लाइक दैट जिस तरह ICAP ने ISQC 1 की एक इंप्लीमेंटेशन गाइड इनिशियली इशू की थी कि किस तरीके से इंप्लीमेंट होना है. रिसेंटली अभी ICAP की वेबसाइट पे जो IFAC ने ISQM 1 की इंप्लीमेंट ISQM 1 और ISQM 2 की इंप्लीमेंटेशन गाइड है वो कैच की हुई. बट ICAP इज इन माई एज पर माई इन्फॉर्मेशन ICAP इज वर्किंग ऑन है कि वो एक अपनी इंप्लीमेंटेशन गाइड बनाए जिसमें वो क्वालिटी ऑब्जेक्टिव आइडेंटिफाई कर रहा है और उस पर क्या प्रोसेस होने चाहिए. सो दैट वुड बी बेनिफिशियल फॉर फर्म. और उसका शायद ISQM 1 और 2 को गेफर करने का एक रीज़न भी यही रहा कि अभी हमारी फर्म उस लेवल पे एजुकेट नहीं हो सकी थी कि ISQM 1 और 2 को किस तरीके से इम्प्लीमेंट करना है, तो वो डेफर हो गया मैटर. वो तो ठीक है, वो तो मुझे आपको भी अंदाजा है, हमें भी अंदाजा है, ऑडियंस को भी अंदाजा है. थोड़ा सा हाईलाइट अगर आप 2 मिनट के लिए कर देना कि जो उसके अंदर स्पेसिफिक चीज़ें आ रही हैं डाउन द लाइन, क्योंकि देखिए डाउन द लाइन आपको करना तो है जी. तो वो थोड़ा सा इससे क्या होगा कि SMP की वर्कशॉप में थोड़ा सा अपने आप को माइंड फ्रेम करना शुरू कर देंगे कि देखें उसके लिए तो आपको रिसोर्स भी रखनी है, एक्सपेंस भी करना है, आपकी ऑडिट फी लेवल बढ़ाना भी है, आपको जो डेडिकेटेड रिसोर्स है उसके ऊपर उसका काम सिर्फ यही होगा पूरा साल वो यही कर रही होगी. तो थोड़ा सा अगर इफ यू डोंट माइंड, अगर नहीं तो देखिए सर मैं फिर वही कहूंगा कि ISQM 2 भी एक स्केलेबल स्कैंडर्ड होगा ठीक है. अगर चाहिए वो फुल टाइम स्कैंडर्ड उसकी रिक्वायरमेंट कर रहा है कि मेरा जो EQCR रिव्यूअर है वो फुल टाइम होगा, तो फर्म्स ने अगर आप देखें फर्म्स ने अपना डिपार्टमेंट स्पेसिफिकली क्रिएट करना शुरू कर दिया है क्वालिटी डिपार्टमेंट वर्ल्ड वाइड भी और लोकली भी. ऐसी वो फर्म जिनके पास क्वालिटी डिपार्टमेंट नहीं था रिसेंटली दे आर क्रिएटिंग दिस डिपार्टमेंट. सो ऑब्वियसली आपको भी एक रिसोर्स को एलोकेट करना पड़ेगा जो ISQM 1 2 की इम्प्लीमेंटेशन या ISQM 1 और 2 की इम्प्लीमेंटेशन और फर्म्स की क्वालिटी को मैनेज करेगा एंड दैट पर्सन वुड बी रिपोर्टेबल टू दैट लीडरशिप पर्सन जो हमने इनिशियली डिस्कस किया था कि द पर्सन हु इज रिस्पॉन्सिबल टू मेंटेन क्वालिटी इन इट्स फर्म. तो वो उसको रिपोर्ट करेगा. यकीनन हमारे पास चैलेंजेस हैं, बहुत चैलेंजेस हैं ऑडिट में जिस तरह का भी रिसेंट सिनेरियो चल रहा है कि यहाँ पे ऑडिट स्टाफ की इंतहाई कमी देखने में आ रही है और क्वालिटी डिपार्टमेंट में फर्म्स के पे
जो रेवेन्यू जो मैंने अपनी प्रेजेंटेशन में डिस्कस किया था कि फर्म के जो ऑडिट रेवेन्यूज हैं वो उस तरीके से नहीं है, तो फर्म को देखना पड़ेगा कि उसका बाकी से सोर्सेज से जो रेवेन्यू आता है उसका वो किस कितना पोर्शन जो है, क्योंकि जो ISQM 1 था उसमें हमने कहा था कि रिसोर्सेज उसमें कितना पोर्शन वो जो है वो ऑडिट में इन्वेस्ट करना चाह रही है, क्योंकि ऑडिट इज ऑल अबाउट इन्वेस्टिंग, ठीक है, कंसिडरिंग जो यहाँ पे लोग ऑडिट कर रहे हैं दे ऑल नो कि ऑडिट इतनी रिवॉर्डिंग फील नहीं है जिस तरह के रिस्क और रिवॉर्ड रिस्क वी आर कैरिंग। ICAP इज अ रेगुलेटर, AOB इज रेगुलेटर और नई नई रेगुलेशन आ रही हैं, नई नई कंपनीज को PIC के डेफिनेशन में गाला जा रहा है, तो एक और ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं हो रहा, वर्ल्ड वाइड हम जो देखने को मिल रहा है कि ऑडिट जो है वो इट इज बीइंग रेगुलेटेड। अभी सऊदी का पता चला कि सऊदी में जो है वो उन्होंने एक पूरा उन्होंने प्रोग्राम उठाया हुआ जिसमें वो फर्म्स को मिड टियर फर्म को एजुकेट कर रहे हैं कि उनको किस तरीके से अपना ISQM 1 और 2 को इम्प्लीमेंट करना है। तो ये तो इंटरनेशनली एक एस्पेक्ट देखने में आ रहा है कि विद द एडवेंट ऑफ ISQM 1 और 2 क्वालिटी इज बीइंग एनहांस्ड, और ये फिर इस पर फर्म को इन्वेस्ट भी करना पड़ेगा और फिर फर्म को अपने ऑडिट के हवाले से उसको देखना भी पड़ेगा। आपने असल में अताफ नूरानी हूँ, आई एम अ मेंबर ऑफ द इंस्टीट्यूट, और बेसिकली आपका एक जो मैं सिर्फ एक फिक्रे के ऊपर अपनी बात स्टार्ट करूंगा, आपका कहना यह कि ICAP जो है वो अपनी तरफ से मैक्सिमम कर रहा है जो करने की कोशिश कर रहा है। अब मैं आप ही की गुफ्तगु से ये बताना चाहता हूँ कि ऐसा नहीं है, क्योंकि आपने एक तरफ कहा कि जो ऑडिट मैनुअल जो है उसके अपडेट करने का जो सिलसिला है वो काफी तातुल का शिकार है, ठीक है, दूसरा आपने जो ट्रेनिंग्स के मुतालिक बात कही तो ट्रेनिंग्स में जो जिस तरह के रिसोर्सेज आपने कहा कि फर्म को भी उसी किस्म के रिसोर्सेज लगाने चाहिए, हालांकि होना ये चाहिए कि इंस्टीट्यूट को जो लर्निंग मैनेजमेंट प्लेटफॉर्म एक जो डिजिटल प्लेटफॉर्म बनाना चाहिए वो अब तक हम नहीं कर पाए हैं। इसी तरीके से तीसरा एक स्टेप मैं जिसका जिक्र करूंगा वो आपने ऑडिट सॉफ्टवेयर के मुताबिक कहा कि आपने कि बहुत सारी फर्म्स में ऑडिट ICAP ने में बड़ा काम किया, ICAP ने बड़ा काम किया और बहुत सालों से वो कर रहा है लेकिन नतीजा कोई नहीं आ रहा है, प्रॉब्लम ये, ठीक है, क्योंकि आपका देखिए ऑडिट प्रोफेशन को देखने की कोशिश करें, एक तरफ आपके चंद फर्म्स हैं और दूसरी तरफ एक मेजॉरिटी है जिनके पास ये नहीं है। अब हमारे इंस्टीट्यूट ने इस चीज को रियलाइज नहीं किया कि जो मेजॉरिटी के फर्म्स है उसकी तरफ हमारी तवज्जो होनी चाहिए कि किस तरीके से हम उनको अपग्रेड कर सकते हैं। लिहाजा मेरा कहना यह है कि इंस्टीट्यूट की अगर आप एनुअल जनरल रिपोर्ट देखें तो उसमें 1 बिलियन का आपको सरप्लस तो नजर आता है, लेकिन जो इन्वेस्टमेंट इंस्टीट्यूट को अपनी ऑडिट के ऊपर करनी चाहिए, क्योंकि ऑडिट इज सपोज टू बी अ कोर एक्टिविटी। और इस सिलसिले में मैं आपको एक और बात भी बताऊं, देखिए आपने ऑडिट के लिए तो मतलब ISQM 1 हो या 2 हो, ठीक है, वो आपका ऑडिट फर्म्स पे तो एप्लीकेबल है, लेकिन आप देखेंगे कि आपके मेंबर्स की जो मेजॉरिटी है वो इस वक्त इंडस्ट्री के अंदर काम कर रही है, एंड यू मस्ट सी कि उसका रीजन क्या है कि किस वजह से वो ऑडिट को छोड़ के जा रहे हैं, क्योंकि ऑडिट की ना सिर्फ कॉस्ट बल्कि ऑडिट का जो रिस्क है उससे हम सही तरीके से उसको अब तक सीज नहीं कर पाए। सही है। तो मैं ये कहना मेरा सवाल क्या था, आई एम सॉरी दिस इज मोर लॉन्गर कॉमेंट देन यू वुड हैव एक्सपेक्टेड, लेकिन मेरा सवाल ये है कि आप मेरे को 5 ऐसे मेजर्स बता दें जो कि इंस्टीट्यूट अपार्ट फ्रॉम दिस ट्रेनिंग, क्योंकि ये ट्रेनिंग हुआ है आपका आपने अपनी ख्वाहिश का इजहार किया कि ये कंटिन्यू भी रह सके, मैं भी आपके साथ हूँ, बिल्कुल ये होनी चाहिए, होलसम ट्रेनिंग का आपने फिक्रा इस्तेमाल किया था क्योंकि मैं भी समझता हूँ ऐसा ही होना चाहिए, संडे के दिन बुला के आपने सबको बिठाया, लेकिन यहाँ पे 9 बजे कौन पहुंचा था ये भी जरा बता दें मुझे, आप लोगों के अलावा जो काउंसिल मेंबर्स थे और जो दूसरे थे। हमारी मैं अपने ऑडियंस की तरफ से कहना चाहता हूँ कि हम में से चंद ही लोग थे जो कि इस वक्त 9 बजे के करीब पहुंचे थे, हम अपनी अब तक क्वालिटी कंट्रोल की बात करते हैं, हम अपना फंक्शन भी 9 बजे तक स्टार्ट नहीं कर पाते। मैं आई कीप माई सेल्फ शॉर्ट,
मुझे सिर्फ 5 ऐसे मेजर्स बता दें जो कि इंस्टीट्यूट कर रहा है और जिसकी वजह से हमारे अंदर ज्यादा होप होनी चाहिए. थैंक यू. थैंक यू फॉर योर कॉमेंट. बेसिकली नॉट अबाउट जस्ट 5 मेजर्स, किस तरीके से कर रहा है. आईकैप की पूरी एक SMP कमेटी है जो SMP के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट असेस करने के लिए काम कर रही है. सही है, उसके अपने एजेंडाज होते हैं, उसके अपने एजेंडाज होते हैं और उसमें यकीनन बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपके आप तक सामने नजर नहीं आती क्योंकि वो एक डिस्कशन हो रही होती है. और ये जो सेमिनार है ये भी उस एक मीटिंग का ही नतीजा होगा कि जिसमें उन्होंने डिस्कस किया होगा. ठीक है, सिमिलरली ऑडिट सॉफ्टवेयर पे भी आईकैप जो है वो एक अरसे से काम कर रहा है. उसने एक जो है वो एक नोटिफिकेशन भी इशू किया था जिसमें उन्होंने कहा था कि हमने CCH जो है वो रिकमेंड किया था और उसमें उन्होंने जो वेंडर है उसके साथ निगोसिएशन भी की थी कि आईकैप मेंबर्स को एक थोड़ा डिस्काउंटेड प्राइस पे मिलेगा. ठीक है, एट द एंड ऑफ द डे इन्वेस्टमेंट तो उसी ने करनी है. जहां तक बात है उसकी और कि आईकैप ने अपनी वेबसाइट के ऊपर QCR की जो है वो आईकैप ISQ-UMN की इम्प्लीमेंटेशन पे काम कर रहा है, तो आई एम नॉट, मुझे इसको शायद इस तरह से नहीं आपको करना चाहिए कि हम लोग किस तरीके से करें, बट वी आर ट्रूली वर्किंग ऑन इट. आईकैप का पूरा डिपार्टमेंट है जो टेक्निकल क्वेरीज को आपकी असेस एड्रेस करता है. जब फर्म जो है वो उसको फोन करती है तो वो उसको रिस्पॉन्ड करता है कि हमारे साथ उसने, तो वी आर वर्किंग ऑन इट एंड वी ऑब्वियसली पॉइंट ऑफ फॉर इम्प्रूवमेंट होते हैं. जो आपने डिजिटल लाइब्रेरी का तस्करा किया तो आईकैप के एनुअल रिपोर्ट में लिखा हुआ है कि देख इट इज ऑल्सो बीइंग कंसिडर्ड एट वेरी हाई लेवल और वो फाइनलाइजेशन स्टेजेस पे ही है. तो ऑब्वियसली आपको जो सीनियर लोग हैं जो रेलेवेंट अथॉरिटीज हैं वो आपको ज़्यादा उसमें डिटेल में बता सकेंगे, बट ऐसा नहीं है कि आईकैप काम नहीं कर रहा. इन योर व्यू, इन अदर व्यू, इन माई व्यू दे मे बी डिफरेंसेस के जो नहीं हो रहे बट हो रहे हैं. समन, मैं कुछ कह नहीं गया. What was running? How they go and after this question? अच्छा सर, ये मैं भी एक फर्म से ही मेरा ताल्लुक है, प्रैक्टिसिंग मेंबर हूँ. तो मुझे असल में सर ये आपसे पूछना है कि जो छोटी फर्म्स हैं उनका एक बजट एक लिमिटेशन है, ठीक है, और स्टाफ वगैरह के हवाले से भी इश्यूज होते हैं कि स्टाफ आपको जिनसे बार दफा ऐसा मिलता नहीं. क्योंकि अगर आप क्वालिटी वगैरह के हवाले से बात करें तो फिर उसके अंदर जाहिर है उसी लेवल का आपको स्टाफ चाहिए. बहुत सी लिमिटेशन के अंदर हमें मुश्किल ये होती है. असल में ये सवाल यानी इस प्रेजेंटेशन के हवाले से तो नहीं है, लेकिन ये बहरहाल असल में इश्यूज जो इसके इम्प्लीमेंटेशन के अंदर ये आएंगे. तो अब जाहिर है जिनसे जो आपके पास स्टाफ है उसकी जाहिर है वो उस लेवल का नहीं है या उसकी जिनसे जो सोच है इस तरफ नहीं है, तो वो एक प्रॉब्लम है हमारे लिए. तो मैं ये कह रहा हूँ कि इसके अंदर जो है अगर आईकैप थोड़ा सा इसके अंदर खास तौर पे ये आप कह रहे हैं कि जी एक क्वालिटी के लिए अलग से पार्टनर हो, जाहिर है जहाँ एक पार्टनर है या दो पार्टनर हैं तो उनके लिए जो है वो क्यों एक तो इंडिपेंडेंट पार्टनर जो अपना क्वालिटी के हवाले से देखेगा तो प्रैक्टिकली करेगा कैसे. या तो उसके अंदर आईकैप जो है जो थोड़ी सी मिडिल लेवल की फर्म है उनको ऑथोराइज करे या उनकी ट्रेनिंग है. जैसे डायरेक्टर्स वगैरह के लिए एक सिलसिला शुरू हुआ है कि जी आप उनको एक सर्टेन एनवायरनमेंट के अंदर ट्रेन करते हैं ताकि उनको ऑथोराइज करें वो इस के हवाले से काम करें. क्योंकि इंडिविजुअली फर्म के लिए थोड़ा सा प्रैक्टिकली मुश्किल है. वो अगर फर्स्ट किया किसी XYZ अपने जो दोस्त हैं या कुलीग वगैरह हैं वो कहते हैं यार QCR करो, तो ऐसे कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने को तैयार नहीं क्योंकि कहेगा कि मैं भी मैं कैसे करूं. तो ये इश्यूज हैं. और आप कह रहे हैं ना कि छोटी फर्म जो सब ग्रो करें, जैसे अभी मेंबर ने बताया कि ज्यादातर जो उनसे किस्म का जो है वो अपना 2-4 फर्म्स हैं या 6 फर्म हैं या जितनी 10 फर्म हैं जो बड़ी फर्म्स हैं जो मेन जो उनसे काम करें. लेकिन छोटी फर्म के अंदर जो उनसे ये नहीं है तो उसके अंदर या तो आईकैप के लेवल पर जो उनसे यहाँ जैसे किसी वक्त के अंदर जो उनसे जब ये जो फाउंडेशन ये दूसरे जो सिलसिला शुरू हुआ था तो पहले तो आईकैप के अंदर तो सिर्फ एक यानी शुरू के अंदर ट्रेनिंग का होता था कि आप एग्जाम से पहले जो उनसे थोड़ी सी वो कोर्स वगैरह करवा देते थे. फिर आईकैप ने उसको टेक ओवर किया और फिर उसके बाद जो उनसे खुद से पहले
इनिशियल स्टार्ट लिया और फिर उसके बाद जो है वो जितने भी जो फर्म्स थी या वो इदारे थे उनको अलाउ कर दिया। तो अब क्या इस तरह से करके कोई ऐसा सिलसिला नहीं हो सकता, और जिसके अंदर असल में ही कह रहा हूँ कि ये यानी इंडिविजुअल फर्म के लेवल पर जरा ये डिसीजन मुश्किल है, लेकिन आई कैप के लेवल पर अगर फर्स्ट के जिनसे ऐसा कर लिया जाए कि आई कैप जिनसा है उसकी ट्रेनिंग के एस्पेक्ट से मतलब फेजेस के अंदर, क्योंकि प्रैक्टिकली एक वक्त के अंदर चीजें मुमकिन नहीं, तो वो आई कैप जिनसा उन ट्रेनिंग ऑर्गेनाइजेशन को आइडेंटिफाई कर ले, वो ट्रेनिंग थोड़ा सा दें, प्लस ये कि जो सॉफ्टवेयर वगैरह के जो इश्यूज आ रहे हैं, क्योंकि आई कैप जरा बेहतर तौर पर कर सकते क्योंकि उसके पास रिसोर्सेज भी हैं, प्लस ये कि जिनसा जो बड़ी फर्म वगैरह का भी एडवांटेज है, तो ताकि ऐसा सोल्यूशन दें कि वो यानी उनको कॉस्ट वाइज भी महंगा ना पड़े छोटी फर्म्स के लेवल पर, और दूसरा वो फिर अपनी ट्रेनिंग वगैरह के एस्पेक्ट हैं, जैसे यहाँ अभी मेंबर्स के लिए आपने एक फीस रखी जो दूसरे लेवल पर रखी, तो उसके अंदर जो है अगर फर्स्ट के फीस का लेवल थोड़ा सा लो कर दें तो उसमें क्या है कि बहुत से पार्टिसिपेंट बहुत से जो अपने फर्म्स हैं अपने स्टाफ वगैरह को भेज सकती हैं, तो वो उनको एक थोड़ा सा एक बेहतर जो सा एडवांटेज हो जाएगा इम्प्लीमेंटेशन के हवाले से भी और आइंदा अपने क्लाइंटल फ्यूचर जो बिजनेस है उसके हवाले से। तो ये मेरी थोड़ी सजेशन है, क्योंकि असल में जो छोटी फर्म्स के जो इश्यूज हैं वो ज़्यादातर असल में वो इंगेज रहते हैं अपने बिजनेसेस के अंदर, तो उनके लिए ये टाइम निकालना करना ठीक है, उनकी जिम्मेदारी बेशक है, लेकिन बात ये कि कुछ लिमिटेशन है इसके अंदर। अगर आई कैप और हम मिलकर एक पार्टनरशिप टाइप का एक सेटअप ऐसा बन जाए ताकि वो चीज़ जो है जो हम नहीं कर सकते वो आई कैप कर सकता है, या जो आई कैप के लेवल पर आपकी रिजर्वेशन है छोटी फर्म्स के हवाले से, ताकि उसको जो है म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ कुछ सोल्यूशन की तरफ ले जाए, क्योंकि वरना ऐसे मतलब कहने सुनने से कोई फर्क पड़ेगा नहीं, क्योंकि वो फिर लिमिटेशन आएंगी आई कैप क्यूसीआर के अंदर, पर कहेगा ये क्यों नहीं किया, ये क्यों नहीं किया, ये क्यों नहीं किया, तो ये थोड़ी सी लिमिटेशन है। तो मैं कह रहा हूँ कि इसको आई कैप के लेवल पर थोड़ा सा एडजस्ट करना चाहिए। तो योर सजेशन इज वेल टेकन, बट मैं थोड़ा सा और फर्दर इसमें ऐड कर दूं, जब आपने ट्रेनिंग की बात करी कि आई कैप जो है वो एक तो जब ISQM1 इनिशियल आया था ISQM1 2, तो आई कैप ने इस पर एक ट्रेनिंग एक पूरा प्रोग्राम कंडक्ट किया था कराची लाहौर इस्लामाबाद में, तीनों बिग सिटीज में एक प्रोग्राम कंडक्ट किया था। उसके अलावा आज का ट्रेनिंग सेशन, उसके अलावा SRC और NRC जो है वो प्रॉपरली एक ट्रेनिंग्स कंडक्ट कर रहे होते हैं, उनका एक CPD कैलेंडर भी तमाम मेंबर्स को ईमेल हुआ था कि इसमें लिखा हुआ था कि ये ट्रेनिंग्स हम कंडक्ट होंगे। आप इसके अलावा भी अगर आप कुछ ट्रेनिंग चाहते हैं तो यू कैन राइट टू SRC और रेलिवेंट NRC समन्स है कि आप ये वाली ट्रेनिंग भी कंडक्ट कर लें। उसके अलावा SMP के लिए अगर आप कुछ चाहते हैं तो आई विल फॉरवर्ड योर सजेशन टू द कंसर्न अथॉरिटीज, बट आप जो है आपके लिए SMP कमेटी का जो है वो एक फोरम हमेशा से खुला हुआ है, आप अपना उनका smp@icap.org.pk एक ईमेल एड्रेस है, आप उनको ईमेल करने के इन एस्पेक्ट को कंसिडर कर लें, तो उनकी मीटिंग्स होती हैं, रेगुलर मीटिंग्स होती हैं, एंड दे वुड श्योरली इंशाल्लाह ताला कंसिडर व्हाट दे कैन डू। बट मैं वही कहूँगा कि आई कैप जो है वो ट्रेनिंग कंडक्ट कर रहा है, और सॉफ्टवेयर के हवाले से भी कुछ चीज़ों को भी मैनेज करना पड़ेगा। खैर इट्स नॉट द टाइम हेयर वी कैन टॉक, बट ये शायद वो फोरम नहीं है जिसपे हम बात करें कि आई कैप जो है वो किस तरीके से, और मैं शायद वो अथॉरिटी भी नहीं हूँ कि आई कैप जो कमेंट कर सके कि हम क्या कर सकें क्या नहीं कर सकेंगे। वी कैन हैव टी जो है वो प्लीज, ये थोड़ा सा ब्रेक नहीं होगा क्योंकि हमारा सेशन जो थोड़ा पिछला जो सेशन था वो शेड्यूल से थोड़ा ऊपर चला गया था। इफ यू कैन गो एंड हैव योर टी एंड देन वी कैन डिस्कस अगेन, सो इट वुड बी वेरी गुड फॉर ऑल ऑफ अस। थैंक यू।